Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. I am Dr. Shahid Latif, Associate Professor at Department of Computer Science, Sarhad University, Peshawar. Today we will learn a new topic from the course of Electronics 1. The course code for Electronics 1 is EE216, while this is 2-1 credit hour course. It means that we have to cover 2 hour theory per week, while there is 1 credit hour which is equal to 3 contact hour lab work requirement as well. The topic we will discuss in this lecture is about the diode and its applications. Remember that here we will start with the simple PN junction diode, and then we will discuss the applications of that PN junction diode, which is actually chapter number 2 of our textbook. If you remember, as a textbook we are using the electronic devices authored by Thomas L. Floyd, and we are using the 10th edition of this book. If you have any latest edition or even an older edition, it is also acceptable. Lecture outlines are such that we will start our lecture by discussing the diode and its operation. We will discuss the electrical symbol of a simple PN junction diode. Then we will discuss the several diode packages available in market. After that, we will connect a diode in a forward bias mode by connecting a DC power supply across it. We will discuss what is forward bias and what are the required conditions of a forward bias diode. Similarly, we will discuss the effect of a forward bias on the depletion region. We will also discuss the barrier potential and its effects during the forward bias diode. After that, we will cover the reverse bias of a diode, or when we connect a diode in its reverse bias. So we will learn what is reverse bias and what are the reverse required conditions. Similarly, we will discuss what is reverse current, what is reverse breakdown voltage. After that, we will discuss the voltage and current relationship of a simple diode, which is known as a VI characteristic curve. So starting with the VI characteristic curve, first of all, we will learn when we connect a diode in its forward bias. So how is the VI characteristic curve of a diode? We will graph that VI curve for a forward bias. We will discuss the barrier potential effects on the VI curve of a diode, and finally we will also discuss the dynamic resistance in this section. After that, we will discuss the VI characteristic curve for a diode when it is connected in its reverse bias mode. We will graph the VI curve for a diode when it is connected in reverse bias. And finally, we will combine the forward bias and reverse bias characteristic curves in a single, which is known as a complete VI characteristic curve. Here we will discuss the effects of temperature on the characteristics of a diode. After that, we will discuss the diode approximations, which can be also termed as a 3 diode models, that is the ideal diode model, the practical diode model, and the complete diode model. After covering the diode models, we will discuss the basic DC power supply and the very first application of a diode, that is rectifier. We will discuss the half wave rectifier and the full wave rectifier, which are the two types of rectifiers. So starting with the half wave rectifier, we will discuss the block diagram of a rectifier circuit and its operation. We will discuss the average output value of a half wave rectifier and voltage. Similarly, we will discuss the effect of barrier potential on a half wave rectifier output, and finally we will discuss the peak inverse voltage for the half wave rectifier circuit. After that, we will discuss the full wave rectifier and its two types, that is center transformer based full wave rectifier and the bridge full wave rectifier. We will discuss the operation of a simple diode limiter circuit and its three types, that is positive limiter, negative limiter, and the dual limiter. We will also discuss the operation of a bias limiter circuit. Finally, we will discuss the diode clamper, which can be termed as a DC restorer. We will discuss the operation of a diode clamper circuit and its two types, that is the positive clamper and the negative clamper. Recommended books for this lecture as well as this course include The Electronic Devices with Conventional Current Version, authored by Thomas L. Floyd, and we are using the 10th edition of this book. If you have any latest edition or even an older edition, it is also acceptable. The second book for this course is Electronic Devices with Electron Flow Version, authored by the same author with the same edition. So these are the two recommended books for this course, but you will see that majority of the contents of this course are taken from the first book, that is the Electronic Devices with Conventional Current Version. Starting with the diode, if you can see,
We can divide the term diode in two parts, that is di and ode. Di means two, and ode is representing an electrode. It means that diode is a two terminal or two electrode device. यानी एक ऐसा डिवाइस जिसके दो इलेक्ट्रोड्स हों, जिनमें हम एक को एनोड कहते हैं जबकि दूसरे को कैथोड कहते हैं. कलेक्टिवली बोथ आर द इलेक्ट्रोड्स. सो दो इलेक्ट्रोड्स वाला डिवाइस जो होगा वो डायोड कहलाता है. इट इज मेड फ्रॉम अ स्मॉल पीस ऑफ सेमीकंडक्टर मटेरियल, यूजुअली सिलिकॉन. हम पहले लेक्चर में भी पढ़ चुके थे कि सेमीकंडक्टर्स के तौर पर सिलिकॉन को वाइडली यूज किया जा सकता है या वाइडली इसको यूज किया जाता है. सो नॉर्मली डायोड जो है एक स्मॉल पीस ऑफ सेमीकंडक्टर या स्मॉल पीस ऑफ सिलिकॉन मटेरियल है, वेयर हाफ ऑफ इट इज डोप्ड एज अ पी रीजन, जिसमें आधा उसका पी रीजन जबकि आधा उसका एन रीजन के तौर पर डोप किया जाता है. यानी आधे रीजन में हम पेंटावेलेंट और आधे रीजन में हम ट्राइवेलेंट इंप्यूरिटीज ऐड करते हैं ताकि एक रीजन को हम पी बना सकें और दूसरे को हम एन रीजन बना सकें. इन बिटवीन द पी एंड द एन रीजन देयर इज अ जंक्शन, द मीटिंग पॉइंट व्हिच इज नोन एज अ पी एन जंक्शन एंड द डिप्लेशन रीजन. डिप्लेशन रीजन मींस के वो रीजन जहां पर हमारे इलेक्ट्रॉन या हमारे होल जो है डिप्लेट हो चुके हों. सो वो रीजन जहां पर हमारे पास इलेक्ट्रॉन्स और होल्स के डिप्लीशन की वजह से, उनके इखराज की वजह से पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज बन जाता है, एक बैरियर बन जाता है, दैट इज नोन एज अ डिप्लीशन रीजन. सो जस्ट आफ्टर फॉर्मेशन ऑफ द पी रीजन एंड एन रीजन देयर इज अ पॉइंट वेयर द पी रीजन एंड एन रीजन मीट्स, दैट इज नोन एज अ पी एन जंक्शन, एंड अक्रॉस द पी जंक्शन देयर इज अ डिप्लीशन रीजन. द पी रीजन इज कॉल्ड द एनोड, द फर्स्ट इलेक्ट्रोड, and the n region is called the cathode, the second electrode. So दो electrodes की बिना पर इसको diode कहा जाता है. The basic structure of a diode and its schematic symbol is shown in figure 2.1 on the next slide. Here you can see that the first part of this diagram is representing the basic structure, where we have a silicon material, half of it is doped as a p region and half of it is doped as an N region. इन दोनों के बीच में जो हमारे पास junction point है, meeting point है, that is known as the p-n junction, जो कि यहाँ पर yellow color में दिखाया गया है. और जब यहाँ से electrons deplete हो जाते हैं और positive ions पीछे छोड़ता है या दूसरी तरफ से electrons इसमें दाखिल होते हैं p region में और negative ions create करता है, so as a whole this region is known as a डिप्लेशन रीजन. इसको हम डिप्लेशन रीजन कहते हैं. पी रीजन इज रिप्रेजेंटेड एज एनोड, या जो इसके साथ टर्मिनल लगा होगा दैट विल बी नोन एज एनोड, और एन रीजन के साथ जो टर्मिनल है दैट इज नोन एज कैथोड. सो दीज आर द टू इलेक्ट्रोड्स आर टू टर्मिनल्स ऑफ ए पी एन जंक्शन डायोड. इन सेक्शन बी ऑफ दिस फिगर यू कैन सी दैट अ सिंबल, द स्कीमेटिक सिंबल ऑफ द डायोड, where one side is representing the anode and the other is representing the cathode. Remember that is symbol ke jis taraf ye bar laga hua hai that will be always represented as a cathode or the negative terminal. Anode ko hum positive se jabki cathode ko hum negative terminal se represent karte hain. Now what are the diode packages? Typically diode packages jo market mein available hain, so they are shown in figure 2.2a on the next slide. The anode and cathode are indicated on a diode in several ways. आप देखेंगे कि मुख्तलिफ डायोड पर जो एनोड और कैथोड इलेक्ट्रोड हैं वो मुख्तलिफ अंदाज में शो किए गए हैं डिपेंडिंग ऑन द टाइप ऑफ द पैकेज. द कैथोड इज यूजली मार्क बाय अ बैंड. नॉर्मली कैथोड को हमने मार्क किया होता है किसी बैंड पे या किसी टैब के थ्रू और विथ सम अदर फीचर्स. यानी नॉर्मली जितने भी डायोड्स अवेलेबल हैं उनमें हमने कैथोड को हाईलाइट किया होगा बाय मींस ऑफ ए बैंड और अ टैब या कोई और तरीका इस्तेमाल करते हुए. तो दूसरा अंडरस्टूड है कि अगर आपको कैथोड का पता चल जाता है तो बाकी दूसरा जो टर्मिनल होगा वो अंडरस्टूड है कि वो एनोड होगा. ऑन दोज पैकेजेस वेयर वन लेड इज कनेक्टेड टू द केस इज कैथोड.
मतलब ऐसे पैकेजेस भी हैं कि जिसमें से एक टर्मिनल अवेलेबल होगा जबकि दूसरा टर्मिनल जो है उसका केसिंग होगा। तो ये जो केसिंग है ये एक्चुअली उसके कैथोड को रिप्रेजेंट करता है या उसके नेगेटिव टर्मिनल को रिप्रेजेंट करता है। कुछ और हमारे पास डायोड पैकेजेस हैं जिनको सरफेस माउंट डायोड पैकेजेस कहा जाता है। दीज टिपिकल डायोड पैकेजेस फॉर सरफेस माउंटिंग ऑन अ पीसीबी, ये नॉर्मली हम पीसीबी के ऊपर जो है इसको इंप्लीमेंट करते हैं एस शोन इन फिगर 2.2 डी, वेयर द एसओडी स्मॉल आउटलाइन डायोड एंड द एसएमए, यू कैन से दैट एसएम ए एसएम बी सरफेस माउंट ए सरफेस माउंट बी, दीज आर द टाइप्स। दीज टाइप्स ऑफ द डायोड हैव अ बैंड ऑन वन एंड टू इंडिकेट द कैथोड। इनके ऊपर भी इसके एक एंड पर बैंड लगा हुआ होगा जो कि कैथोड को रिप्रेजेंट करेगा। द एसओ टी टाइप दैट इज स्मॉल आउटलाइन ट्रांजिस्टर इज अ थ्री टर्मिनल पैकेज। ऐसा पैकेजिंग होगी कि जिसमें तीन टर्मिनल हो, इन विच देयर आर आइदर वन आर टू डायोड्स, जिसमें एक डायोड भी हो सकता है जिसके दो टर्मिनल इस्तेमाल होंगे। और अगर इन केस हमारे पास एक से ज्यादा यानी दो डायोड्स हैं तो फिर उसमें दो हमारे पास एनोड्स होंगे जबकि एक हमारे पास कैथोड होगा जो कि नॉर्मली कॉमन होता है। तो दोनों पैकेजेस में अवेलेबल है। Here you can see that figure A is representing the typical packages जो कि मार्केट में आपको इजीली मिल सकते हैं। Here you can see that जहां पर इस डायोड के ऊपर इसके केसिंग के ऊपर ये आपको स्ट्रिप नजर आ रही है व्हाइट कलर में, सो दैट इज रिप्रेजेंटिंग द कैथोड। दूसरा टर्मिनल इसका एनोड होगा। सिमिलरली ऐसे जहां पर उनकी केसिंग जो है एक टर्मिनल को रिप्रेजेंट कर रही है, सो दैट इज नॉर्मली द कैथोड ऑफ द डायोड। सो इन पैकेजेस में आप देख सकते हैं कि हमारे पास दो कैथोड और एक एनोड को रिप्रेजेंट कर रहा है। सिमिलरली फिगर बी में जो है हमारे पास सरफेस माउंटेड टेक्नोलॉजी या एसएमटी जिसको हम कहते हैं उनके पैकेजेस अवेलेबल है, जिसमें हमारे पास एसओडी है एसओटी है और एसएमए एसएमबी एसएमसी वगैरह के पैकेजेस जो है वो अवेलेबल है। बट यू विल सी दैट कि नॉर्मली जो हम लैब्स में या जो हम मार्केट में इजीली अवेलेबल हैं और यूज करते हैं वो हमारे पास ये डायोड की जो टिपिकल पैकेजेस हैं इन्हें को यूज किया जाता है। नाउ वी अंडरस्टैंड द बायसिंग ऑफ ए डायोड। सो हियर यू कैन सी दैट व्हाट इज बायसिंग। बायसिंग इज एक्चुअली द एप्लीकेशन ऑफ ए डीसी वोल्टेज अक्रॉस अ डायोड, और इन सिंपल वर्ड व्हेन वी अटैच अ डीसी वोल्टेज अक्रॉस अ डिवाइस that is known as a biasing. So here as a device we are using the p-n junction diode. Now what is a forward bias? A condition that allows current through the p-n junction means that in when our diode will be in forward bias, so it will be set such that it will allow current through the PN junction as shown in figure 2.3 on the next slide, where a DC voltage source is connected across a diode to produce forward bias condition or forward bias mode. Bias voltage is designated as a V bias. हमने इसको V bias represent किया हुआ है. Resistor limits the forward current to a value that will not damage the diode. Means that this is a safety resistor जो कि हमारे इस डायोड को डैमेज होने से बचाता है. Remember that the negative side of a V bias is connected to the N region of a diode, while the positive side is connected to the P region of a diode, where V bias must be greater than the barrier potential. In case of a silicon, we know that we have a 0.7 volt of a barrier potential. So, जब तक हम 0.7 volt as a barrier potential provide नहीं करेंगे, बावजूद इसके कि हमारा diode forward bias mode में होगा, वो कंडक्ट नहीं कर सकेगा। Here you can see that a diode is connected in forward bias mode, where you can see that the P region is connected to the positive terminal of the battery, while the N region is connected to the negative terminal of the battery. Again, that is a R limit means वो resistor जो कि current limiting device है या current को control करने के लिए हमने इसको use किया हुआ है। और ये जो हमारे पास टर्मिनल्स हैं दे आर द मेटालिक कॉन्टैक्ट्स एंड द वायर लीड, यानी हमारे पास ये मेटालिक कॉन्टैक्ट्स हैं जिनके साथ हमने वायर लीड को
अटैच किया हुआ है. ओके, व्हाट हैपेंस व्हेन अ डायोड इज फॉरवर्ड बायस, यू विल सी दैट इन फिगर 2.4 लाइट चार्जेस रिपेल ईच अदर. सो द नेगेटिव साइड ऑफ ए वी बायस पुशेस फ्री इलेक्ट्रॉन टुवर्ड द पीएन जंक्शन. दिस फ्लो ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन इज कॉल्ड द इलेक्ट्रॉन करंट. हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि चूंकि हमारे पास एन रीजन में फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं और एन रीजन को हमने बैटरी के नेगेटिव साइड के साथ कनेक्ट किया हुआ है, तो बैटरी का नेगेटिव साइड जो है इन फ्री इलेक्ट्रॉन्स को पीएन जंक्शन की तरफ जो है वो पुश करेगा. द नेगेटिव साइड ऑफ द वी बायस आल्सो प्रोवाइड्स अ कंटीन्यूअस फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन. और न सिर्फ पुश करेगा बल्कि बैटरी का जो नेगेटिव साइड है वो भी कंटिन्यूअस फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन जो है वो प्रोवाइड करता रहता है. सो वी बायस इम्पार्ट सफिशियंट एनर्जी टू फ्री इलेक्ट्रॉन्स. और यही वजह है कि हमारे पास ये जो बैटरी हमने कनेक्ट की है ये इन फ्री इलेक्ट्रॉन्स को सफिशियंट एनर्जी प्रोवाइड करेगा टू ओवरकम द बैरियर पोटेंशियल, ताकि वो बैरियर पोटेंशियल को ओवरकम कर सके ऑफ द डिप्लेशन रीजन एंड मूव ऑन थ्रू इनटू द पी रीजन, और उनको पी रीजन में भेजा जा सके. वंस द इलेक्ट्रॉन्स आर इन पी रीजन दीज इलेक्ट्रॉन लॉस्ट एनफ एनर्जी टू रिकम्बाइन विद द होल्स इन वैलेंस बैंड. यहाँ पर हम लफ्ज कंबाइन का इसलिए इस्तेमाल करते हैं कि ये होल्स इन इलेक्ट्रॉन्स के अपने नहीं थे. सो दैट्स व्हाई हम कहते हैं कि पी टाइप में हमारे पास होल्स थे, तो ये इलेक्ट्रॉन वहां पर जाकर उनके साथ कंबाइन हो जाते हैं उनके वैलेंस बैंड में. नाउ द इलेक्ट्रॉन आर इन वैलेंस बैंड इन पी रीजन एंड एज दे हैव लॉस्ट टू मच एनर्जी ओवरकमिंग द बैरियर पोटेंशियल टू रिमेन इन कंडक्शन बैंड. और ये वजह उसकी ये थी कि बैरियर पोटेंशियल की वजह से या उस बैरियर को क्रॉस करते हुए उन्होंने अपनी बहुत सारी एनर्जी जो है वो लूज कर चुके थे और अब वो फ्री इलेक्ट्रॉन मजीद नहीं रह सकते, तो पी रीजन के अंदर जो एटम्स हैं उनके वैलेंस बैंड में ही जाकर शामिल हो जाते हैं. हियर यू कैन सी दैट अ फॉरवर्ड बायस डायोड इज शोन शोइंग द फ्लो ऑफ मेजॉरिटी कैरियर्स एंड द वोल्टेज ड्यू टू द बैरियर पोटेंशियल अक्रॉस द डिप्लेशन रीजन. This is the positive terminal, that is the P region, and this is the negative terminal, that is connected with the N region. Here you can see that in N region, the battery is providing free electrons and energy to the free electrons. यानी पहले से मौजूद free electrons को energy provide कर रहे हैं और even खुद बजाते खुद negative terminal से free electrons जो है वो provide किया जा रहा है through the power supply या जो हमारे पास battery sources हमने यूज की हुई है. नाउ हियर यू कैन सी दैट कि ये तमाम इलेक्ट्रॉन्स पीएन जंक्शन की तरफ मूव करते नजर आ रहे हैं और ये पीएन जंक्शन को क्रॉस करना शुरू कर देंगे अगर हमारे पास यहाँ पर से हम बैरियर पोटेंशियल प्रोवाइड करेंगे या इतनी एनर्जी प्रोवाइड करें कि हमारे इस मटेरियल का जो बैरियर पोटेंशियल है उससे ज्यादा हो और उसको ओवरकम किया जा सके. तो जब दूसरी तरफ पी रीजन में ये इलेक्ट्रॉन दाखिल होंगे तो वहां पर मौजूद होल्स के साथ ये रिकम्बाइन हो जाते हैं और फिर यही इलेक्ट्रॉन इन होल्स के थ्रू होते हुए जो पॉजिटिव टर्मिनल ऑफ द बैटरी है वहां से एग्जिट हो जाते हैं. सिंस अनलाइक चार्जेस अट्रैक्ट, अब इस दूसरे साइड को एक्सप्लेन किया जा रहा है कि इस डायग्राम के लेफ्ट साइड पर या सॉरी राइट साइड पर जो एन रीजन था उसमें क्या हो रहा था और अब पी रीजन के अंदर क्या होगा इस चीज को एक्सप्लेन किया जा रहा है. वी नो दैट सिंस अनलाइक चार्जेस अट्रैक्ट ईच अदर सो द पॉजिटिव साइड ऑफ द वोल्टेज अट्रैक्ट्स वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स टुवर्ड द लेफ्ट एंड ऑफ द पी रीजन. यानी पी रीजन के अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स या जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स मौजूद हैं और जो होल्स के साथ कंबाइन हो चुके हैं इनको बैटरी का जो पॉजिटिव साइड है वो अट्रैक्ट कर रहा है. होल्स इन पी रीजन प्रोवाइड मीडियम और पाथवे फॉर दीज वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स टू मूव टू द पी रीजन. और इस पी रीजन में मूव करने के लिए ये जो होल्स होते हैं दे आर प्रोवाइडिंग द पाथ फॉर दीज वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स. दीज वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स मूव फ्रॉम वन होल टू द नेक्स्ट होल टूवर्ड द लेफ्ट. होल्स विच आर मेजोरिटी कैरियर्स इन पी रीजन इफेक्टिवली बट Not actually move to the right towards the junction. यानी हमें ऐसे फील हो रहा है
असल में तो इलेक्ट्रॉन मूव कर रहे हैं, लेकिन फीलिंग ऐसी आ रही है कि जैसे ये होल्स भी पीएन जंक्शन की तरफ जो है वो मूव कर रहे होते हैं, एंड दैट इज द इफेक्टिवली नॉट द एक्चुअल फ्लो ऑफ होल्स. दिस इफेक्टिव फ्लो ऑफ होल्स इज नोन एज अ होल करंट, और ये हमने होल करंट से डिक्लेयर किया हुआ था एज शोन इन फिगर 2.4. एज द इलेक्ट्रॉन्स फ्लो आउट ऑफ द पी रीजन, यही इलेक्ट्रॉन जब इस पी रीजन से बाहर निकलते हैं, दे लीव होल्स बिहाइंड इन पी रीजन. तो वही होल्स जो जिनके साथ ये पहले कंबाइन हो चुके थे, अब ये वापस उसी पी रीजन के अंदर जो है वो छोड़ देते हैं. एट द सेम टाइम दीज इलेक्ट्रॉन्स बिकम कंडक्शन इलेक्ट्रॉन्स, और ये दोबारा से वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स के बजाय कंडक्शन इलेक्ट्रॉन्स बन जाते हैं. So there is a continuous availability of holes effectively moving towards the p-n junction to combine with the continuous stream of electrons. और यही वजह है कि हमारे पास p region के अंदर holes की तादाद कम नहीं होती, बल्कि आपको हर वक्त holes जो हैं वो available मिलेंगे, और आपको effectively ऐसे लगेगा कि वो p-n junction की तरफ जो हैं वो move कर रहे हैं as they come across the p-n junction into the p-n region. Now, what is the effect of forward bias on the depletion region? As more electrons flow into the depletion region, the number of positive ions is reduced. As more holes effectively flow into the depletion region, on the other side of the p-n junction, the number of negative ions is reduced. देखिए, depletion region बनता ही positive और negative ions से है. और हमने कहा जब हमने इलेक्ट्रॉन्स को सफिशिएंट एनर्जी प्रोवाइड कर दी फ्रॉम द एक्सटर्नल मींस, नाउ दीज इलेक्ट्रॉन्स विल क्रॉस द डिप्लेशन रीजन. सिमिलरली द होल्स विल आल्सो फ्लो अक्रॉस द डिप्लेशन और इनटू द डिप्लेशन रीजन. एज अ रिजल्ट नंबर ऑफ पॉजिटिव आयंस एंड द नंबर ऑफ नेगेटिव आयंस इज रिड्यूस्ड. दिस रिडक्शन इन पॉजिटिव एंड नेगेटिव आयंस ड्यूरिंग द फॉरवर्ड बायस कॉजेस द डिप्लेशन रीजन टू नैरो. और एज अ रिजल्ट क्या होगा कि डिप्लेशन रीजन तो बना ही इन आयंस से था, और अगर ये आयंस रिड्यूस होंगे, यानी इलेक्ट्रॉन्स निकल रहे हैं और होल जो है वो कंज्यूम हो रहे हैं, तो डिप्लेशन रीजन पर उसका असर क्या होगा, उसका इफेक्ट क्या होगा कि डिप्लेशन रीजन नैरो बनता जाएगा एज इंडिकेटेड इन फिगर 2.5. हियर यू कैन सी दैट जब then there is no biasing, no voltage source, कोई हमने external source वगैरह use नहीं किया, so you can see that the width of the depletion region is wider. यहाँ पर depletion region जो है वो wider है, उसकी width जो है वो ज्यादा है. But on the other hand, when the forward bias mode is established, so it narrows the depletion region. ये depletion region को narrow करता है and produces a voltage drop across the p-n junction equal to the barrier potential. और narrow होने की वजह से हमारे पास इन electrons को या n region में मौजूद इन free electrons को इस barrier को cross करने में मदद मिलती है, और हमें barrier potential जो है p-n junction को या इस p-n junction के cross जो voltage drop होता है उसके equal देना पड़ता है, उसके इक्वल हो जाता है. द डिप्लेशन रीजन नैरोस एंड अ वोल्टेज ड्रॉप इज प्रोड्यूस्ड अक्रॉस द पी-एन जंक्शन व्हेन द डायोड इज फॉरवर्ड बायस. और यहाँ पर आपको देखें एक चीज मिलेगी कि यहाँ पर कंटिन्यूअसली एक वोल्टेज ड्रॉप होगा जो कि दैट इज 0.7 वोल्ट. यानी जब भी हम कैलकुलेशन वगैरह करेंगे और हम उसमें सिलिकॉन का मटेरियल इस्तेमाल करेंगे, सो यू वी विल सी दैट कि इस जंक्शन को क्रॉस करने के लिए इन इलेक्ट्रॉन्स को 0.7 वोल्ट चाहिए होता है, जो कि इन इलेक्ट्रॉन्स को इतना तगड़ा बना देते हैं कि वो इस डिप्लेशन रीजन को क्रॉस कर सके, इस बैरियर को क्रॉस कर सके. इसी वजह से इसको वी बैरियर यानी बैरियर पोटेंशियल कहा जाता है, और ये हमेशा 0.7 के सिलिकॉन के लिए टिपिकली इसकी वैल्यू जो है वो 0.7 है, जो कि एक्चुअल में इस बैरियर पोटेंशियल या इस डिप्लेशन रीजन के अक्रॉस वोल्टेज ड्रॉप है. द इफेक्ट ऑफ ए बैरियर पोटेंशियल ड्यूरिंग फॉरवर्ड बायस. What are the effect of a barrier potentials of semiconductors during the forward bias? So recall that barrier potential is electric field between positive and negative ions in the depletion region. We are already familiar with that. Creating an energy hint that prevents free electrons from diffusing across the p-n junction at equilibrium. और हम energy hint भी कर चुके हैं कि ये जो पॉजिटिव और नेगेटिव आयंस जो है डिप्लेशन रीजन में, उनके बीच में इलेक्ट्रिक फील्ड होता है जो कि
फर्दर फ्री इलेक्ट्रॉन्स को डिफ्यूज होने से रोकते हैं और हमारा जंक्शन जो है वो इक्विलिब्रियम भी होता है। सो व्हेन वी आर इन फॉरवर्ड बायस, जब हम अपने डायोड को फॉरवर्ड बायस मोड में लेके आते हैं, सो द फ्री इलेक्ट्रॉन्स विद एनएफ एनर्जी फ्रॉम द वी बायस, सो फ्री इलेक्ट्रॉन्स वी बायस से एनएफ एनर्जी रिसीव करते हैं एंड दे ओवरकम द बैरियर पोटेंशियल, और बैरियर पोटेंशियल को ओवरकम करते हैं एंड इफेक्टिवली क्लाइम द एनर्जी हिल, और इस काबिल हो जाते हैं कि एनर्जी हिल को क्रॉस कर सकें एंड ऑफ कोर्स डिप्लेशन रीजन को जो है ये क्रॉस कर लें। द एनर्जी दैट द इलेक्ट्रॉन रिक्वायर इन ऑर्डर टू पास थ्रू द डिप्लेशन रीजन इज इक्वल टू द बैरियर पोटेंशियल, और ये जो एनर्जी चाहिए ताकि हम इन इलेक्ट्रॉन्स को पास करवा सके डिप्लेशन रीजन के थ्रू, दैट इज नाउन एज अ बैरियर पोटेंशियल। दिस एनर्जी लॉस रिजल्ट इन अ वोल्टेज ड्रॉप अक्रॉस द बैरियर पोटेंशियल, और ये इलेक्ट्रॉन जिन्होंने एनर्जी हासिल की होती है डिप्लेशन रीजन को क्रॉस करने के लिए, जब ये डिप्लेशन रीजन को क्रॉस करते हैं तो इनमें एनर्जी लॉस होता है या वोल्टेज ड्रॉप करते हैं, दैट वोल्टेज ड्रॉप अक्रॉस द पी जंक्शन इक्वल्स टू द बैरियर पोटेंशियल, जो बैरियर पोटेंशियल के बराबर है जैसे कि हम पहले पढ़ चुके हैं एज शोन इन फिगर 2.5b, यहाँ पर 2.5b में हमारे पास शो किया गया था। नाउ द रिवर्स बायस, the condition that essentially prevents current through a diode means that reverse bias is that condition where there will be no current flow through a diode as shown in figure 2.6 on the next slide, where you will see that a DC voltage source is connected across a diode in the direction to produce reverse bias, और ये वो direction है या उस अंदाज में है जो कि हमारे पास फॉरवर्ड बायस के अपोजिट होगा। दिस एक्सटर्नल बायस वोल्टेज इज डेजिग्नेटेड एज अगेन वी बायस से हमने इसको रिप्रेजेंट किया हुआ है जस्ट एज इट वाज इन फॉरवर्ड बायस, बट रिमेंबर दैट द पॉजिटिव साइड ऑफ द वोल्टेज सोर्स इज कनेक्टेड टू द एन रीजन ऑफ द डायोड व्हाइल द नेगेटिव साइड ऑफ द वी बायस इज कनेक्टेड टू द पी रीजन ऑफ द डायोड। Also, the depletion region is shown much, much wider than in forward bias or equilibrium. Here you can see that the battery, the DC battery is connected such that the P region or the anode of the diode is connected with the cathode or the negative terminal of the battery, while the N region or the cathode of the diode is connected to the positive side of the battery, or you can see that the anode of the battery. So that's why this configuration is, or this connection is just opposite to that of the forward biased. A diode connected for reverse bias, a limiting resistor, again a limiting resistor is shown, although it is not important in reverse bias, but still it is shown ताकि confusion ना रहे, because there is essentially no current, हमारे पास कोई current flow नहीं हो रहा, तो हम normally यहाँ पर limiting resistance की ज़रूरत use नहीं होती या ज़रूरत नहीं होती, लेकिन क्योंकि हमने forward bias में show किया हुआ था, तो यहाँ पर भी हम कह सकते हैं कि इस resistor का काम current को block करना है, excessive current को, ताकि हमारा device जो है वो damage होने से बच सके। Okay, reverse bias mein hota kya hai? What happens when a diode is in reverse bias? So this is shown in figure 2.7, because unlike charges attract. We know that the unlike charges will attract each other. So here you can see that in N region we have negative electrons, negative charged particles, and the this N region is connected with the positive terminal of the battery. So here will be a positive charge at the terminal of the N region, और ये opposite charges हैं, so they will attract each other. So positive side of the V bias pulls the free electrons, which are the majority carrier in the N region, away from the p-n junction. और ये electrons जो होंगे इस p-n junction से या इस depletion region से दूर attract हो रहे हैं. As the electrons flow towards the positive side of the voltage source, additional positive ions are created. This result in a widening of the depletion region. यानि जो हम कहते हैं electrons flow towards the positive side of the voltage source,
इलेक्ट्रॉन्स अपनी जगह को छोड़ रहे हैं और वोल्टेज सोर्स की तरफ मूव कर रहे हैं, सो एडिशनल पॉजिटिव आयंस आर क्रिएटेड। तो इस रीजन में हमारे पास मजीद पॉजिटिव आयंस जो हैं वो क्रिएट हो रहे हैं, और जो जो पॉजिटिव आयंस की तादाद बढ़ती जाती है सो डिप्लेशन रीजन तो बना ही इन आयंस के बेसिस पर है। तो हम कह सकते हैं कि डिप्लेशन रीजन का साइज जो है वो वाइडन होता जा रहा है। दिस रिजल्ट इन अ वाइडनिंग ऑफ द डिप्लेशन रीजन एंड अ डिप्लेशन ऑफ द मेजॉरिटी कैरियर्स। Here a detailed diagram is shown where the diode during the short transition time immediately after after reverse bias voltage is applied. कि जैसे ही आप रिवर्स बायस वोल्टेज अप्लाई करते हो तो कुछ लम्हों के अंदर उसमें क्या तगैर क्या तब्दीली आती है वो यहाँ पर शो की गई है। Here you can see that battery का positive terminal यहाँ पे connected है जबकि n region में electrons होते हैं, तो इन electrons को इस बैटरी के टर्मिनल्स की तरफ जो है अट्रैक्ट किया जा रहा है। एज अ रिजल्ट इन एन रीजन के में मौजूद जो इलेक्ट्रॉन्स थे, एक तो उनका प्रेशर जो डिप्लेशन रीजन पर था वो कम हो रहा है, और दूसरे हमारे इस डिप्लेशन रीजन में से इलेक्ट्रॉन जो है वो बैटरी के पॉजिटिव की तरफ मूव कर रहे हैं, सो यहाँ पर मजीद पॉजिटिव आयन जो है वो क्रिएट हो रहे हैं। ऑन द अदर हैंड बैटरी का जो नेगेटिव टर्मिनल है वो इस डायोड के पी रीजन के साथ कनेक्टेड है, सो यहाँ पर मेजॉरिटी में हमारे पास होल्स हैं, तो ये होल्स भी पॉजिटिव इन नेचर है, तो इनको ये नेगेटिव टर्मिनल अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहा है। अगेन डिप्लेशन रीजन पर एक तो प्रेशर कम हो रहा है इन होल्स की वजह से, और दूसरा यहाँ पर हमारे पास नेगेटिव आयंस की तादाद बढ़ रही है। तो जो जो हमारे पास नेगेटिव पॉजिटिव आयंस की तादाद बढ़ती जाएगी हमारे पास डिप्लेशन रीजन का साइज भी इंक्रीज होता जाएगा, और जो इलेक्ट्रॉन्स नॉर्मल कंडीशंस में इस डिप्लेशन रीजन को क्रॉस करने के काबिल नहीं थे वो रिवर्स बायस में भी इसको क्रॉस नहीं कर पाएंगे। इन पी रीजन इलेक्ट्रॉन्स फ्रॉम द नेगेटिव साइड ऑफ द वी बायस एंटर एज अ वैलेंस इलेक्ट्रॉन and move from hole to hole towards the depletion region where they create additional negative ions. और जिस तरह के हमने कहा कि p region में holes होते हैं और यहाँ से आने वाले ये additional electrons इन holes के through यहाँ move कर रहे हैं और हमारे depletion region के अंदर मजीद free electrons या free ions जो है वो produce करवा रहे हैं, results in a widening of the depletion region. So flow of valence electrons can be viewed as a holes being pulled towards the positive side. Again हमें ऐसे feel हो रहा है कि जैसे हमारे holes जो हैं वो इस negative side की तरफ जो है वो pull किए जा रहे हैं, यानी आपको flow of holes नजर आ रही है। As the depletion region widens, the availability of majority carrier decreases. जो जो हमारे पास डिप्लेशन रीजन का साइज बढ़ रहा है तो कंडक्शन में तो मेजॉरिटी चार्ज कैरियर जो है पार्टिसिपेशन कर रहे थे, अब उनकी अवेलेबिलिटी जो है वो डिक्रीज होती जा रही है, यानी उनको अपोजिट साइड पे अट्रैक्ट किया जा रहा है और डिप्लेशन रीजन से अवे उनको अट्रैक्ट किया जा रहा है। सो एज मोर ऑफ द एन एंड पी रीजन बिकम डिप्लेटेड ऑफ मेजॉरिटी कैरियर, जितने उसमें से मेजॉरिटी कैरियर कम होते जाएंगे the electric field between the positive and negative ions increases. Positive और negative ions के बीच में जो electric field है वो तगड़ा होता जाएगा। At this point, the transition current essentially ceases except for a very small reverse current that can be negative. तो हमारे इस पूरे सर्किट में या इस डायोड के थ्रू किसी किस्म का करंट नहीं होगा सिवाय a small reverse current जो कि इतना small होता है कि हम उसको easily neglect कर सकते हैं। What is that reverse current? That is extremely small current which exists in reverse bias mode of a diode after the transition current dies out. यानी जैसे ही हमारे पास majority की वजह से current खत्म हो जाता है तो हमारे पास reverse bias में एक reverse current जो है वो generate होता है. It is caused by the minority carriers that are thermally generated during the formation of the p-n junction etc. in the p region and in the N region. Like if you remember, N region में हमने कहा था thermally generated holes होते हैं, जबकि P region में हमारे पास thermally generated electrons होते हैं। तो इन electrons और इन holes के लिए ये reverse bias जो होगा ये as a
फॉरवर्ड बायस की तर्ज पर होगा। सो इस वजह से इनकी वजह से स्मॉल अमाउंट ऑफ करंट होता है जिसको हम रिवर्स करंट कहते हैं। द स्मॉल नंबर ऑफ फ्री माइनॉरिटी इलेक्ट्रॉन इन द पी रीजन आर पुश टुवर्ड द पी जंक्शन और उन पर वो फॉरवर्ड बायस वाला लॉजिक जो है वो अप्लाई हो रहा है बाय द नेगेटिव साइड ऑफ द वोल्टेज। व्हेन दीज इलेक्ट्रॉन्स रीच द वाइडेंड डिप्रेशन रीजन दे फॉल डाउन द एनर्जी हिल एंड कंबाइन विद द माइनॉरिटी होल्स इन द एंड रीजन एज वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स एंड फ्लो टुवर्ड्स द पॉजिटिव बायस वोल्टेज क्रिएटिंग अ स्मॉल होल करंट। एक स्मॉल अमाउंट ऑफ ए होल करंट जो है इसमें से क्रिएट होगा। द कंडीशन बैंड सॉरी द कंडक्शन बैंड इन द पी रीजन is at a higher energy level than the conduction band in the n region. Therefore, the minority electrons easily pass through the depletion region because they require no additional energy. In minority electrons ko already itni energy mil chuki hai ki wo easily depletion region ko cross kar sakte hain aur unko kisi kisam ki additional energy ki zarurat nahi hoti. Reverse current is shown in figure 2.8 where here you can see that पी रीजन में हमारे पास मेजोरिटी में हमारे पास होल्स है जो कि यहाँ पर हमने मेंशन नहीं किए या शो नहीं किए बिकॉज वी आर डिस्कसिंग द रिवर्स करंट। हाँ जहां पर हमारे पास मेजोरिटी में होल्स थे तो वहां पर इक्का दुक्का फ्री इलेक्ट्रॉन भी मौजूद था। तो ये जो कंडीशन हमने अप्लाई की है रिवर्स बायस वाली अगर हम इसको देखें तो बैटरी का नेगेटिव इन डायोड को सॉरी इस डायोड के पी रीजन में मौजूद इन इलेक्ट्रॉन को रिपेल करेगा यानी यहाँ पर फोर्स ऑफ रिपल्शन अप्लाई होगी बिकॉज दे आर द सेम चार्जेस। दूसरी साइड पर हमारे पास एन रीजन में जो माइनॉरिटी होल्स हैं उनके उनको पी टाइप ऑफ ए बैटरी जो है वो अपने से अवे यानी पुश कर रहा है। ठीक है तो अगेन ये वही लॉजिक बन रहा है जो कि हमारे पास फॉरवर्ड बायस में था कि पॉजिटिव होल्स को पुश करे और नेगेटिव जो है इलेक्ट्रॉन्स को पुश करे। एज अ रिजल्ट ये इलेक्ट्रॉन्स क्या है इस डिप्रेशन रीजन को क्रॉस करके इन होल्स के साथ कंबाइन हो और इन होल्स को के साथ कंबाइन होने के बाद ये इस टर्मिनल से वापस निकल कर अपने बैटरी के अदर साइड तक जो है वो पहुंच सके। सो एज अ रिजल्ट इन माइनॉरिटी केजेस की तादाद चूंकि बहुत ज्यादा कम होती है सो देयर इज एक्सट्रीमली स्मॉल रिवर्स करंट इन अ रिवर्स बायस डायोड ड्यू टू द माइनॉरिटी केजेस फ्रॉम थर्मली जनरेटेड इलेक्ट्रॉन होल पेयर। नो व्हाट इज अ रिवर्स ब्रेकडाउन। ब्रेकडाउन मींस कि जहां पर आपका डिवाइस जो है वो रिवर्स बायस में भी कनेक्शन स्टार्ट कर लेगा। इफ रिवर्स बायस वोल्टेज इज इंक्रीज टू अ वैल्यू कॉल्ड द ब्रेकडाउन वोल्टेज यानी अगर आप रिवर्स बायस में वोल्टेज को इंक्रीज करते जाएं और एक पॉइंट ऐसा आ जाए जिसको रिवर्स ब्रेकडाउन वोल्टेज कहा जाता है तो द रिवर्स करंट विल ड्रास्टिकली इंक्रीज। आपके जो माइनॉरिटी चार्ज के रहे और जिनकी वजह से जो रिवर्स करंट है वो इंतहाई ज्यादा इंक्रीज हो जाता है। द हाई रिवर्स वोल्टेज इम्पार्ट्स एनर्जी टू द फ्री माइनॉरिटी इलेक्ट्रॉन सो दे स्पीड थ्रू द पी रीजन यानी हम हाई रिवर्स वोल्टेज अप्लाई कर रहे हैं ये इन माइनॉरिटी इलेक्ट्रॉन को पी रीजन के अंदर स्पीड अप करेंगे। दे कोलाइड विद एटम्स विद एनएफ एनर्जी टू नॉक वैलेंस इलेक्ट्रॉन और यही इलेक्ट्रॉन जब आगे मौजूद एटम्स के साथ टकराएंगे तो उनमें से वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स को अपने अपने ऑर्बिट में से निकाल लेंगे इजेक्ट करेंगे एंड इनटू द कंडक्शन बैंड और उनको भी फ्री बना देंगे। द न्यूली क्रिएटेड कंडक्शन इलेक्ट्रॉन्स रिपीट द प्रोसेस। अब लेट्स से एक के हमारे पास दो इलेक्ट्रॉन्स बन चुके हैं अब यही दो इलेक्ट्रॉन्स फर्दर एटम्स के साथ कोलाइड करेंगे और ये मजीद फ्री इलेक्ट्रॉन्स क्रिएट करेंगे कंडक्शन इलेक्ट्रॉन्स क्रिएट करेंगे तो हमारे पास एक का दो और दो का चार और चार का आठ जो है नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन की तादाद बढ़ती जाएगी। इफ वन इलेक्ट्रॉन नॉक्स ओनली टू अदर्स आउट ऑफ देयर वैलेंस ऑर्बिट द नंबर्स क्विकली मल्टीप्लाई और ये नंबर जो है ये बहुत क्विकली मल्टीप्लाई होगा टू के चार फोर का आठ और आठ के सोलह एंड सो ऑन। सो द मल्टीप्लीकेशन ऑफ कंडक्शन इलेक्ट्रॉन जस्ट discussed is known as the avalanche effect. इस effect को हम कहते हैं avalanche effect कि जहां पर electrons, free electrons की तादाद जो है वो rapidly increase होती है and reverse current can increase dramatically if steps are not taken to limit the current. और अगर हमने इस reverse current को control करने के लिए इकदाम ना किए तो ये इंतहाई
जल्दी जो है यानी ड्रामेटिकली ये क्या होगा इंक्रीज इसमें आएगा व्हेन द रिवर्स करंट इज नॉट लिमिटेड। और अगर हमने इसको कंट्रोल ना किया द रिजल्टिंग हीटिंग विल परमानेंटली डैमेज डायोड। तो एज अ रिजल्ट क्या होगा कि रिवर्स बायस में मौजूद ये रिवर्स करंट इतना हीट प्रोड्यूस करेगा कि हमारा डायोड जो है वो परमानेंटली डैमेज हो जाएगा। Most diodes are not operated in a reverse breakdown. If you remember, when we connect a diode in its forward bias, so it produces the current through a diode. मतलब जब हमारा डायोड फॉरवर्ड बायस में होगा तो उसके एक्रॉस कंडक्शन हुआ करेगी एंड व्हेन द डायोड इज कनेक्टेड इन इट्स रिवर्स बायस दैट रिवर्स बायस एसेंशियली प्रिवेंट्स द करंट एक्रॉस द डायोड। तो इस केस में हमारे पास डायोड के एक्रॉस किसी किस्म की कंडक्शन नहीं हुआ करेगी एक्सेप्ट फॉर नेग्लिजिबल रिवर्स करंट। हाँ एक स्मॉल अमाउंट ऑफ ए रिवर्स करंट जो है वो पॉसिबल है जिसको हमने IR से रिप्रेजेंट किया हुआ था लेकिन उसकी अमाउंट इतनी कम होती है कि हम उसको नेग्लेक्ट कर सकते हैं। द रिवर्स बायस प्रिवेंट्स करंट एज लॉन्ग एज द रिवर्स बायस वोल्टेज डज नॉट इक्वल और एक्सीड द ब्रेकडाउन वोल्टेज ऑफ द जंक्शन। अगर हम रिवर्स बायस में वोल्टेज को बढ़ाते जाते हैं तो एक पॉइंट ऐसा आ जाता है कि जहां पर हमारे पास ब्रेकडाउन अकर हो जाता है जिस वोल्टेज पर ब्रेकडाउन अकर होता है दैट इज नोन एज अ ब्रेकडाउन वोल्टेज। और बहुत सारे चांसेस हैं कि वहां पर एवलांची इफेक्ट की वजह से हमारा डिवाइस जो है वो डैमेज हो जाएगा। तो जब तक हम ब्रेकडाउन वोल्टेज तक पहुंच नहीं पाते हम कह सकते हैं कि हमारे पास किसी किस्म की कंडक्शन नहीं हुआ करती और रिवर्स ब्रेकडाउन के बाद भी अगर कंडक्शन स्टार्ट हो जाए तो नॉर्मली डायोड डैमेज हो जाता है। तो इस वजह से हम कह सकते हैं कि हमारा रिवर्स बायस में पीएन जंक्शन डायोड काम ही नहीं करता। नाउ द VI कैरेक्टरिस्टिक कर्व फॉर अ डायोड व्हेन इट इज कनेक्टेड इन इट्स फॉरवर्ड बायस मोड। लेट्स से व्हाट इज अ फॉरवर्ड करंट या व्हाट विल बी द फॉरवर्ड करंट in a forward bias mode of a diode when a forward bias voltage is applied across a diode। jab bhi hum kisi diode ke across forward bias mein voltage apply karenge as shown in figure 2.9 the forward bias voltage increasing from 0 volt to hamesha start jo hoga wo 0 se hi hoga yani hum wo voltage jo hai jo hum diode ke across forward bias mein apply kar rahe hain उसका स्टार्टिंग पॉइंट जो होगा वो 0 वोल्ट होगा। सो रेजिस्टर इज यूज्ड टू लिमिट IF टू अ वैल्यू दैट विल नॉट ओवरहीट द डायोड एंड कॉज डैमेज। फिगर 2.9 में हम देख सकते हैं कि यहाँ पर हमने एक सीरीज में रेजिस्टर लगाया हुआ है डायोड के साथ और इस रेजिस्टर का काम ये है कि इसने करंट को लिमिट रखना है ताकि हमारे डायोड को जो है वो फॉरवर्ड बायस में डैमेज होने से बचाया जा सके या जितना भी एक्सेसिव लोड होगा वो इस रेजिस्टर के क्रॉस जो है वो ड्रॉप हो। एट 0 वोल्ट अक्रॉस द डायोड देयर विल बी नो फॉरवर्ड करंट अकॉर्डिंग टू द ओम्स लॉ वी इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द करंट। अगर हमारे पास वोल्टेज 0 होगा तो इसका मतलब है करंट भी 0 होगा या जहां पर करंट 0 होता है तो वहां पर वोल्टेज ड्रॉप भी 0 होता है। As forward voltage increases, लेकिन जो जो हमारे पास VF जिसको हमने forward voltage कहा हुआ है वो increase होगा, IF will increase and the voltage across the diode increase। और हमारे पास यानी जब हम biasing voltage increase करेंगे तो IF भी increase होगा और diode के across जो voltage होगा वो भी increase होगा। When the voltage across the diode reaches approximately 0.7 volt, और अगर diode हमारे पास silicon का बना हुआ है तो हमें पता है कि उसका barrier potential 0.7 volt के बराबर होता है। तो जैसे ही हमारा बाइसिंग वोल्टेज जो हम अप्लाई कर रहे हैं जो बैटरी हमने कनेक्ट की हुई है वो 0.7 वोल्ट पे पहुंचेगी द फॉरवर्ड करंट बिगिंस टू इंक्रीज रैपिडली। तो हम देखेंगे कि फॉरवर्ड करंट में इंक्रीज जो है वो बहुत रैपिडली आता है एज शोन इन फिगर 2.9 बी। फिगर 2.9 बी में हम देखेंगे इंटरनल रेजिस्टेंस एज टू इंक्रीज the forward bias voltage internal resistance kya cheez hai usko samajhne se pehle let's have a look on the figure। hum dekh sakte hain yahan par ke is figure 2.9a mein forward bias measurement show general changes in forward voltage and forward current as biasing voltage is increased। yani ye humne battery lagayi hui hai yahan par aap dekh sakte hain ye battery
और इसके अक्रॉस हमने यहाँ पर वोल्ट मीटर लगाया हुआ है जो इस बैटरी की वोल्टेज शो कर रहा है। इस डायोड के अक्रॉस हमने वोल्ट मीटर लगाया हुआ है जो कि फॉरवर्ड वोल्टेज या फिर डायोड शो कर रहा है, यानी डायोड के अक्रॉस फॉरवर्ड बाइस में जो वोल्टेज होगा, और आई एफ इज रिप्रेजेंटिंग द फॉरवर्ड करंट ऑफ ए डायोड। अब हम देख सकते हैं कि जो बैटरी हमने लगाई हुई है अगर वो लेस देन जीरो सॉरी 0.7 वोल्ट हो, लेस देन 0.7 मींस कि 0 वोल्ट है, 0.1, 0.2, 0.3 वगैरह, अगर तो वो 0 वोल्ट है तो 0 वोल्ट के लिए हमारे पास यहाँ पर जो करंट होगा दैट विल बी 0 एम्पियर, यानी किसी किस्म का करंट हमारे पास नहीं होगा। मगर जो जो हम वोल्टेज बढ़ाएंगे 0.1, 0.2, 0.3, यहाँ पर हमारे पास करंट भी मामूली मामूली सा उसमें इंक्रीज होगा और वी एफ भी उसके साथ साथ इंक्रीज होगा। वी एफ क्या चीज़ है? वोल्टेज ड्रॉप अक्रॉस द डायोड। जैसे ही हमारा वोल्टेज 0.7 हो जाएगा तो हम कह सकते हैं कि 0.7 पे लेट से दूसरी फिगर मी में हम देख सकते हैं कि जब हमारे पास V बाइस वोल्टेज 0.7 पे पहुंचता है या उससे इंक्रीज करेगा तो हमारे पास जो करंट है हम देख सकते हैं IF उसमें भी बहुत ज़्यादा इंक्रीज आएगा, यानी मैक्सिमम करंट जो है उसमें से फ्लो होना शुरू हो जाएगा। 0.7 वोल्ट चूंकि बैरियर पोटेंशियल है सिलिकॉन डाइऑक्साइड का तो वो इसके अक्रॉस मुस्तकिल तौर पर ड्रॉप होंगे। तो जो जो हम वोल्टेज बढ़ाते जाएंगे उसका इफेक्ट क्या होगा कि शुरू शुरू में वी एफ बढ़ रहा था लेकिन 0.7 के बाद वी एफ के अक्रॉस किसी किस्म का वोल्टेज नहीं बढ़ेगा। अलबत्ता हम वोल्टेज बढ़ाएंगे तो उसके साथ साथ फॉरवर्ड करंट जो है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज होता जाएगा। यू कैन सी दैट फॉरवर्ड करंट कंटिन्यूज टू इंक्रीज एज द बायस वोल्टेज इज इंक्रीज्ड। ओके, हम पढ़ रहे थे व्हाट इज इंटरनल रेजिस्टेंस। इंटरनल रेजिस्टेंस इज एज टू इंक्रीज द फॉरवर्ड बायस वोल्टेज। जब हम फॉरवर्ड बायस वोल्टेज को इंक्रीज करते हैं यानी बैटरी के वोल्टेज को इंक्रीज करते हैं, द आई एफ कंटिन्यूज टू इंक्रीज वेरी रैपिडली। तो हम देख सकते हैं कि आई एफ बहुत तेजी के साथ इंक्रीज होता है, बट द वोल्टेज अक्रॉस द डायोड इंक्रीज ओनली ग्रेजुअली अबव 0.7। लेकिन हम ये भी देख रहे हैं कि यहाँ पर देखें करंट तो बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो चुका है लेकिन वी एफ जो है वो ऑलमोस्ट 0.7 वोल्ट ही है या फिर बहुत मामूली उसमें इंक्रीमेंट आया है। तो दैट इज रिजल्टिंग चेंज इन वोल्टेज और चेंज इन करंट जो होगा दैट विल रिजल्ट इन द रेजिस्टेंस, जिसको हमने डायनेमिक रेजिस्टेंस या इंटरनल रेजिस्टेंस ऑफ ए डायोड डिक्लेयर किया हुआ है। नाउ ग्राफिंग द वी आई कैरेक्टरिस्टिक कर्व। अब हमने वोल्टेज और करंट का आपस में रिलेशन चेक कर लिया, अब हम इसको ड्रा करते हैं कि लेट से वी एफ और आई एफ इन दोनों का आपस में क्या रिलेशन है। सो वी आई कैरेक्टरिस्टिक कर्व फॉर अ फॉरवर्ड बायस डायोड इज शोन इन फिगर 2.10a बाय प्लॉटिंग द रिजल्ट्स ऑफ ए मेजरमेंट शोन इन फिगर 2.9। लास्ट स्लाइड में जो हमने फिगर 2.9 चेक किया और उसमें जो हमने मेजरमेंट्स की, अगर हम इनको ग्राफ की सूरत में लेके आए, उनको प्लॉट कर दें, दैट विल बी द वीआई कैरेक्टरिस्टिक कर्व ऑफ ए डायोड। सो द डायोड फॉरवर्ड वोल्टेज वी एफ इंक्रीजेस टू द राइट अलोंग द हॉरिजॉन्टल एक्सिस। अब हमें पता है कि ग्राफ जब हम ड्रा करते हैं तो उसमें हमारे पास दो एक्सिस होती हैं, एक हॉरिजॉन्टल और एक हमारे पास वर्टिकल एक्सिस होगी। Like here you can see that is representing the horizontal or that is representing the vertical axis. Similarly, figure A में अगर हम देखें that is the horizontal axis and that is the vertical axis. So you can see that कि horizontal axis के साथ हमने VF declare किया हुआ है, तो इसका मतलब है कि origin से हम जितना राइट की तरफ मूव करेंगे तो हमारे पास वी एफ जो है वो बढ़ता जाएगा। इसी तरह से ओरिजिन से अगर हम ऊपर की तरफ मूव करेंगे तो हमारे पास फॉरवर्ड करंट यानी करंट की वैल्यू जो है वो इंक्रीज होती जाएगी। द फॉरवर्ड करंट आई एफ इंक्रीजेस अपवर्ड अलोंग द वर्टिकल एक्सिस, वी एफ अलोंग द हॉरिजॉन्टल एक्सिस और आई एफ इंक्रीज होता है अलोंग द वर्टिकल एक्सिस। इन फिगर 2.10a द फॉरवर्ड करंट इंक्रीजेस वेरी लिटिल। फॉरवर्ड करंट बहुत मामूली इंक्रीज होता है, कब तक? अनटिल द फॉरवर्ड वोल्टेज रीच अप्रॉक्सीमेटली 0.7 वोल्ट एट द नी ऑफ द कर्व। जब तक इस कर्व में अगर हम देखें इस कर्व में नी पॉइंट नहीं पहुंच पाता जो कि 0.7 वोल्ट यहां पर मेंशन कर रहा है, तब तक हम देख सकते हैं कि करंट में बहुत मामूली इजाफा हो रहा है, लाइक समवेयर ओवर हियर बहुत मामूली वैल्यू जो है उसकी चेंज हो रही है, हालांकि इसके मुकाबले में वोल्टेज हम काफ़ी बढ़ा रहे हैं। The IF scale is typically in milliamperes और यही वजह है कि यहाँ पर इस फिगर में हमने
IF को मिली एम्पियर्स में मेंशन किया हुआ है, क्योंकि बहुत स्मॉल अमाउंट ऑफ ए करंट है जिसको हम यहाँ पर इस ग्राफ में शो करना चाहते हैं। और अगर हम बड़ा स्केल रखेंगे तो फिर ये ग्राफ जो होगा ये हॉरिजॉन्टल एक्सिस के बहुत करीब होगा, तो फिर हम उसमें डिस्टिंग्विश नहीं कर पाएंगे। एट पॉइंट ए जीरो बायस कंडीशन, पॉइंट ए हमारे पास इस फिगर का वो पॉइंट है कि जहां पर हमारे पास जीरो वोल्टेज जीरो करंट है, इस वजह से इसको जीरो बायस कंडीशन कहा जाता है। हियर यू कैन सी दैट दैट इज अ जीरो बायस कंडीशन कि जहां पर वोल्टेज और करंट दोनों आपस में जीरो है, सो दैट इज रिप्रेजेंटिंग द पॉइंट ए। पॉइंट बी इज समवेयर ओवर हियर, इस ग्राफ पर इस पॉइंट पर हमारे पास पॉइंट बी है, और पॉइंट बी पे क्या है, द फॉरवर्ड वोल्टेज लेस देन द बैरियर पोटेंशियल ऑफ 0.7 वोल्ट। अभी हमारा फॉरवर्ड वोल्टेज जो कि वीएफ से हमने डिक्लेयर किया हुआ था, या जिसको हमने वोल्टेज अक्रॉस डायोड कंसीडर किया हुआ था, अभी वो 0.7 वोल्ट पे नहीं पहुंच पाया है। एंड एट पॉइंट सी द फॉरवर्ड वोल्टेज अप्रॉक्सीमेटली इक्वल द बैरियर पोटेंशियल। हमारे पास जो पॉइंट सी है लाइक ओवर हेयर, यहाँ पर हमारे पास जो वोल्टेज है 0.7 वोल्ट, हम कंसिडर करते हैं कि दैट इज अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू द बैरियर पोटेंशियल। सो हेयर यू कैन सी दैट पॉइंट ए पर वोल्टेज और करंट जीरो थे, पॉइंट बी पर वोल्टेज मौजूद था लेकिन करंट जो था वो ना होने के बराबर था, बहुत स्मॉल था, जबकि पॉइंट सी पर हमारे पास वोल्टेज मौजूद है, बैरियर पोटेंशियल के करीब है और करंट उसमें से मैक्सिमम फ्लो हो रहा है। और अगर हम इस लाइन को ड्रा करें तो हम देखेंगे कि बहुत मामूली वोल्टेज को चेंज करते हैं लेकिन वहां पर करंट में बहुत ज्यादा इंक्रीज देखने को मिल रहा है। फिगर 2.10b इलस्ट्रेट्स डायनेमिक रेजिस्टेंस। अब इसी फिगर का जो सेकेंड पार्ट है वो डायनेमिक रेजिस्टेंस को शो कर रहा है। अनलाइक अ लीनियर रेजिस्टेंस द रेजिस्टेंस ऑफ द फॉरवर्ड बायस डायोड इज नॉट कांस्टेंट ओवर द एंटायर कर्व। और हम देख सकते हैं इस फिगर में कि यही पिछला वाला जो ग्राफ था उसको थोड़ा सा इनहेंस करके यहाँ पर या एक्सपेंड करके यहाँ पर शो किया गया है। सो यहाँ पर लिखा हुआ होगा एक्सपेंडेड व्यू ऑफ ए पोर्शन ऑफ द कर्व इन पार्ट ए, यानी पार्ट ए का जो कर्व था उसका एक पोर्शन यहाँ पर एक्सपेंडेड व्यू के थ्रू हमें शो करवाया गया है ताकि हम डायनेमिक रेजिस्टेंस को समझ सकें। डायनेमिक रेजिस्टेंस के मुताबिक अगर हम देखें इस ग्राफ के मुताबिक, तो शुरू शुरू में डायनेमिक रेजिस्टेंस जो है वो ज़्यादा है, और जो जो हम इस कर्व के साथ साथ जाएंगे अब द कर्व ये मजीद कम होता जाएगा। मतलब शुरू शुरू में हमारे पास डायनेमिक रेजिस्टेंस ज़्यादा है और जितना हम इस कर्व के साथ ऊपर की तरफ जाएंगे तो करंट की फ्लो इंक्रीज हो रही है और करंट और रेजिस्टेंस का आपस में इनवर्स रिलेशन है। अकॉर्डिंग टू द ओम्स लॉ वी इज इक्वल टू आई आर होता है, या आई कैन बी रिटन दैट आई इज इक्वल टू वी बाई आर। तो हम देख सकते हैं कि करंट और रेजिस्टेंस का इनवर्स रिलेशन है। तो जो जो हम इस ग्राफ के साथ जाएंगे आगे, तो इसका मतलब है कि करंट की वैल्यू इंक्रीज हो रही है तो रेजिस्टेंस जो है उसने डिक्रीज होना है। सो यू कैन सी दैट द डायनेमिक रेजिस्टेंस डिक्रीजेस एज यू मूव अप द कर्व एज इंडिकेटेड बाय द डिक्रीज इन द वोल्टेज ऑफ ए डेल्टा वी एफ डिवाइड बाई डेल्टा आई एफ। रिमेंबर दैट इंटरनल रेजिस्टेंसेज आर यूजुअली डेजिग्नेटेड बाय द लोअर इटैलिक लेटर्स लाइक for resistance we are using the small r. Now the resistance begins to decrease in the region of the knee of the curve and becomes smallest above the knee where there is a large change in current for a given change in the voltage. We have already seen that up till the knee point the resistance was very high but it was gradually decreased and it becomes smallest above the knee point. जो हमारे इस ग्राफ में नी पॉइंट था, लाइक फॉर एग्जांपल इफ दिस इज अ नी पॉइंट, तो यहाँ तक हमारे पास एट द स्टार्ट इट वाज मैक्सिमम, ग्रेजुअली डिक्रीज हो रहा था, और नी पॉइंट के बाद उसका क्या होगा कि वो हमारे पास इस पूरे लाइन के अक्रॉस जो है मिनिमम रेजिस्टेंस जो है वो शो करेगा अबव द नी पॉइंट। नाउ द रिवर्स करंट, और वी कैन से दैट व्हाट इज द वीआई कैरेक्टरिस्टिक कर्व फॉर द रिवर्स बायस ऑफ ए डायोड। जब हम अपने डायोड को रिवर्स बायस में कनेक्ट करते हैं तो उसका वोल्टेज करंट कैरेक्टरिस्टिक कर्व जो है वो कैसे बनेगा। सो टू डिस्कस द वीआई कैरेक्टरिस्टिक कर्व लेट्स हैव अ लुक ऑन द सम पैरामीटर्स दैट इज द रिवर्स करंट। व्हाट इज द रिवर्स करंट, व्हेन अ रिवर्स बायस वोल्टेज इज अप्लाइड अक्रॉस अ डायोड, जब भी हम डायोड के अक्रॉस रिवर्स बायसिंग
में वोल्टेज अप्लाई करते हैं, यानी बैटरी कनेक्ट करते हैं रिवर्स बायस में और उसको वोल्टेज प्रोवाइड करते हैं. सो ओनली एन एक्सट्रीमली स्मॉल रिवर्स करंट थ्रू द पीएन जंक्शन विल अपीयर. तो पीएन जंक्शन के एकरास एक्सट्रीमली स्मॉल रिवर्स करंट जो होगा वो मौजूद होगा या उसके एकरास फ्लो कर सकेगा. With zero voltage across the diode, हाँ, start में अगर हमारे पास voltage zero होगी तो obviously there will be no reverse current. As the reverse bias voltage increases, लेकिन जो जो हम reverse bias में voltage increase करते जाएंगे, there is a very small reverse current and the voltage across the diode increases. तो हमारे पास diode के across बहुत मामूली reverse current होगा और diode के across जो voltage drop हो रहा है वो increase होता जाएगा. यानी V बाइस को इंक्रीज करने से स्मॉलर अमाउंट ऑफ ए करंट जो है वो जनरेट होगी एक्रॉस डायोड और उसके एक्रॉस वोल्टेज ड्रॉप जो है वो इंक्रीज होता जाएगा. व्हेन द अप्लाइड वोल्टेज इज इंक्रीज टू रिवर्स वोल्टेज एक्रॉस द डायोड वी आर, फिर हमारे पास हर एक डायोड की अपनी एक रिवर्स बाइस में वोल्टेज है जिसको वो बियर कर सकता है या जो हम उसको अप्लाई कर सकते हैं. रीच इज द ब्रेक डाउन वोल्टेज जब ये डायोड के एक्रॉस वोल्टेज वी बी आर के बराबर बन जाए. वी बी आर इज द ब्रेक डाउन वोल्टेज. द रिवर्स करंट बिगिंस टू इंक्रीज रैपिडली. इस पॉइंट पर कि जब ये वी आर वी बी आर के बराबर हो तो हमारा करंट जो है वो रैपिडली इंक्रीज होना शुरू हो जाएगा. एज यू कंटिन्यू टू इंक्रीज द बायस वोल्टेज और अगर इसके बाद भी हम बायस वोल्टेज जो है वो बढ़ाते जाएंगे, द करंट कंटिन्यूज टू इंक्रीज वेरी रैपिडली बट द वोल्टेज अक्रॉस द डायोड इंक्रीज वेरी लिटिल अबाउ. अब बिल्कुल उसी तरह से जिस तरह फॉरवर्ड बायस में होता था कि वहां पर हमारे पास बैरियर पोटेंशियल था और यहाँ पर हमारे पास ब्रेक डाउन वोल्टेज है. यानी ब्रेक डाउन वोल्टेज के पॉइंट के बाद करंट जो है वो बहुत ज्यादा इंक्रीज होता है लेकिन उसके मुकाबले में वोल्टेज जो है वो बहुत कम इंक्रीज होता है. यानी बहुत मामूली वोल्टेज पर भी आपके पास करंट जो है वो बहुत ज्यादा इंक्रीज होगा. सो ब्रेकडाउन इज नॉट अ नॉर्मल मोड ऑफ ऑपरेशन फॉर मोस्ट पीएन जंक्शन डिवाइसेज. और चूंकि हम रिवर्स बायस में अपने डायोड को कनेक्ट करते हैं और रिवर्स बायस में हमारा मकसद यही होता है कि उसने कंडक्शन नहीं करनी होती, लेकिन हम कहते हैं वीबीआर पर वो कंडक्शन स्टार्ट कर लेता है. लेकिन बहुत चांसेस है कि वीबीआर पर जब कंडक्शन स्टार्ट कर ले तो एवलांच इफेक्ट की वजह से हमारा डिवाइस जो है वो डैमेज हो जाए. तो हमारी कोशिश ये होती है कि हम नॉर्मली डायोड को रिवर्स बायस में और स्पेशली उसके ब्रेकडाउन रीजन के आसपास जो है उसको ऑपरेट नहीं करते. नाउ ग्राफिंग द वी आई कर्व फॉर द रिवर्स बायस मोड कि जब हमने डायोड को रिवर्स बायस में कनेक्ट किया तो हम उसका वोल्टेज और करंट रिलेशन कैसे ग्राफ करेंगे, यानी कैसे उसको ड्रॉ करेंगे. द वी आई कैरेक्टरिस्टिक कर्व फॉर अ रिवर्स बायस डायोड इज शोन इन फिगर 2.11 ऑन द नेक्स्ट स्लाइड. हियर द डायोड रिवर्स वोल्टेज वी आर इंक्रीजेस टू लेफ्ट अलोंग हॉरिजॉन्टल एक्सिस. नाउ यू कैन सी दैट कि हमारे पास जो वी आर की वैल्यू है वो हॉरिजॉन्टल एक्सिस पर है बट टुवर्ड्स द लेफ्ट. तो ओरिजिन से स्टार्ट करेंगे तो मतलब यहाँ पर वी आर इज इक्वल टू जीरो और जो जो हम वोल्टेज बढ़ाते जाएंगे तो वी आर भी जो है उसके साथ साथ बढ़ता जाएगा. यानी V बायस के साथ साथ हमारे पास वी आर भी बढ़ता जा रहा है. डायोड रिवर्स वोल्टेज इंक्रीजेस टू लेफ्ट अलोंग द हॉरिजॉन्टल एक्सिस व्हाइल डायोड रिवर्स करंट आई आर जिसको हम कह सकते हैं इट इंक्रीजेस डाउनवर्ड अलोंग द वर्टिकल एक्सिस. फॉरवर्ड बायस में हमारे पास वी एफ जो था राइट की तरफ था और आई एफ जो था वो अपवर्ड था, लेकिन यहाँ पर चूंकि रिवर्स बायस में हम उसको इस्तेमाल कर रहे हैं तो दैट विल बी इन थर्ड क्वाड्रेंट. थर्ड क्वाड्रेंट में हमारे पास जो हॉरिजॉन्टल एक्सिस है दैट इज रिप्रेजेंटिंग द वोल्टेज, जो डाउनवर्ड वर्टिकल एक्सिस है दैट इज रिप्रेजेंटिंग द रिवर्स करंट विच इज टेकन इन माइक्रो एम्पियर्स. Very little reverse current usually until the reverse voltage across the diode reaches the breakdown value. और आप देख सकते हो इस फिगर में कि जब तक हमारे पास रिवर्स ब्रेकडाउन नहीं अकर हो जा या हमारा वी आर रिवर्स ब्रेकडाउन वोल्टेज के बराबर नहीं बन जाता जिसको हमने नी से डिक्लेयर किया हुआ है, तो हमारे पास इस पूरे अरसे में बहुत मामूली करंट जो है वो फ्लो हो रहा है. तो हम कह सकते हैं कि आई आर की वैल्यू जो है वो बहुत स्मॉलर है, नॉर्मली इन माइक्रो एम्पियर्स यानी एक्सट्रीमली स्मॉलर है जब तक हमारे पास वी बी आर और वी आर आपस में इक्वल नहीं हो जाते. At this point, when the VR is equal to VBR,
IR increase very rapidly, यानी इस knee point पर अब हमारे पास IR जो है वो increase होता है very rapidly, resulting in overheating and possible damage if current is not limited to a safe level. और अगर हमने current को safe level तक या एक limit तक महदूद ना किया तो बहुत chances है कि overheating की वजह से हमारा diode जो है वो damage हो जाए. VBR of our diode depends on the doping level. VBR की setting कैसे करनी है ये totally depend करता है हमारे doping पर. अगर हम heavily doping करें तो हम कह सकते हैं कि हम उसको safely VBR पर ऑपरेट कर सकते हैं. तो डोपिंग लेवल से डिसाइड होता है कि उसका VBR कितना होगा, सेफ होगा या अनसेफ होगा. अ टिपिकल रेक्टिफाइड डायोड हैज अ ब्रेकडाउन वोल्टेज ऑफ ग्रेटर देन 50 वोल्ट. नॉर्मली जो मार्केट में अवेलेबल है 50 वोल्ट के ब्रेकडाउन वोल्टेज के साथ हमारे पास इजीली डायोड अवेलेबल है. हाउएवर सम स्पेशलाइज्ड डायोड्स हैव अ ब्रेकडाउन वोल्टेज दैट इज ओनली 5 वोल्ट. कुछ स्पेशलाइज्ड डायोड भी है जिनकी ब्रेकडाउन वोल्टेज जो है वो 5 वोल्ट है. So here in this figure you can see that the VI characteristic curve for a reverse bias of a diode. और इस knee point पर हम देख सकते हैं कि current हमारे पास maximumly flow हो रहा है या बहुत मामूली voltage के साथ current की amount में बहुत ज़्यादा इजाफा हो रहा है, वो rapidly change हो रहा है. Now the complete VI characteristic curve, जैसा कि इसके नाम से जाहिर है complete VI characteristic curve. So far we have studied the VI characteristic curve for the forward bias and for the reverse bias. Now by combining both these forward bias and reverse bias characteristic, we will have the complete VI characteristic curve. Here you can see that जो first quadrant है वो हमारे पास represent करता है forward bias का graph और जो third quadrant है that is representing the reverse bias VI characteristic curve. The temperature effect on the VI characteristic curve. When we connect a diode in its forward bias mode and the temperature increases, so forward current will also increase for a given value of a forward voltage. यानी जब आपने डायोड को फॉरवर्ड बायस में कनेक्ट किया हो और आप टेम्परेचर को इंक्रीज करते हो तो उसके साथ साथ फॉरवर्ड करंट भी इंक्रीज होगा फॉर अ गिवन वैल्यू ऑफ ए फॉरवर्ड वोल्टेज. Also for a given value of a forward current, forward voltage decreases as shown in figure 2.3. और जब forward current हम उसके लिए forward voltage consider करें तो हम देखेंगे कि forward voltage जो है वो decrease हो रहा है. The blue curve is at a room temperature. अगले आने वाली slide पर जो हमारे पास figure given है उसमें दो colors में curve given है, एक blue color में और एक हमारे पास red color है. तो ब्लू कलर का जो है वो रूम टेम्परेचर को शो कर रहा है, यानी कैरेक्टरिस्टिक कर्व ऑफ ए डायोड ऑन अ रूम टेम्परेचर. और रेड कर्व इज रिप्रेजेंटिंग द एलिवेटेड टेम्परेचर वीआई कैरेक्टरिस्टिक कर्व, यानी वो वीआई कैरेक्टरिस्टिक कर्व जहां पर हमने टेम्परेचर को इंक्रीज किया हुआ है. रिमेंबर दैट द बैरियर पोटेंशियल डिक्रीजेस बाय 2 मिलीवोल्ट फॉर ईच डिग्री सेंटीग्रेड इंक्रीज इन टेम्परेचर. टेम्परेचर में जब हर दफा 1 डिग्री सेंटीग्रेड का इंक्रीमेंट आएगा तो उसके साथ साथ 2 मिलीवोल्ट बैरियर पोटेंशियल जो है वो डिक्रीज हो जाएगा. हियर यू कैन सी दैट इन दिस फिगर दिस ब्लू कलर इज रिप्रेजेंटिंग द कैरेक्टरिस्टिक कर्व इन फॉरवर्ड बायस एंड एट रूम टेम्परेचर ऑफ 25 डिग्री सेंटीग्रेड. जबकि रेड कलर में अगर हम देखें सो 25 डिग्री सेंटीग्रेड के साथ चेंज इन टेम्परेचर को ऐड किया गया है, मतलब जब टेम्परेचर इंक्रीज होगा बाय सम डिग्रीज लाइक लेट्स से 25 प्लस 5 डिग्री या 25 प्लस 10 डिग्रीज, तो उसके बाद हमारे पास कैरेक्टरिस्टिक कर्व पे क्या असर पड़ा कि हमारा बैरियर पोटेंशियल 0.7 के बजाय अब लेट्स से 0.7 माइनस चेंज इन बैरियर पोटेंशियल, यानी जितना वोल्टेज उसमें फर्क आएगा वो हम उसमें से माइनस करेंगे. तो कहने का मकसद ये है कि 0.7 से पहले हमारा बैरियर पोटेंशियल पहुंच जाएगा और हमारा कंडक्शन जो है वो स्टार्ट हो जाएगा. अगेन यू कैन सी दैट कि करंट जो है अब बजाय ये कि 0.7 के बाद स्टार्ट होगा अब 0.7 से पहले ही स्टार्ट हो जाएगा. तो हमारे पास करंट में हम कह सकते हैं कि इंक्रीज आ रहा है जबकि बैरियर पोटेंशियल में डिक्रीज आ रहा है जब हमारा डायोड जो है वो फॉरवर्ड बायस में हो और टेम्परेचर को हम इंक्रीज करते हैं. सो द टेम्परेचर इफेक्ट ऑन द डायोड वीआई कैरेक्टरिस्टिक्स द 1 एम्पीयर एंड 1 माइक्रो एम्पीयर मार्क ऑन द वर्टिकल एक्सिस आर गिवन एज अ बेसिस फॉर अ रिलेटिव कंपैरिजन ऑफ द करंट स्केल. ओके ऑन द नेक्स्ट हैंड जब हम रिवर्स बायस में डायोड को कनेक्ट करेंगे तब क्या होगा, एज टेम्परेचर इज इंक्रीज्ड द रिवर्स करंट इंक्रीजेस. टेम्परेचर को इंक्रीज करने से रिवर्स करंट इंक्रीज होगा. डिफरेंस इन द टू कर्व इज एग्जैजरेटेड ऑन अ ग्राफ इन फिगर 2.13. ऑलरेडी हम उसको देख भी चुके हैं. द रिवर्स करंट बिलो ब्रेकडाउन रिमेन्स एक्सट्रीमली स्मॉल एंड कैन यूजुअली बी नेग्लेक्टेड. दो चीजें याद रखें,
कि रिवर्स करंट जो है वो एक्सट्रीमली स्मॉल होता है, तो आप उसको इजीली नेग्लेक्ट कर सकते हैं। अगेन अगर हम इस फिगर में देखें तो रिवर्स बायस में जो हमारे पास थर्ड क्वाड्रेंट है, ब्लू कलर इज रिप्रेजेंटिंग द कैरेक्टरिस्टिक कर्व ऑफ ए डायोड व्हेन इट इज कनेक्टेड इन रिवर्स बायस एट रूम टेम्परेचर लाइक 25 डिग्री सेंटीग्रेड, जबकि रेड वाला आपको शो कर रहा है कि जब हमारे पास टेम्परेचर को इंक्रीज किया गया हो। तो अगेन रिवर्स करंट में भी इंक्रीमेंट आया है और हमारा जो वी बी आर है वो भी पिछले वाले पॉइंट से जो कि रूम टेम्परेचर पर था उसे जल्दी पहुंच जाएगा, यानी हमारे पास वोल्टेज वी बी आर में या वी आर में कमी आएगी जबकि करंट जो है वो इंक्रीज होगा। ओके, बायस कनेक्शन मीन्स दैट हाउ वी कैन कनेक्ट आवर डायोड इन फॉरवर्ड बायस एंड इन रिवर्स बायस फ्रॉम द बैटरी पॉइंट ऑफ व्यू। जब हम वोल्टेज सोर्स इस्तेमाल कर रहे हैं, जो बैटरी हम यूज कर रहे हैं, तो फॉरवर्ड बायस में हमारे डायोड की कनेक्शन कैसे होगी। सो हियर यू कैन सी दैट अगेन कि जो डीसी बैटरी है उसका पॉजिटिव टर्मिनल डायोड के पॉजिटिव के साथ और नेगेटिव टर्मिनल डायोड के नेगेटिव के साथ कनेक्टेड होगा। तो जस्ट आफ्टर द वी एफ, जैसे ही वो वी एफ पहुंचेगा 0.7 इन दिस केस अगर सिलिकॉन का बना हुआ होगा, उसके बाद कंडक्शन जो है वो मैक्सिमम स्टार्ट हो जाएगी। यहाँ पर जो रेजिस्टेंस यूज किया हुआ है दैट इज रिप्रेजेंटिंग द लिमिटिंग रेजिस्टेंस, जिसको सिर्फ डायोड की सेफ्टी के लिए इस्तेमाल किया गया है कि उसका एक्सेसिव करंट जो है वो हमारे डायोड को डैमेज ना करे। रिवर्स बायस में अगर हम देखें तो बैटरी के जो कनेक्शंस हैं उनको रिवर्स कर दिया गया है। हियर यू कैन सी दैट द पॉजिटिव टर्मिनल ऑफ द बैटरी इज कनेक्टेड विद द नेगेटिव टर्मिनल ऑफ द डायोड व्हाइल द नेगेटिव टर्मिनल ऑफ द बैटरी इज कनेक्टेड विद द पॉजिटिव टर्मिनल ऑफ द डायोड। डायोड की डायरेक्शन वही है, सिर्फ बैटरी को रिवर्स कर दिया गया है। अब हमारे पास करंट अगर हम कन्वेंशनली बात करें तो पॉजिटिव से स्टार्ट होगा और जब नेगेटिव से इंटर होना चाहेगा तो डायोड रिवर्स बायस में होने की वजह से इसको फ्लो नहीं करवाएगा एंड यू विल सी दैट द कंडक्शन अक्रॉस द डायोड इज इक्वल टू 0 एम्पियर। जब हमारे पास किसी किस्म की कंडक्शन नहीं होगी तो हम कह सकते हैं कि हमारा डायोड इस वक्त रिवर्स बायस में है या ऑफ मोड में है। अगर हम यहाँ पर रेजिस्टर यूज ना भी कर लें तो चूंकि डायोड ऑपरेट ही नहीं हो रहा, वो कंडक्शन ही नहीं कर रहा, तो इस रेजिस्टर को भी रिवर्स बायस में यूज करने की जरूरत नहीं होती। द डायोड अप्रोक्सीमेशंस आर, यू कैन से दैट द डायोड थ्री मॉडल्स, दैट इज द आइडियल डायोड मॉडल, द प्रैक्टिकल डायोड मॉडल एंड द कंप्लीट डायोड मॉडल। यानी हम डायोड को तीन मुख्तलिफ तरीकों से अप्रोक्सीमेट कर सकते हैं, जिसमें सबसे पहला आइडियल केस होगा, दूसरा केस हमारे पास प्रैक्टिकल है और तीसरा हमारे पास कंप्लीट डायोड मॉडल है। व्हाट इज आइडियल डायोड मॉडल? आइडियल मॉडल इज रिप्रेजेंटेड बाय अ सिंपल स्विच। हम कंसीडर करते हैं कि डायोड एक सिंपल स्विच की तरह है जिसने फॉरवर्ड बायस में कंडक्शन करनी है और रिवर्स बायस में उसने किसी किस्म की कंडक्शन नहीं करनी। या इन अदर वर्ड्स, व्हेन द डायोड इज फॉरवर्ड बायस इट आइडियली एक्ट्स लाइक अ क्लोज्ड स्विच। क्लोज्ड स्विच से मुराद के, लेट्स से इफ दिस इज अ सिंबल ऑफ ए स्विच, सो हम कह सकते हैं कि हमारा जो जो स्विच होगा या जो हमारा डायोड है अगर वो फॉरवर्ड बायस में होगा तो दिस विल बिहेव लाइक अ क्लोज स्विच, यानी जिसमें किसी किस्म की रेजिस्टेंस ना हो और मैक्सिमम करंट इसमें से फ्लो हो सकता हो। ऑन द अदर हैंड, व्हेन द डायोड इज इन रिवर्स बायस्ड, इट आइडियली एक्ट्स लाइक एन ओपन स्विच। ओपन स्विच से मुराद क्या है कि इफ दिस इज अ सिंबल ऑफ ए स्विच, लेट्स से अब हमारा डायोड रिवर्स बायस में बिल्कुल ऐसे बिहेव कर रहा है जैसे कि ओपन स्विच होता है। सो यू कैन सी द डिसकनेक्शन इन द सेकेंड केस, जिसमें हमारे पास हम देख सकते हैं कि डायोड ओपन है या ओपन स्विच की तरह बिहेव कर रहा है या सिंपली ऑफ है। अगर ये दोनों कॉन्टेक्ट आपस में मिले होंगे तो ऑन कंसिडर होंगे जैसा कि यहाँ पर गिवन है, और अगर दोनों आपस में डिसकनेक्टेड हैं तो हम कह सकते हैं कि दैट इज ओपन। जब ओपन है, ऑफ स्विच है, तो इसमें किसी किस्म की कंडक्शन पॉसिबल नहीं होगी। सो हियर यू कैन सी दैट फॉरवर्ड बायस में मैक्सिमम कंडक्शन होगी, रिवर्स बायस में हमारे पास किसी किस्म की फ्लो पॉसिबल नहीं होगी। The barrier potential, forward dynamic resistance and reverse current are all neglected. हाँ, ये है कि जब हमारे पास applications sensitive ना हो तो वहाँ पर हम इसका barrier potential, dynamic resistance, reverse current neglect कर सकते हैं या ignore कर सकते हैं, और तभी हम उसका ideal diode model use करते हैं। In case अगर हमें ये तमाम चीज़ें ignore नहीं करनी, then what we have to do? We have to use the practical model. Here you can see that the forward bias and the reverse bias connection of the ideal diode model. Here again we can see that
कि दिस इज इन फॉरवर्ड वाइज दिस इज बिहेविंग लाइक अ क्लोज स्विच और जिसके अक्रॉस मैक्सिमम करंट जो है वो फ्लो हो सकता है, वाइल इन रिवर्स वाइज इट इज बिहेविंग लाइक अ ओपन स्विच जहां पर इसके अक्रॉस किसी किस्म की करंट ने फ्लो नहीं होना. The ideal VI characteristic curve is shown in blue color. For forward bias, हम देख सकते हैं कि जैसे ही हमारे पास forward bias में diode connect होगा, तो बिना किसी potential के जाया किए या उसको drop किए हमारे पास maximum current जो है उसमें से flow होना शुरू हो जाएगा. जबकि on the reverse bias, हम जितना भी मर्जी VR apply करें, यानी voltage across the diode when it is connected in reverse bias, जितना भी मर्जी हम बढ़ाएं हमारे पास किसी किस्म का करंट जो है वो फ्लो नहीं होगा. द प्रैक्टिकल डायोड मॉडल, इफ यू कंसीडर द प्रैक्टिकल डायोड मॉडल देन वी हैव टू इंक्लूड द बैरियर पोटेंशियल इन आवर कैरेक्टरिस्टिक कर्व. सो व्हेन द डायोड इज इन फॉरवर्ड बायस इट इज इक्विवेलेंट टू अ क्लोज स्विच इन सीरीज विद अ स्मॉल इक्विवेलेंट वोल्टेज सोर्स दैट इज VF इक्वल टू द बैरियर पोटेंशियल which is 0.7 volt in this case with the positive side towards the anode. This represents the barrier potential which is dropped across the diode. Yani diode ke across jo voltage drop hoga jisko humne VF se represent kiya hua tha jo ki actually is diode ka barrier potential hai, to uski jagah par hum uska ek equivalent source या एक वोल्टेज सोर्स से हम उसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं. इट मस्ट बी एक्सीडेड बाय द बायस वोल्टेज बिफोर द डायोड विल कंडक्ट एंड इज नॉट एन एक्टिव सोर्स ऑफ द वोल्टेज. और जब तक हम 0.7 वोल्ट से अपना बायस वोल्टेज इंक्रीज नहीं करेंगे तो हमारा डायोड कंडक्ट नहीं कर सकेगा. यानी डायोड फॉरवर्ड बायस में होने के बावजूद कंडक्शन नहीं कर पाएगा अगर आपका जो VF है वो 0.7 से लेस है. जैसे ही वो 0.7 होगा डायोड कंडक्शन स्टार्ट करेगा. एंड रिमेंबर दैट इज नॉट एन एक्टिव सोर्स ऑफ ए वोल्टेज, बल्कि ये तो वोल्टेज ड्रॉप है जो कि डायोड के क्रॉस ड्रॉप होता है. सो हम इसको एक बैटरी से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, डीसी बैटरी से, बट दैट इज नॉट एन एक्टिव सोर्स. व्हेन कंडक्टिंग अ वोल्टेज ड्रॉप ऑफ 0.7 अपीयर अक्रॉस द डायोड, और ये डायोड के अक्रॉस जो हैं वो अपीयर होंगे. व्हेन द डायोड इज इन रिवर्स बायस्ड इट इज इक्विवेलेंट टू एन ओपन स्विच जस्ट एज इन द आइडियल मॉडल. और चूंकि हम प्रैक्टिकल मॉडल में डायोड को नॉर्मली फॉरवर्ड बायस में ही इस्तेमाल करते हैं, तो उसका रिवर्स बायस में बिल्कुल उसी तरह से कैरेक्टरिस्टिक कर्व बनेगा जो कि आइडियल के केस में था. The barrier potential does not affect the reverse bias, so it is not a factor. यानी दोनों में फर्क कहां पर आया? If you can see over here, कि जो हमारे पास ideal model था, उसमें हमने सिर्फ इसको एक switch के तौर पर declare किया हुआ था, लेकिन अब हमारे पास सिर्फ अकेला close switch नहीं है, बल्कि उसके साथ साथ, चूंकि डायोड अगर सिलिकॉन का बना हुआ है तो 0.7 ड्रॉप करेगा, या अगर जर्मेनियम का बना है तो 0.3 को ड्रॉप करेगा, तो ये परमानेंटली इसके अक्रॉस ड्रॉप होते हैं. तो इस वजह से हम इस मॉडल को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं कि एक क्लोज स्विच और उसके साथ एक वोल्टेज सोर्स जो कि सीरीज में है. अब इन दोनों का कलेक्टिव जो यहाँ पर वोल्टेज ड्रॉप होगा, लाइक फॉर एग्जाम्पल 0.7 वोल्ट है, तो हम उसको यहाँ पर रिप्रेजेंट करेंगे. सिमिलरली इन रिवर्स बायस वी कैन रिप्रेजेंट द डायोड the practical model of a diode by just open switch, just like the case of ideal diode model. Agar hum iski VI characteristic curve ko compare karein ideal ke saath, to you can see that the only difference is the barrier potential. Ke forward bias mein hamare paas 0.7 ke baad jo hai wo conduction start karega, jabki reverse bias mein ye bilkul usi tarah se hai jo ki hamare paas ideal diode model tha. हम यहाँ पर देख सकते हैं कि आइडियल में जैसे ही हम जैसे ही हम बायस वोल्टेज अप्लाई कर रहे थे, तो फौरन कंडक्शन जो है वो स्टार्ट हो जाता था एक रास्ते डायोड और मैक्सिमम करंट जो है उसमें से फ्लो हो रहा था. लेकिन अब एक रिस्ट्रिक्शन आ गई है कि जब तक 0.7 उसको मिलेगा नहीं, तब तक हमारा डायोड बावजूद इसके कि वो फॉरवर्ड बायस में है वो कंडक्शन नहीं कर पाएगा. द थर्ड केस इज द complete diode model, or the third approximation is the complete diode model. Here most accurate approximation of the diode is the complete diode model. Yani isme hum diode ke sath judi hui tamam conditions ya tamam baaton ko include karte hain. It includes the barrier potential
जैसा कि बैरियर पोटेंशियल है, द स्मॉल फॉरवर्ड डायनेमिक रेजिस्टेंस, जो हमारे पास डायनेमिक रेजिस्टेंस था फॉरवर्ड बायस में, एंड द लार्ज इंटरनल रिवर्स रेजिस्टेंस, और इसी तरह से रिवर्स बायस में भी जो रेजिस्टेंस था उसको भी हम इंक्लूड करते हैं। तो तीनों चीज़ें जो पिछले केसेस में हमने इग्नोर किए थे, यहाँ पर हमने इसको इंक्लूड किया हुआ है कंप्लीट डायोड मॉडल में। व्हेन द डायोड इज इन फॉरवर्ड बायस, इट एक्ट्स एज अ क्लोज स्विच इन सीरीज विद द इक्विवेलेंट बैरियर पोटेंशियल वोल्टेज वीबी एंड द स्मॉल फॉरवर्ड डायनेमिक रेजिस्टेंस। जब डायोड फॉरवर्ड बायस में होगा तो जहाँ हम इसका बैरियर पोटेंशियल कंसिडर कर रहे थे, वहाँ पर अब हम डायनेमिक रेजिस्टेंस भी कंसिडर करेंगे, जिसकी वजह से इसके ग्राफ में जो बैंड आ रहा है वो भी करेक्टरिस्टिक कर्व में हम शामिल करेंगे। व्हेन द डायोड इज रिवर्स बायस, जब डायोड रिवर्स बायस में होगा, इट एक्ट्स एज एन ओपन स्विच। अब रिवर्स बायस में हमें पता है कि डायोड ओपन स्विच के तौर पर बिहेव कर रहा है इन पैरेलल विद द लार्ज इंटरनल रिवर्स रेजिस्टेंस, लेकिन पिछली दो केसेस में हमने सिर्फ ओपन स्विच के तौर पर ही डिक्लेयर किया हुआ था। जब हम कंप्लीट डायोड मॉडल लेंगे तो हम ओपन स्विच के साथ साथ लार्ज इंटरनल रिवर्स रेजिस्टेंस भी कंसीडर करेंगे। द बैरियर पोटेंशियल डज नॉट इफेक्ट रिवर्स बायस, और बैरियर पोटेंशियल का रिवर्स बायस में चूंकि कोई कंट्रीब्यूशन है नहीं तो वो यहाँ पर भी मैंशन नहीं होगा। हियर यू कैन सी दैट जब हम एक कंप्लीट डायोड कंसिडर करेंगे अलॉन्ग विद ऑल इट्स पैरामीटर्स, तो हम देख सकते हैं कि एक क्लोज स्विच है, उसके साथ स्मॉल इंटरनल रेजिस्टेंस है इस डायोड की, और जो इसका बैरियर पोटेंशियल है, ये तीनों चीज़ें मिलकर हमारे पास डायोड की फॉरवर्ड बायस में जो है उसका इक्विवेलेंट बना रहे हैं। तो ये कंप्लीट डायोड मॉडल को रिप्रेजेंट करता है जब डायोड फॉरवर्ड बायस में हो। सेकंड फिगर में अगर हम देखें तो जब डायोड रिवर्स बायस में हो और हम उसका कंप्लीट डायोड मॉडल कंसीडर करें, तो वी कैन से दैट कि रिवर्स बायस में किसी किस्म का कंडक्शन नहीं होना, बिकॉज दैट इज बिहेविंग लाइक अ ओपन स्विच, लेकिन फिर भी हमने रिवर्स में एक बहुत बड़ी रेजिस्टेंस जो है वो कनेक्ट की होती है, कि एक टाइम ऐसा आ जाता है कि रिवर्स बायस में भी हमारा ये डायोड जो है कंडक्शन स्टार्ट कर लेता है। तो नॉर्मल कंडीशंस पर इसमें किसी किस्म की कंडक्शन नहीं होगी, हाँ जब एबनॉर्मल कंडीशन होगी, जब बहुत ज़्यादा पोटेंशियल हम अप्लाई करेंगे तो रिवर्स बायस में होने के बावजूद हमारा डायोड कंडक्शन स्टार्ट कर लेगा, लेकिन चूंकि बहुत ज़्यादा वोल्टेज हमने अप्लाई किया होता है तो बहुत सारे चांसेस होते हैं कि हमारा डिवाइस जो है वो डैमेज हो जाए। तो इसी वजह से हम रिवर्स बायस में डायोड का कंप्लीट मॉडल इन दो चीज़ों पर रिप्रेजेंट करते हैं कि ओपन स्विच और जिसके साथ पैरेलल में हमने रिवर्स रेजिस्टेंस कनेक्ट की है और ह्यूज अमाउंट ऑफ ए रेजिस्टेंस जो है हमने कनेक्ट की होती है। द कंप्लीट वीआई कैरेक्टरिस्टिक कर्व फॉर अ सिलिकॉन मटेरियल विल बी सच दैट कि फॉरवर्ड बायस में अगर हम देखें तो 0.7 तक हमारे पास बहुत स्मॉल अमाउंट ऑफ ए करंट था जिसको हमने IF का हुआ था। जैसे ही 0.7 पहुंचेगा हमारे पास कंडक्शन स्टार्ट हो जाएगी। अब पिछले केस में जब हम प्रैक्टिकल मॉडल पढ़ रहे थे तो हमारे पास IF की ग्राफ इस तरह से बन रहा था जो कि स्ट्रेट था। यहाँ पर ये जो बैंड आया है दैट इज बिकॉज ऑफ द डायनेमिक रेजिस्टेंस। तो यहाँ पर डायनेमिक रेजिस्टेंस भी इंक्लूडेड है, यहाँ पर बैरियर पोटेंशियल भी इंक्लूडेड है। जबकि रिवर्स बायस में अगर हम देखें तो सिवाय हमारे पास रिवर्स करंट की कुछ नहीं है। हाँ, एक पॉइंट ऐसा आ जाता है जिसको हमने कहा था VBR, कि जिस पर हमारे पास रिवर्स में भी डायोड कंडक्शन स्टार्ट कर लेता है, लेकिन हमारी कोशिश होती है कि हम नॉर्मली डायोड को इसके VBR पॉइंट तक ऑपरेट ही ना करें। स्मॉल रिवर्स करंट ड्यू टू द हाई रिवर्स रेजिस्टेंस, और चूंकि बहुत बड़ी रेजिस्टेंस हमारे पास कनेक्टेड होती है तो इसकी वजह से बहुत मामूली करंट जो है इसके क्रॉस फ्लो हो रहा होता है। रिमेंबर दैट बेसिक डीसी पावर सप्लाई इज एन इंस्ट्रूमेंट दैट कन्वर्ट्स स्टैंडर्ड एसी वोल्टेज which might be 110 volt or 220 volt into a 50 along with 50 or 60 hertz into a constant DC voltage. In other words, we can say that simple basic DC power supply is a converter which converts AC voltage into a DC voltage. It is one of the most common electronic circuits, especially we use in electronic industries or in our labs, etc., etc. And that is used to power all types of electronic circuits such as TV receivers, such as CD and DVD players, such as the computers, industrial controllers like microcontroller and PLCs, most of the laboratory instruments, equipment, etc., etc. The block diagram of a DC power supply is shown over here. It is composed of several blocks.
Here you can see that the first block is representing a transformer where a higher voltage, 120 volt with 60 hertz input is given or provided to the transformer, and it provides a low level of the same voltage with the same frequency. So here you can see that the transformer is providing an output voltage at its output, which is a low level. After that, this signal is provided to a rectifier where the rectification takes place, and that signal, which has both positive and negative sides, is converted into a pulsating DC. So here you can see that the output of a rectifier, which is a pulsating DC. This pulsating DC is further passed through a filter where we have removed the discontinuities. Here you can see that कि हमारा सिग्नल जो डिसकंटिन्यू हो रहा है, सो इस डिसकंटिन्यूटीज को हमने खत्म करने के लिए इसको फिल्टर के थ्रू पास करवाया है. आफ्टर पासिंग थ्रू अ फिल्टर, वी विल पास दिस सिग्नल फ्रॉम अ रेगुलेटर, और रेगुलेटर का ये काम है कि वो इस सिग्नल के अंदर मौजूद जो रिपल्स हैं, जो कि फिल्टर्ड वोल्टेज में हमें मिल रही हैं, इन रिपल्स को खत्म करके उसको रेगुलेटेड वोल्टेज में कन्वर्ट करता है. एंड आफ्टर दैट this regulated voltage is provided to a load. So one by one we will discuss all these terminologies, or all these terms we have used in basic DC power supply. That is a transformer. A transformer is a device which converts one level of AC voltage into another level of a AC voltage. If it is a step down, so it will convert the high voltage into a low level voltage. If it is a step up, it will do the reverse depending on the application. Usually AC input line voltage is stepped down to a lower AC voltage. The second block representing a rectifier. Rectifier is a device which converts AC input voltage into a pulsating DC. So it might be half wave rectifier or it might be a full wave rectifier. Then the filter, it eliminates fluctuations in the rectified voltage. As I have told you, jo fluctuations thi, jo discontinuities thi, unko khatam karne ke liye humne filter ko istemal kiya hua hai, and it produces a relatively smooth DC voltage. That is not completely smooth because it has a ripples. So in ripples ko khatam karne ke liye phir humne regulator istemal kiya tha. Regulator maintains a constant DC voltage for variations in the लोड. इन रिपल्स की वजह से जो वेरिएशन थी इस डीसी वोल्टेज में, उन रिपल्स को खत्म करने के लिए और एक कांस्टेंट डीसी वोल्टेज प्रोवाइड करने के लिए फिर हमने रेगुलेटर इस्तेमाल किया था. एंड फाइनली अ लोड. अ लोड इज अ सर्किट और अ डिवाइस दैट इज कनेक्टेड विद द आउटपुट ऑफ द डीसी पावर सप्लाई इन ऑर्डर टू गेट पावर फ्रॉम दैट पावर सप्लाई और इन ऑर्डर टू ऑपरेट फ्रॉम द पावर सप्लाई वोल्टेज एंड करंट. व्हाट इज अ रेक्टिफायर? Rectifier converts an AC input voltage into a pulsating DC voltage. Here you can see that we have shown a rectifier. At its input, we are providing a 120 volt and 60 hertz input voltage, that is AC. And at the output, we are having the rectified or the pulsating DC voltage. It is termed as a half wave because you can see that half of the wave is rectified while half of the wave is eliminated. So there are two types of the rectifier, that is the half wave rectifier and the full wave rectifier. Full wave rectifiers have further many types. Here we will discuss the center tape transformer based full wave rectifier and the bridge full wave rectifier. Now starting with the half wave rectifier. The half-wave rectifier consists of an AC power supply as an input voltage. It has a diode as a rectifying device and a load resistor as a load. So a diode is connected to the AC VAC AC voltage source ke saath hamara diode jo hai wo connected hai. Here you can see that is representing the AC power supply, जिसमें ये पॉजिटिव और नेगेटिव साइड्स हैं, और ये पॉजिटिव साइड ऑफ द बैटरी जो है डायोड के पॉजिटिव साइड के साथ कनेक्टेड है.
एंड टू अ लोड रेजिस्टर. अ डायोड इज कनेक्टेड टू वोल्टेज सोर्स एंड टू अ लोड रेजिस्टर. नेगेटिव साइड इसका लोड रेजिस्टर के साथ है. एज्यूम द आइडियल मॉडल फॉर द डायोड एंड फॉर नाउ लेट्स एज्यूम दैट द डायोड वी आर यूजिंग इज द आइडियल. मीन्स वी आर इग्नोरिंग द बैरियर पोटेंशियल, द डायनामिक रेजिस्टेंस एटसेट्रा एटसेट्रा. When the sinusoidal input voltage Vin goes positive, जब हमारे पास positive half cycle का duration होगा तो जो हमारे पास diode है that is in forward bias for that positive half cycle of the input and it conducts current through the load resistor. और positive side के लिए ये forward bias होने की बदौलत हमारे पास ये किसी किस्म की consumption नहीं करता. It acts like a closed switch या on switch और हमारे पास तमाम का तमाम करंट जो है इसमें से फ्लो हो रहा है और वोल्टेज जितना भी है वो एक रास्ता आर एल ड्रॉप हो रहा है. सो हियर यू कैन सी दैट द आउटपुट इज अ रेप्लिका ऑफ द इनपुट. जो हमारे पास इनपुट पे पॉजिटिव हाफ साइकिल था आउटपुट पे हमारे पास सेम टू सेम वही चीज हमारे पास आउटपुट पे हमें मिल चुका है. नाउ द सर्किट हैज प्रोड्यूस्ड एन आउटपुट वोल्टेज अक्रॉस द आर एल having the same shape as the positive half cycle of the input voltage. When the input voltage goes negative, ab positive ke baad jab negative half cycle start ho raha hai during the second half cycle of the input voltage, diode is in reverse bias. So hamare paas polarity change ho jati hai. You can see that ke now that is the positive terminal and that is the negative, and for that polarity you can say that the diode is in reverse bias. Jab diode reverse bias mein hai, so we are familiar with the diode that in reverse bias it does not conduct. There is no current through the PN junction, so the voltage across the load resistor is 0 volt. Jab hamare paas kisi kisam ki conduction ye hone nahi de raha, to iska matlab hai ki current hum assume karte hain ki iske across current flow hi nahi ho raha, to RL के अक्रॉस भी हमें किसी किस्म की आउटपुट जो है वो रिसीव नहीं होगी. या यू कैन से दैट जितना भी हमारे पास नेगेटिव वोल्टेज है वो सारे का सारा अक्रॉस डायोड ड्रॉप हो रहा है बिकॉज इट इज रिप्रेजेंटिंग द इनफाइनाइट रेजिस्टेंस. एज अ रिजल्ट वी आर हैविंग नथिंग एट द आउटपुट ड्यूरिंग द नेगेटिव हाफ साइकिल्स. सो द नेट रिजल्ट इज व्हाट ऑन द पॉजिटिव हाफ साइकिल्स इज डियर अक्रॉस द लोड व्हाइल there is no negative cycle. Output does not change polarity, that is pulsating DC voltage with the same frequency. और चूंकि हमारे पास सिर्फ positive half cycle मौजूद है, negative half cycles नहीं है, so हमारे पास polarity change नहीं हो रही. यानी तमाम का तमाम signal हमारे पास positive में है. That's why it is known as a pulsating DC. Smooth नहीं है तो pulses की form में है, so that's why it is known as a pulsating DC with the same frequency, that is 50 or 60 hertz as the frequency of the input. यानी input की जो frequency थी, frequency वही रही, सिर्फ output में ये फर्क आया कि positive half cycles मौजूद थे जबकि negative half cycles को rectify किया गया है. Now what will be the average value of the half wave rectifier output voltage? The average value of the half wave rectified output voltage is the voltage or the value of the voltage measured on a DC meter. Means ki hum is jo average value hogi half wave rectifier ke circuit ki output ki ya uske output voltage ki wo hum DC voltmeter ke through easily measure kar sakte hain. Agar hum usko mathematically ya manually calculate karna chahenge to this average value is actually the area under the curve over a full cycle. Yani ek cycle ke dauran jo ki yahan se lekar yahan tak hamare paas ek complete cycle hai, is ek cycle ke dauran jitna area aa raha hai under the curve which is the positive, over here you can see that the positive half cycle, that during a full cycle that is known as a average value, then dividing by the number of radians in a full cycle. और सिर्फ ये एरिया नहीं बल्कि इस एरिया को अगर हम डिवाइड करेंगे बाय द नंबर ऑफ रेडियंस इन अ फुल साइकिल. यानी कहने का मकसद ये है कि आपके पास इस एक साइकिल के दौरान जितना एरिया अंडर द कर्व आ रहा है उसको एक फुल साइकिल के जो रेडियंस हैं उन पे डिवाइड करना है.
So the result of this is expressed where Vp is the peak value of the voltage, and mathematically we can represent the Vr is equal to Vp, that is peak voltage, divided by the pi, where pi is equal to 3.1416 in radians. जबकि Vp इस केस में लेट से हमारे पास अगर 10 वोल्ट का सिग्नल था तो हम कह सकते हैं कि Vp इज अ 10 वोल्ट डिवाइडेड बाय 3.1416 जो कि पाई की वैल्यू है रेडियंस में. दिस इक्वेशन शोज दैट द V एवरेज इज अप्रोक्सीमेटली 31.8% ऑफ द Vp फॉर अ हाफ वेव रेक्टिफाइड वोल्टेज. यानी जो हमारे पास आउटपुट हमें मिला जिसमें सिर्फ पॉजिटिव हाफ साइकिल्स मौजूद थे, नेगेटिव नहीं थे, तो इस पॉजिटिव हाफ साइकिल का भी ओनली 31.8% जो होगा दैट विल बी द एवरेज वैल्यू. अगर आपका 10 वोल्ट का हाफ साइकिल है पॉजिटिव तो आपको जो वोल्टेज मिलेगी दैट विल बी 3.18 वोल्ट. अगर आपके पास 100 वोल्ट का वीपी है सो यू विल गेट 31.8 वोल्ट एज अ एवरेज वैल्यू. फॉर एग्जांपल हियर वी कैन सी दैट what is the average value of the half wave rectified voltage in figure 2.22. hame ek signal given hai jo ki actual mein half wave rectifier ka output voltage hai aur iski average value find karne ke liye kaha gaya hai. so v average is equal to vp divided by pi. vp is equal to 50 volt. agar ye vp to p hota to matlab peak to peak yani ek पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ जो हमारे पास पीक बनता है वहां तक हम उसको कंसिडर करते, लेकिन चूंकि डीसी में हमारे पास नेगेटिव हाफ तो है ही नहीं सो इस वजह से हमने यहाँ पर पीक वोल्टेज उसको कंसिडर किया हुआ है. तो पीक वोल्टेज इज रिप्रेजेंटिंग द 50 वोल्ट डिवाइड बाय द पाई इन रेडियंस व्हिच इज 3.1416. जब आप 50 को 3.14 पे डिवाइड करेंगे यू विल गेट द 15.9 वोल्ट. आप कह सकते हैं कि 15.9 इज समवेयर ओवर हियर एंड दैट विल बी द एवरेज वैल्यू ऑफ द output voltage. Notice that V average is 31.8% of the Vp. Effect of the barrier potential on half wave rectifier output voltage. Now we will discuss that what is the effect of the barrier potential on the output voltage we have received from the we have obtained from the half wave rectifier circuit. So for practical diode model, now we are considering the practical diode model, that is a diode with the barrier potential. For example, if it is made of a silicon, so we will consider 0.7 volt it as a barrier potential. So during the positive half cycle, the input voltage must overcome the barrier potential before the diode becomes forward bias. Bawajood iske ki hamare paas diode forward bias mein ho, जब तक हम इसको 0.7 वोल्ट इनपुट से प्रोवाइड नहीं करेंगे ये कंडक्शन स्टार्ट नहीं करेगा. सो मिनिमम रिक्वायरमेंट इसकी क्या है इस केस में 0.7 वोल्ट फॉर कंडक्टिंग द डायोड इन फॉरवर्ड बायस. इट रिजल्ट्स इन अ हाफ वेव आउटपुट विद द पीक वैल्यू दैट इज 0.7 लेस देन द पीक वैल्यू ऑफ द इनपुट. ये 0.7 वोल्ट जो है डायोड के अक्रॉस परमानेंटली ड्रॉप हो रहे हैं. सो वी कैन से दैट कि हमारे पास जो Vp आउट होगा जो कि मैक्सिमम हमें आउटपुट वोल्टेज मिल रहा है आउटपुट पे, उसमें से 0.7 को हमें माइनस करना होगा बिकॉज दैट इज परमानेंटली ड्रॉप्ड अक्रॉस द डायोड. पिछले केस में हमारे पास Vp ही हमारा आउटपुट था जो कि हमारे इनपुट पे मौजूद था. सो नाउ Vp इन, लेट्स से अगर इस केस में ये 10 वोल्ट है तो हमें 10 वोल्ट का हाफ साइकिल नहीं मिलेगा बल्कि उसमें से 0.7 को हमें माइनस करना होगा. The expression for the peak output voltage is given, that is Vp out is equal to Vp in minus 0.7 volt. The example is given where we have to draw the output voltages of each rectifier for the indicated input voltage. दो हमारे पास sections हैं, दो हमारे पास signals हैं, और इन signals के लिए हमने क्या draw करना है? Output voltages को draw करना है. Remember that as shown in figure 2.24, the 1N4001 and 1N4003 are the specific rectifier diode. These are the two types of a diode.
इन दोनों ही रेक्टिफाइड डायोड्स हैं, लेकिन इनकी रेटिंग्स में नॉर्मली फर्क होता है। सो यहाँ पर हम कंसिडर करते हैं कि दोनों सिलिकॉन के बने हुए हैं और 0.7 जो है इन्होंने कंज्यूम करना है। सो फर्स्ट जो हमारे पास एग्जांपल का फर्स्ट पार्ट है, उसमें जो सिग्नल गिवन है, इनपुट सिग्नल या इनपुट वोल्टेज, दैट इज प्लस 5 एंड माइनस 5 वोल्ट, यानी 5 वोल्ट का हमारे पास एसी सिग्नल है, जबकि दूसरे केस में हमारे पास 100 वोल्ट का एसी सिग्नल है। नाउ द सॉल्यूशन फॉर दिस एग्जांपल इज सच दैट द पीक आउटपुट वोल्टेज फॉर सर्किट ए इज VP out must be equal to VP in minus 0.7 because of the silicon. So we are having a 5 volt signal. So the output will be 5 volt minus 0.7, that is 4.3 volt. While for the section B, the output voltage for circuit B is given such that VP must be equal to VP in minus 0.7, where VP in is 100 volt, and when we will subtract 0.7 from it, so we will get 99.3 volt. Both output voltages are shown for circuit A and circuit B over here, that is A and B. Now the peak inverse voltage for the half wave rectifier, remember that peak means maximum, inverse means when the diode is in reverse bias, and voltage is of course representing the voltage or potential. So you can say that the peak inverse voltage occurs at the peak of each half cycle of the input voltage when the diode is in reverse bias. As I have told you that peak inverse voltage, a peak voltage when our diode is in reverse bias. So again, this statement is given over here. According to that statement, peak inverse voltage is the peak of each half cycle of the input voltage. यानी input voltage में हमारे पास वो peak जिसके लिए diode जो है वो reverse bias में हो, that is known as a peak inverse voltage. In the under given example, peak inverse voltage occurs at the peak of each negative half cycle. अब देख सकते हैं कि positive half cycle के दौरान हमारा diode forward bias में था, जबकि नेगेटिव हाफ साइकिल के दौरान हमारा डायोड रिवर्स बाइस में था। सो दैट इज एक्चुअली जो नेगेटिव वीपी इन है, यानी इनपुट वोल्टेज है, दैट इज द पीक इनवर्स वोल्टेज इन दिस केस। सो अ डायोड शुड बी रेटेड एटलीस्ट 20% हायर देन द पीक इनवर्स वोल्टेज, मींस के हमें अपने डायोड को जो उसका पीक इनवर्स वोल्टेज है उससे 20% हायर पे ऑपरेट करना चाहिए। Okay, now the full wave rectifier. The full wave rectifier allows unidirectional, or you can say the one-way current through the load during the entire input cycle. Any complete input cycle के लिए आपका जो full wave rectifier होगा वो conduction करता रहेगा. Whereas a half wave rectifier allows current through the load only during one half of the cycle. On the other hand, जो हमारे पास half wave rectifier था उसमें सिर्फ एक half of the input cycle के लिए conduction possible थी. So the result of the full wave rectifier rectification is an output voltage with a frequency which is twice the input frequency and that pulsates every half cycles of the input. As shown in figure, यहाँ पर हम देख सकते हैं कि हमने एक rectifier circuit consider किया हुआ है जिसकी input पर हमने AC voltage as a input voltage के तौर पर दी गई है, जिसमें आप दोनों half cycles देख सकते हैं, positive as well as the negative. जब हमारे पास rectification होती है full wave rectifier के through, तो जो हमें output मिलता है, तो हम देख सकते हैं कि जहाँ पर एक full cycle में आधा हाफ साइकिल पॉजिटिव था और आधा नेगेटिव था, वहां पर यहाँ आउटपुट में हमारे पास दोनों जो हैं वो पॉजिटिव हाफ साइकिल्स की सूरत में हमें मिल रहे हैं. सो द फ्रीक्वेंसी ऑफ द आउटपुट वोल्टेज इज ट्वाइस द इनपुट फ्रीक्वेंसी, यानी इनपुट की जो फ्रीक्वेंसी थी, यानी एक साइकिल के अंदर एक पॉजिटिव हाफ साइकिल, यहाँ पर एक साइकिल के अंदर दो पॉजिटिव हाफ साइकिल्स मौजूद हैं, सो द फ्रीक्वेंसी इज डबल्ड. Similarly, the average value for the full wave rectifier output voltage can be determined as the number of positive alternations is twice that of the half wave
वोल्टेज फॉर द सेम टाइम इंटरवल, एक ही वक्त में जो हमें हाफ वेव रेक्टिफायर की आउटपुट मिल रही थी उसके मुकाबले में फुल वेव रेक्टिफायर जो है वो नंबर ऑफ पॉजिटिव अल्टरनेशंस डबल दे रहा है, यानी ट्वाइस है उसके. सो द एवरेज वैल्यू विच कैन बी मेजर्ड ऑन अ डीसी वोल्ट मीटर फॉर अ फुल वेव रेक्टिफायर साइनोसाइडल वोल्टेज इज ट्वाइस दैट ऑफ द हाफ वेव. तो जो हम ऑलरेडी एवरेज वैल्यू मालूम कर चुके हैं हाफ वेव रेक्टिफायर के लिए, सिंपली फुल वेव रेक्टिफायर का जो एवरेज वैल्यू होगा वो उसके मुकाबले में ट्वाइस होगा. यानी इफ यू रिमेम्बर तो वी पी डिवाइडेड बाय पाई जो थी दैट वाज द एवरेज वैल्यू फॉर द हाफ वेव रेक्टिफायर, और मल्टीप्लाई बाय टू कर दें क्योंकि हमारे पास पॉजिटिव अल्टरनेशन की फ्रीक्वेंसी जो है वो डबल हो चुकी है फॉर द सेम टाइम. सो इस वजह से हमारे पास जो फुल वेव रेक्टिफायर होंगे उनकी जो एवरेज वैल्यू है दैट इज इक्वल टू 2Vp डिवाइडेड बाय पाई के बराबर है. एंड रिमेम्बर दैट द एवरेज वोल्टेज इज अप्रोक्सीमेटली 63.7% ऑफ द Vp फॉर अ फुल वेव रेक्टिफाइड वोल्टेज. यानी अगर हम Vp के तौर पर 10 वोल्ट प्रोवाइड करेंगे तो हमारे पास जो आउटपुट होगा दैट विल बी 6.37%. अगर हम 100 वोल्ट अप्लाई करेंगे एज ए VP एज ए इनपुट वोल्टेज तो हमारे पास जो आउटपुट वोल्टेज होगा दैट विल बी 63.7 वोल्ट. लुक एट द एग्जांपल, हियर वी हैव टू फाइंड द एवरेज वैल्यू ऑफ द फुल वेव रेक्टिफाइड वोल्टेज. हमें ऑलरेडी एक रेक्टिफाइड वोल्टेज गिवन है इस फिगर में, और इस फिगर का या इस रेक्टिफाइड वोल्टेज का हमने एवरेज वैल्यू फाइंड आउट करना है. सो यू कैन सी दैट Vp इज इक्वल टू 15 वोल्ट. सो द फॉर्मूला इज V एवरेज इज इक्वल टू 2Vp डिवाइडेड बाय पाई. सो 2 इनटू Vp की वैल्यू डाल दे 15 वोल्ट, पाई जो है 3.1416 के बराबर है रेडियंस में, उस पे डिवाइड कर दे एंड यू विल गेट द 9.55 वोल्ट व्हिच इज एक्चुअली 63.7% ऑफ द टोटल Vp, जो कि यानी 15 वोल्ट का 63.7% जो है वो 9.55 वोल्ट जो है बन रहा है. नाउ द फर्स्ट टाइप ऑफ द फुल वेव रेक्टिफायर दैट इज सेंटर टाइप ट्रांसफार्मर बेस्ड फुल वेव रेक्टिफायर. इट इज अ टाइप ऑफ ए फुल वेव रेक्टिफायर दैट यूजेस टू डायोड्स, जिसमें दो डायोड्स होंगे कनेक्टेड टू द सेकेंडरी ऑफ ए सेंटर टाइप ट्रांसफार्मर, और ये दोनों डायोड्स जो हैं वो सेंटर टाइप ट्रांसफार्मर के सेकेंडरी वाइंडिंग्स के साथ कनेक्टेड होंगे, या सेकेंडरी वाइंडिंग के जो दो टर्मिनल है उनके साथ कनेक्टेड होंगे. हियर यू कैन सी दैट दिस इज द सिंबल ऑफ ए सेंटर टाइप ट्रांसफार्मर के, जिसमें एक प्राइमरी कॉइल है एक सेकेंडरी कॉइल है. प्राइमरी वाइंडिंग और सेकेंडरी वाइंडिंग से हम इसको रिप्रेजेंट करते हैं. जो सेकेंडरी वाइंडिंग है उसके बीच में से हमने यहां पर कनेक्शन लिया हुआ है, और इसी वजह से इसको सेंटर टेप्ड कहा जाता है. इस कनेक्शन को लेने का मकसद यह है कि हमारे पास यहाँ पे जो टोटल पोटेंशियल होगी उसको हम दो हिस्सों में डिवाइड करते हैं. हियर यू कैन सी दैट वी सेकेंडरी डिवाइडेड बाय टी यानी टोटल डिवाइडेड बाय टू, यानी टोटल पोटेंशियल को जो कि सेकेंडरी वोल्टेज था उसको हमने डिवाइड बाय टू करके दो हिस्सों में डिवाइड किया हुआ है. The input voltage is coupled through the transformer to the center tip secondary. Half of the total secondary voltage appears between the center tip and each end of the secondary winding as shown. Yani hum yahan par ek power supply ke do power supplies bana rahe hain. Yahan se lekar yahan tak ki hamare paas इस secondary se lekar upar wale terminal tak ek voltage, aur is secondary connection se lekar niche wale terminal tak hamare paas ye dusra voltage source. तो जैसे कि दो वोल्टेज सोर्स हम यहां पर यूज कर रहे हैं, और हर एक वोल्टेज सोर्स के साथ हमने एक एक डायोड D1 और D2 जो है वो कनेक्ट किया हुआ है. नाउ फॉर अ पॉजिटिव हाफ साइकिल ऑफ द इनपुट वोल्टेज, जब भी हमारे पास इनपुट का पॉजिटिव हाफ साइकिल होगा सो द पोलैरिटीज ऑफ द सेकेंडरी वोल्टेज आर शोन एज इन फिगर. तो हमारे पास पोलैरिटीज क्या होंगी कि लेट से ऊपर वाला टर्मिनल जो है वो पॉजिटिव होगा और सेंटर वाला जो है वो नेगेटिव होगा. फिर दूसरे सप्लाई के लिए ऊपर वाला टर्मिनल पॉजिटिव और नीचे वाला जो है वो नेगेटिव होगा. दिस कंडीशन फॉरवर्ड बाइस डायोड D1 एंड रिवर्स बाइसिस डायोड D2. ये कंडीशन D1 को तो फॉरवर्ड बाइस में कन्वर्ट कर देता है और D2 को जो है रिवर्स बाइस मोड में ले आता है. नाउ द करंट पाथ इज थ्रू D1 एंड द लोड रेजिस्टर RL एज इंडिकेटेड. और हम देख सकते हैं
कि हमारे पास पॉजिटिव हाफ साइकिल के दौरान चूंकि D1 जो है वो फॉरवर्ड बायस में है, D2 जो है वो रिवर्स बायस में है, तो हम देख सकते हैं कि जो करंट फ्लो है वो थ्रू D1 के RL तक जा रहा है, यानी हमारा करंट यहां से अगर हम इसको स्टार्ट करवाएं लेट से, तो यहां से होते हुए RL के क्रॉस और फिर RL से निकलने के बाद यहां तक इस टर्मिनल तक वापस उसने पहुंचना है जो कि नेगेटिव टर्मिनल है इस पूरे ऊपर वाले सेक्शन का। सो पॉजिटिव हाफ साइकिल के दौरान D1 ने कंडक्ट किया जबकि D2 रिवर्स बायस में होने की वजह से किसी किस्म का कंडक्शन नहीं कर रहा। एज ए रिजल्ट हमें जो आउटपुट मिल रहा है एक क्रॉस RL दैट इज बिकॉज ऑफ ए D1, वो हमारे पास डायोड D1 की वजह से है। ओके देन फॉर अ नेगेटिव हाफ साइकिल ऑफ द इनपुट वोल्टेज, इनपुट वोल्टेज में जब नेगेटिव हाफ साइकिल की बारी आती है सो द वोल्टेज पोलैरिटीज ऑन द सेकेंडरी आर शोन इन फिगर, तो हमारे पास जो वोल्टेज पोलैरिटीज होंगी वो कुछ इस तरह से होंगी, यू कैन सी ओवर हियर कि अब ये वाला टर्मिनल पॉजिटिव पहले वाले हाफ का और ऊपर वाला नेगेटिव, सिमिलरली नीचे में ये वाला टर्मिनल जो है वो पॉजिटिव होगा और ऊपर वाला नेगेटिव होगा, यानी ये एग्जैक्टली इन पोलैरिटीज जो यहां पर शो की गई थी पॉजिटिव हाफ के लिए यहां पर उनके एग्जैक्टली अपोजिट है। अब हमारे पास क्या होगा इस दौरान, वी कैन सी दैट दिस कंडीशन रिवर्सेस या रिवर्स बायसेस डायोड D1, डायोड D1 को रिवर्स बायस बनाता है एंड फॉरवर्ड बायस इज डायोड D2, जबकि इस केस में हमारे पास डायोड D2 जो है अब फॉरवर्ड बायस में है। करंट पाथ इन करंट पाथ इज थ्रू डायोड नंबर 2 एंड थ्रू द RL, और हमारे पास अब जो करंट है वो D2 के रास्ते RL तक पहुंचता है। यू कैन सी दैट कि अगर हम इसकी पोलैरिटी या करंट की फ्लो को ड्रॉ करें तो हम कहते हैं पॉजिटिव से शुरू होकर हमारा करंट यूं होते हुए RL में आएगा और फिर चूंकि यहां पर ग्राउंड है और ये ग्राउंड आपस में अटैच होते हैं तो यहां से आने के बाद उसने अपना लूप जो है वो कंप्लीट करना था। तो कहने का मकसद ये है कि जब नेगेटिव हाफ साइकिल था इनपुट वोल्टेज का लाइक दिस वन, उस दौरान हमारा D2 जो था वो फॉरवर्ड बायस में होने की वजह से कंडक्शन कर रहा था और उसने करंट को फ्लो करवाया और RL पे हमें जो है वोल्टेज जो है वो प्रोड्यूस करवाया, जबकि इस दौरान डायोड D1 रिवर्स बायस में था तो वो किसी किस्म की पार्टिसिपेशन नहीं कर रहा था। एज अ रिजल्ट जब हमने देखा तो दोनों हाफ साइकिल्स के लिए, पॉजिटिव हाफ साइकिल के लिए ये वाला हमें आउटपुट मिल चुका था दैट इज बिकॉज ऑफ ए D1, और नेगेटिव हाफ साइकिल के लिए ये वाला हाफ साइकिल हमें मिल चुका था दैट इज बिकॉज ऑफ ए D2। तो कंप्लीट साइकिल के लिए यहां से लेकर यहां तक दैट इज अ कंप्लीट साइकिल, इस पूरे साइकिल के लिए आधे वक्त के लिए डायोड D1 काम करता है और आधे वक्त या आधे साइकिल के लिए डायोड D2 काम करता है। एंड हियर यू कैन सी दैट इस पूरे साइकिल में हमारे पास पॉजिटिव हाफ साइकिल की फ्रीक्वेंसी 1 थी, लेकिन यहां पर इस एक साइकिल के दौरान हमारे पास पॉजिटिव हाफ साइकिल की फ्रीक्वेंसी डबल हो गई है, ट्वाइस हो गई है। तो इसी वजह से हमारे पास एवरेज वैल्यू की वैल्यू भी, जो हम एवरेज वोल्टेज मालूम कर रहे थे उसकी वैल्यू भी डबल हो चुकी है। Now we have to determine the effect of the turn ratio on the output voltage. कि हाफ वेव रेक्टिफायर का जो हमें आउटपुट वोल्टेज मिलता है उस पे टर्न रेशियो का क्या इफेक्ट है, यानी अगर हम ट्रांसफार्मर की टर्न्स की बात करें प्राइमरी और सेकेंडरी वाइंडिंग्स की, तो उसका आउटपुट वोल्टेज पे क्या असर पड़ेगा। इफ द ट्रांसफार्मर्स टर्न रेशियो इज 1:1, अगर हमारे पास ट्रांसफार्मर्स इस टाइप का है कि इसमें नंबर ऑफ वाइंडिंग्स इन प्राइमरी और नंबर ऑफ वाइंडिंग्स इन सेकेंडरी आर इक्वल, 1:1 का मतलब कि दोनों इक्वल हों, यानी अगर यहां पर हमारे पास 100 टर्न्स हैं प्राइमरी में तो उतने ही टर्न्स हमारे पास सेकेंडरी में होंगे, सो बोथ आर द इक्वल। एट दिस कंडीशन पीक वैल्यू ऑफ द रेक्टिफाइड आउटपुट वोल्टेज इक्वल्स हाफ द पीक वैल्यू ऑफ द प्राइमरी इनपुट वोल्टेज लेस द बैरियर पोटेंशियल। तो प्रॉब्लम क्या होगी कि जो हमारे पास प्राइमरी वोल्टेज है ठीक है VP, जब वो सेकेंडरी में आएगा कन्वर्ट होगा तो जो यहां पर उसकी वोल्टेज है वो सेकेंडरी में भी होगी, लेकिन सेकेंडरी में हम जब सेंटर में से टेपिंग करते हैं और हम इसको दो बैटरीज में डिवाइड करते हैं लाइक दिस, तो हम कहते हैं यहां पर हमारे पास पोटेंशियल भी डिवाइड होगा। सो हेयर यू कैन सी दैट कि जो फर्स्ट हाफ है सेकेंडरी का उसमें VP प्राइमरी डिवाइड बाय 2, यानी अगर यहां पर लेट से ये 10 वोल्ट सिग्नल था इनपुट पर
10 टू माइनस 10, तो यहां पर हम देखेंगे कि हमारे पास ये सिग्नल ऑलरेडी डिवाइड हो जाएगा एंड नाउ इट विल बी अ 5 वोल्ट सिग्नल, 5 वोल्ट ऊपर जबकि 5 वोल्ट नीचे वाले सेक्शंस में होंगे, क्योंकि हम हमारा जो सेकेंडरी वाइंडिंग है उसके बीच में से हम कनेक्शन लेते हैं, और बीच में कनेक्शन लेने का मतलब कि आप उसकी दो पावर सप्लाईज बना रहे हैं, और दो पावर सप्लाईज जो होंगी वो हाफ ऑफ द टोटल होंगी, टोटल में से आधा आधा दोनों के क्रॉस होंगी। तो अभी हमारी रेक्टिफिकेशन हो भी नहीं है और हमारा जो वोल्टेज है वो 10 वोल्ट से 5 वोल्ट पे ड्रॉप हो चुका है। सो हियर यू कैन सी दैट कि हमारे पास जो आउटपुट होगा वो वीपी डिवाइड बाय प्राइमरी होगा, और उसमें से भी हमने फिर जो डायोड का भी पोटेंशियल है उसको माइनस करना होगा। सो एवरेज वैल्यू जो है उस और ज्यादा कम आएगी, क्योंकि अब हमारे पास अगर इनपुट 10 वोल्ट है तो यहाँ पर हमारे पास 5 - 0.7 हो जाएंगे, तो 4.3 हमें एज अ होल मिलेगा, और 4.3 के बाद आप उसको 2VP डिवाइड बाय पाई के साथ कैलकुलेट करेंगे तो आपके पास वैल्यू जो है वो और भी ज्यादा डिक्रीज हो जाएगी। इफ द ट्रांसफार्मर्स टर्न रेशियो इज 1:2, अगर हम ट्रांसफार्मर्स की रेशियो कुछ इस तरह से रखें कि वो 1:2 हो, यानी हमारा प्राइमरी वाइंडिंग जो है वो वन टाइम है और सेकेंडरी जो है उसके ट्वाइस है, यानी दुगनी वैल्यू रखता है। लेट से अगर हमारे पास प्राइमरी में 100 वाइंडिंग्स हैं और सेकेंडरी में 200 वाइंडिंग्स हैं, तब हमारे पास रिजल्ट पे क्या असर पड़ेगा। नाउ वी विल ऑब्टेन एन आउटपुट वोल्टेज विद अ पीक इक्वल टू द इनपुट पीक लेस द ड्रॉप ऑफ ए डायोड, मतलब अगर हमारे पास इनपुट पे अब 10 वोल्ट हम दे रहे हैं तो इस 10 वोल्ट को पहले डबल किया जाएगा सेकेंडरी में, एंड नाउ इट विल बी अ 20 वोल्ट एज अ होल। अब सेकेंडरी पे कितनी वोल्टेज होगी, 20 वोल्ट की। फिर अगर हम बीच में से सेंटर टेपिंग करते हैं तो हमारे पास दो सेक्शंस बनेंगे, लेकिन अब ये दो सेक्शंस या ये दो बैटरीज या ये दो जो पार्ट्स बन रहे हैं दैट विल बी ऑफ द 20 वोल्ट, तो एज अ रिजल्ट हमारे पास क्या होगा, 10 वोल्ट ऊपर वाले सेक्शन में और 10 वोल्ट जो होंगे वो नीचे वाले सेक्शन में होंगे। अब हमारे पास जो आउटपुट बनेगा तो वो वीपी प्राइमरी -0.7 होगा, यानी बैरियर पोटेंशियल को हम डिक्रीज करेंगे, माइनस करेंगे कहाँ, किस चीज से, वीपी प्राइमरी से जो कि 10 वोल्ट है। तो हमारे पास ये जो एवरेज ये जो हमारे पास पीक वैल्यू बन रही है इस केस में वी आउट पर दैट इज 9.3, जबकि पिछले केस में क्या था वो 4.3 बन रहा था। Here a step up transformer with a turn ratio of n is equal to 2 must be used, और यहाँ पर हमें step up transformer use करना है, उसके बाद उस step up transformer को जो है हमें center taped करना है ताकि rectification से पहले हमारा voltage जो है वो decrease ना हो या उसमें कोई किसी किस्म का decrement ना हो। The peak inverse voltage of a full wave rectifier. Here each diode in full wave rectifier is alternately forward biased and then reverse biased. ये जो हमारे पास center tape full wave rectifier है, इसमें दो diodes D1 और D2 हमने use किए हुए थे, और हम already पढ़ चुके हैं कि जिस half cycle के लिए diode D1 forward biased होता है तो दूसरा reverse biased होता है, जब दूसरा फॉरवर्ड बाइस होगा तो पहले वाला रिवर्स बाइस बन जाएगा। सो द पीक इनवर्स वोल्टेज अक्रॉस आइदर डायोड इन अ फुल वेव सेंटर टेप रेक्टिफायर हमारे पास किस चीज के बराबर होगा, कि चूंकि अगर हम D1 के लिए मालूम करें तो D2 उस वक्त फॉरवर्ड बाइस में होगा, और अगर D2 के लिए मालूम करें तो D1 फॉरवर्ड बाइस में होगा, और फॉरवर्ड बाइस में होने की वजह से इसका मतलब क्या था कि 0.7 वोल्ट इसके क्रॉस ड्रॉप होंगे। सो जो पीक इनवर्स वोल्टेज हमारे पास होगा दैट विल बी इक्वल टू 2VP यानी VP आउट उसका डबल दुगना प्लस 0.7 वोल्ट, ये वो वोल्टेज ड्रॉप है कि जिस दौरान लेट से अगर आप D1 के लिए मालूम करना चाहते हैं पीक इनवर्स वोल्टेज तो D2 जो था उस वक्त फॉरवर्ड बाइस में था, और फॉरवर्ड बाइस में होने की वजह से वो 0.7 ड्रॉप कर रहा था, तो हमारे पास टोटल पीक इनवर्स वोल्टेज में 2VP प्लस 0.7 वोल्ट होगा। इन दिस एग्जांपल वी हैव टू शो द वोल्टेज वेवफॉर्म अक्रॉस ईच हाफ ऑफ द सेकेंडरी वाइंडिंग्स, हमें हर एक सेकेंडरी वाइंडिंग के अक्रॉस वेवफॉर्म शो करनी है एंड अक्रॉस RL, और हमें आउटपुट भी मालूम करना है अक्रॉस RL। व्हेन अ 100 वोल्ट पीक साइन वेव इज अप्लाइड टू द प्राइमरी वाइंडिंग इन फिगर 2.36, इस फिगर में
इनपुट वोल्टेज जो है वो 100 वोल्ट लिया गया है और हमने क्या करना है, वी हैव टू शो वोल्टेज वेव फॉर्म्स अक्रॉस ईच हाफ ऑफ द सेकेंडरी वाइंडिंग। ये एक सेकेंडरी वाइंडिंग का हाफ है और ये एक सेकेंडरी वाइंडिंग का हाफ है, तो हमें सबसे पहले तो इनके अक्रॉस वेव फॉर्म शो करने हैं और फिर हमें इस आर एल के अक्रॉस जो वेव फॉर्म होगा वो भी शो करना है। एंड सेकेंडली व्हाट मिनिमम पीक इनवर्स वोल्टेज रेटिंग मस्ट बी द डायोड हैव, और इन डायोड्स चाहे डायोड डी वन है या चाहे डायोड डी टू है या दोनों है, इनके लिए हमने पीक इनवर्स वोल्टेज भी शो करना है। सो इन अ सॉल्यूशन यू कैन सी दैट फॉर द फर्स्ट पार्ट द ट्रांसफार्मर टर्न रेशियो इज एन इज इक्वल टू 0.5, सो द टोटल पीक सेकेंडरी वोल्टेज इज VP secondary is N into VP primary which is 0.5 into 100 and equal to 50 volt. अगर हम यहाँ पे देखें 2:1 है तो इसका मतलब है यहाँ पे windings की तादाद let's say अगर 200 है तो यहाँ पर winding की तादाद 100 है and that is a step down configuration. तो पहले ही rectification से पहले ही यहाँ पर आपका जो 100 volt का signal है वो जब यहाँ पर secondary की तरफ आएगा now that will be a 50 volt signal. अब ये 50 volt बन जाएगा क्योंकि 50 volt जो है इसमें drop हो चुकी हैं because of the less number of the windings. There is a 25 volt peak across each half of the secondary with respect to the ground. अब हमारे पास total 50 volt है लेकिन हम कहते हैं कि ये 50 volt दो हिस्सों में तकसीम होगा, so first half में भी 25 volt और second half में भी 25 volt, यानी दो जगह पर division होगी। पहले हमारे transformer ने 100 volt को कम करके 50 volt कर दिया और फिर ये 50 वोल्ट सेकेंडरी वाइंडिंग पर जो था वो सेंटर टेपिंग की वजह से 25-25 वोल्ट में डिवाइड हुआ। द आउटपुट लोड वोल्टेज हैज अ पीक वैल्यू ऑफ 25 वोल्ट लेस देन 0.7, तो हमारे पास जो हमें आउटपुट पे मिलेगा वो एक्चुअल में क्या होगा कि अगर D1 की वजह से ये हाफ मिल रहा है तो 25 में से हमें 0.7 को माइनस करना पड़ेगा, D2 की वजह से मिल रहा है तो 25 में से 0.7, तो कंटिन्यूअसली हमें हाफ पॉजिटिव मिल रहे हैं लेकिन इनकी वैल्यू क्या है, पीक वैल्यू 24.3 वोल्ट जो कि हमारे पास एक्चुअल में 25 माइनस 0.7 से हमें मिल रहा है। इनपुट में आप देख सकते हैं कि प्लस 25 माइनस 25 जबकि आउटपुट में हमारे पास दोनों पॉजिटिव साइकल्स हैं और हर एक साइकिल में से 0.7 को हमें माइनस करना पड़ रहा है। पार्ट बी में ईच डायोड मस्ट हैव अ मिनिमम पीक इनवर्स रेटिंग ऑफ, पार्ट बी में पीक इनवर्स वोल्टेज शो किया गया है हर एक डायोड के लिए क्योंकि दोनों आइडेंटिकल हैं, दोनों सेम हैं, तो दोनों के लिए हमारे पास जो पीक इनवर्स वोल्टेज होगा दैट विल बी 2VP out, यानी VP out जो कि इस केस में हमारे पास 24.3 वोल्ट है और मल्टीप्लाई बाय 2 का मतलब है कि इसकी फ्रीक्वेंसी डबल है और प्लस 0.7, सो कलेक्टिवली वी आर गेटिंग द 49.3 वोल्ट फॉर ईच डायोड, यानी हर एक डायोड के लिए पीक इनवर्स वोल्टेज जो होगा दैट इज 49.3 वोल्ट के बराबर है। नाउ द ब्रिज फुल वेव रेक्टिफायर, ब्रिज रेक्टिफायर यूजेस 4 डायोड्स, ब्रिज रेक्टिफायर में ये भी हमें फुल वेव रेक्टिफिकेशन प्रोवाइड करता है और इसमें हमारे पास 4 डायोड्स इस्तेमाल हुए हैं। व्हेन द इनपुट साइकिल इज पॉजिटिव, अगेन उसी तरह से जब हमारे पास पॉजिटिव हाफ साइकिल होगा इनपुट का, द डायोड डी वन एंड डी टू आर फॉरवर्ड बाइस, तो इन 4 डायोड्स में से एक कपल जो होगा डी वन और डी टू वो फॉरवर्ड बाइस में होंगे एंड दे विल कंडक्ट करंट और ये करंट को कंडक्ट करेंगे। अ वोल्टेज इज डेवलप्ड अक्रॉस द आर एल, और जब ये कंडक्शन होगी तो हमारे पास आर एल के अक्रॉस वोल्टेज भी डेवलप होगी दैट लुक्स लाइक द पॉजिटिव हाफ ऑफ द इनपुट साइकिल, और ये बिल्कुल उसी तरह से है जो हमारे पास हमारे इनपुट का पॉजिटिव हाफ साइकिल है। इफ यू कैन सी ओवर हियर इन द फर्स्ट डायग्राम ऑफ दिस फिगर ड्यूरिंग द पॉजिटिव हाफ साइकिल ऑफ द इनपुट डी वन एंड डी टू दैट इज अ कपल ऑफ डी वन एंड डी टू जो कि इस वक्त कंडक्टिंग मोड में है, कंडक्शन कर रहे हैं, दे आर फॉरवर्ड बाइस एंड दे आर कंडक्टिंग द करंट व्हाइल एट द सेम टाइम डी थ्री एंड डी फोर आर रिवर्स बाइस, डी थ्री और डी फोर जो है इस केस में हमारे पास रिवर्स बाइस्ड है। ड्यूरिंग दिस टाइम डायोड डी थ्री एंड डी फोर आर रिवर्स बाइस, और आप देख सकते हैं
कि हमारे पास जो इनपुट है और उस इनपुट का जो पॉजिटिव हाफ साइकिल है, आउटपुट पर हमारे पास बिल्कुल उसका आइडेंटिकल पॉजिटिव हाफ साइकिल जो है वो अपीयर हो चुका है, क्योंकि जो करंट था वो पॉजिटिव टर्मिनल से शुरू होकर D1 के थ्रू, फिर RL के थ्रू, और RL से गुजरने के बाद यहाँ पर D2 से वापस होते हुए अपना लूप उसने कंप्लीट किया हुआ है। लूप कंप्लीट होने की वजह से हमारे पास RL के क्रॉस वोल्टेज अपीयर होता है, दैट इज जिसको हम कह सकते हैं कि दैट इज द आउटपुट वोल्टेज अक्रॉस द RL। ओके, व्हेन द इनपुट साइकिल गोज नेगेटिव, जब हमारे पास इनपुट साइकिल का नेगेटिव हाफ शुरू होता है, सो नाउ डायोड D3 एंड D4 आर फॉरवर्ड बायस। अब इस केस में D3 और D4 फॉरवर्ड बायस में है एंड दे विल कंडक्ट करंट इन द सेम डायरेक्शन थ्रू RL एज ड्यूरिंग द पॉजिटिव हाफ साइकिल। एक चीज आपने याद रखनी है कि इस केस में अब हमारे पास D3 और D4 का जो पेयर है ये कंडक्शन करेगा, जबकि D1 और D2 जो है इस वक्त रिवर्स बाइस में होने की वजह से किसी किस्म का कंडक्शन नहीं करेंगे। बट जो नोट करने वाली चीज है वो ये है कि लेट से अगर हमारे पास पॉजिटिव टर्मिनल से करंट स्टार्ट करता है और यहां पर पहुंचता है तो D4 के रास्ते से, फिर RL, और फिर RL से निकलने के बाद यानी यहां से D3 के रास्ते अपना लूप जो है ये कंप्लीट कर रहा है टुवर्ड्स द नेगेटिव टर्मिनल ऑफ द सेकेंडरी वाइंडिंग। अब यहां पर आपने एक चीज नोट करनी है कि पहले केस में हमारे पास करंट जिस डायरेक्शन से इस रेजिस्टर के एक्रॉस जा रहा था, अभी भी हमारे इस रेजिस्टर में करंट की डायरेक्शन सेम टू सेम है, यानी वही है। तो इसका मतलब है कि पहले जो हमारे पास पॉजिटिव हाफ साइकिल ड्रा हुआ था, अब भी हमारा जो वोल्ट मीटर है या जो हमारा साइनोसाइडल वेव्स को शो करने वाला ऑसिलोस्कोप वगैरह है, वो हमें वही या उसी अंदाज में उसी पोलैरिटी के साथ सेकेंड हाफ को भी शो करवाएगा। During the negative half cycle, D1 and D2 are reverse biased. A full wave rectified output voltage appears across RL as a result of this action. और हमारे पास full wave rectified output voltage हमें मिली across the RL, जिसमें दोनों half cycles जो हैं वो मौजूद हैं। आप देख सकते हैं कि negative half cycle के दौरान हमारे पास polarity यूं थी, लेकिन positive जो नेगेटिव हाफ साइकिल था जब हमने आउटपुट पे देखा तो वो हमारे पास अगेन पॉजिटिव हाफ में तब्दील हो चुका था। तो दोनों पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों के लिए हमारे पास आउटपुट जो है वो पॉजिटिव हाफ बन चुका है। नाउ द पीक इनवर्स वोल्टेज फॉर द ब्रिज रेक्टिफायर इफ डायोड D1 एंड D2 आर फॉरवर्ड बायस, विजुअलाइजिंग D1 एंड D2 एज शॉर्ट यानी आइडियल, अगर हम उसको कंसिडर कर लें, D1 और D2 अगर हमारे पास फॉरवर्ड बायस है, एट द सेम टाइम D3 एंड D4 जो है वो रिवर्स बाइस में होते हैं, सो जो हमारे पास पीक इनवर्स वोल्टेज है अक्रॉस ईच रिवर्स बाइस डायोड इन टर्म ऑफ ए VP आउट इज इक्वल टू पीक इनवर्स वोल्टेज विच इज इक्वल टू VP आउट प्लस 0.7। यानी हम तो पीक इनवर्स वोल्टेज एक डायोड के लिए मालूम करते हैं, तो चाहे आप D3 के लिए करें, चाहे आप D4 के लिए करें, या चाहे आप D1 के लिए करें या D2 के लिए करें, आपके पास जो पीक इनवर्स वोल्टेज होगा दैट विल बी इक्वल टू VP आउट प्लस 0.7। तो VP आउट प्लस 0.7 इसके लिए भी, VP आउट प्लस 0.7 इसके लिए भी होगा। डायोड लिमिटर, एज इट्स नेम रिवील्स, लिमिटर किसी चीज को लिमिटाइज करने वाला, लिमिटेड बनाने वाला, और क्लिपर सिग्नल में से एक मखसूस हिस्से को क्लिप करने वाला, और स्लाइसर किसी गिवन सिग्नल को स्लाइसेस में कन्वर्ट करने वाला, उसके पीसेस बनाने वाला, उसके स्लाइसेस बनाने वाला। सो तीनों हमारे पास एक ही सर्किट को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। द टाइप्स ऑफ ए लिमिटर सर्किट इंक्लूड द पॉजिटिव लिमिटर, द नेगेटिव लिमिटर एंड द डुअल लिमिटर। So starting with the positive limiter, it limits or clips off the positive part of the input voltage. जैसे कि इसके नाम से जाहिर है positive limiter, यानी अगर हमारे पास input voltage AC है जिसमें positive negative दोनों half cycle होंगे, तो इस circuit का जो positive section है, जो positive pulse है, उसको limitize करने वाला या clip off करने वाला जो circuit होगा, that will be known as a positive limiter. Again,
इट लिमिट्स और क्लिप्स ऑफ द पॉजिटिव पार्ट ऑफ द इनपुट वोल्टेज जो कि हमारे पास एसी होता है. एज द इनपुट वोल्टेज गोज पॉजिटिव, स्टार्ट में जब हमारे पास इनपुट वोल्टेज पॉजिटिव होगा, द डायोड बिकम्स फॉरवर्ड बायस एंड कंडक्ट्स करंट. डायोड उसके लिए फॉरवर्ड बायस होगा और फॉरवर्ड बायस में होने की बदौलत वो करंट को कंडक्ट करेगा. एट पॉइंट ए, पॉइंट ए इज लिमिटेड टू 0.7 वोल्ट व्हेन द इनपुट वोल्टेज एक्सीड दिस वैल्यू. और अगर हमारे पास सिलिकॉन का बना हुआ है तो हम कह सकते हैं कि चूंकि इसके क्रॉस 0.7 वोल्ट ड्रा होगा तो जो हमारे पास पॉइंट ए होगा वो 0.7 तक लिमिटेड होगा. व्हेन द इनपुट वोल्टेज एक्सीड दिस वैल्यू, बावजूद इसके कि हम इनपुट वोल्टेज को बढ़ाएं, हमारे पास 0.7 से पॉइंट ए जो है इंक्रीज नहीं होगा. When the input voltage goes back below 0.7 volt, जैसे ही हमारा input voltage दोबारा से 0.7 से less हो जाएगा, the diode is in reverse bias and appear as an open. Diode फिर cut off mode में चला जाएगा, या आप उसको कह सकते हैं कि reverse bias में होगा, और it will appear as an open, यानी ये conduction stop कर देगा. The output voltage looks like the negative part of the input voltage. तो हम देखेंगे कि जो हमारे पास output पे जो voltage मिल रहा है ये बिल्कुल उसी तरह से नजर आ रहा है जैसे हमारे input voltage में negative parts थे, यानी positive को almost clip कर दिया गया है और आपको output पर सिर्फ और सिर्फ input के negative parts ही मिल रहे हैं. Look at the diagram. In this diagram, limiting action is performed at the positive alternations. यानी positive alternations की limiting actions जो है वो show की गई है. The diode is in forward bias during the positive alternation above 0.7 and reverse bias during the negative alternation. अब हम देखें यहाँ से ये जो आपको shaded area नजर आ रहा है, that is representing the पॉजिटिव हाफ ऑफ द इनपुट वोल्टेज. जब ये हमारे पास पॉजिटिव हाफ होगा तो यहाँ पर इस बैटरी का ऊपर का टर्मिनल पॉजिटिव, नीचे का नेगेटिव. सो अकॉर्डिंग टू द कन्वेंशनल करंट फ्लो, हमारे पास करंट पॉजिटिव से स्टार्ट कर रहा है और इस डायोड के थ्रू होते हुए अपना नेगेटिव टर्मिनल तक पहुंचकर अपना लूप जो है वो कंप्लीट कर रहा है. नाउ वी आर टेकिंग द आउटपुट एट पॉइंट ए, हम पॉइंट ए या इस आर एल के क्रॉस अपना आउटपुट ले रहे हैं. तो चूंकि हमारे पास डायोड इस वक्त फॉरवर्ड बायस में है और हम कहते हैं कि फॉरवर्ड बायस में होने की वजह से ये सिर्फ और सिर्फ 0.7 वोल्ट ड्रॉप करेगा. तो 0.7 वोल्ट ड्रॉप करने का मतलब है कि आरएल और डायोड आपस में पैरेलल में हैं, तो जो वोल्टेज यहाँ पे ड्रॉप होगी वही हमारे पास आरएल के क्रॉस भी होगी. हम चूंकि अपना आउटपुट आरएल के क्रॉस ले रहे हैं, सो वी आर हैविंग ओनली 0.7 वोल्ट अक्रॉस आरएल. जब नेगेटिव हाफ साइकिल की बारी आएगी, पोलैरिटी रिवर्स हो जाएगी. जब पोलैरिटी रिवर्स हो जाएगी, नो दैट विल बी द पॉजिटिव टर्मिनल एंड दैट विल बी द नेगेटिव टर्मिनल. अब करंट फ्लो यहां से स्टार्ट करेगा और जब इस इस डायोड में से फ्लो करना चाहेगा तो ये डायोड रिवर्स बायस में होने की बदौलत इसको कंडक्ट नहीं करेगा. जब ये कंडक्शन नहीं होगी तो इसका मतलब क्या होगा कि ये हमारे पास कट ऑफ मोड में है. जब कट ऑफ मोड में है, रिवर्स बायस में है, किसी किस्म की कंडक्शन नहीं कर रहा, तो आने वाला जितना भी वोल्टेज है वो सारे का सारा यहाँ पर ड्रॉप होगा. बिकॉज इट इज प्रेजेंटिंग नाउ द इनफाइनाइट रेजिस्टेंस. लाइक अगर मैं इसको यूं शो करूं तो दैट इज बी हैविंग लाइक अ ओपन स्विच. ओपन स्विच की इनफाइनाइट रेजिस्टेंस होती है क्योंकि उसमें से करंट के फ्लो करने के चांसेस ही नहीं होते. तो आने वाला तमाम का तमाम नेगेटिव वोल्टेज यहाँ पे ड्रॉप होगा. चूंकि हम आउटपुट आर एल के क्रॉस ले रहे हैं जो कि इस डायोड के पैरेलल में है, सो हियर वी विल हैव अ कंप्लीट नेगेटिव हाफ साइकिल एट द आउटपुट. तो जब हमारे पास आउटपुट हमें मिला पॉजिटिव में सिर्फ 0.7 जबकि नेगेटिव हमारे पास कंप्लीट है, सो वी कैन से दैट कि पॉजिटिव हाफ साइकिल को क्लिप किया गया है, या उसमें से 0.7 के अबव जितना वोल्टेज था उसको क्लिप ऑफ किया गया है. नाउ the negative limiter, if the diode is turned around, अब अगर हम डायोड की पोलैरिटीज को चेंज कर दें, रिवर्स कर दें, यानी डायोड इस वक्त इस नीचे की तरफ है, उसका पॉजिटिव ऊपर और नेगेटिव नीचे की तरफ है. अगर हम इसको फ्लिप कर दें, फ्लिप वर्टिकली कर दें, यानी इसका नेगेटिव ऊपर ले आए और पॉजिटिव इसका नीचे की तरफ ले आए, then it will become a negative limiter. So we can say that if the diode is turned around, the negative part of the input voltage is clipped off. अब क्या होगा कि पॉजिटिव के लिए हमारे पास डायोड जो है वो रिवर्स बायस में होगा,
जबकि नेगेटिव पार्ट के लिए फॉरवर्ड बायस में होगा। और जब नेगेटिव के लिए फॉरवर्ड बायस में है तो इस इनपुट वोल्टेज का नेगेटिव पार्ट जो है उसको क्लिप किया जाएगा। पिछले केस में जब डायोड हमारे पास फॉरवर्ड बायस में था पॉजिटिव के लिए तो पॉजिटिव में क्लिपिंग हो रही थी, अब वो फॉरवर्ड बायस में है डायोड नेगेटिव पार्ट के लिए तो नेगेटिव पार्ट की क्लिपिंग हुआ करेगी। व्हेन द डायोड इज फॉरवर्ड बायस ड्यूरिंग द नेगेटिव पार्ट ऑफ द इनपुट वोल्टेज सो पॉइंट ए इज हेल्ड एट 0.7 वोल्ट विद नेगेटिव साइन। नेगेटिव साइन क्या रिप्रेजेंट कर रहा है कि अब हमारे पास नेगेटिव हाफ साइकिल की बात चल रही है बाय द डायोड ड्रॉप, और डायोड के एक्रॉस कंटिन्यूअसली 0.7 ड्रॉप हो रहे हैं विद नेगेटिव साइन। सो हमें आउटपुट पर नेगेटिव हाफ के दौरान सिर्फ और सिर्फ 0.7 वोल्ट मिलेगा। व्हेन द इनपुट वोल्टेज गोज अबव -0.7 और जैसे ही 0.7 से वोल्टेज ज्यादा होगा लाइक -0.6 -0.5 या 0 वोल्ट या 1, 2, 3 वोल्ट वगैरह वगैरह, तो हमारे पास उसके लिए हमारा जो डायोड है दैट इज नो लॉन्गर इन फॉरवर्ड बायस, अब वो फॉरवर्ड बायस में नहीं रहेगा एंड अ वोल्टेज अपीयर अक्रॉस आर एल प्रोपोर्शनल टू द इनपुट वोल्टेज, और जो इनपुट वोल्टेज आ रहा है वो सारे का सारा डायोड के अक्रॉस ड्रॉप हो रहा है, और डायोड के अक्रॉस ड्रॉप होने का मतलब है कि वो आर एल के अक्रॉस हमें मिल रहा है बिकॉज बोथ आर इन पैरेलल एंड वी आर गेटिंग द सेम वोल्टेज एज द इनपुट वोल्टेज। हियर यू कैन सी दैट कि जब हमारे पास इनपुट हाफ साइकिल नेगेटिव हो, दैट इज अ शेडेड एरिया हमें शो कर रहा है नेगेटिव हाफ साइकिल ऑफ द इनपुट वोल्टेज, तो हमारे पास पोलैरिटी रिवर्स हो गई है। अब नीचे पॉजिटिव ऊपर नेगेटिव है, करंट यहां से स्टार्ट करेगा तो इस लूप में यहां से होते हुए हमारा ये डायोड कंडक्शन करेगा। जब ये कंडक्शन करेगा, ठीक है, अब कंडक्शन जब हो रहा है तो इसका मतलब है दैट इज फॉरवर्ड बायस, जब ये फॉरवर्ड बायस में है तो इसके अक्रॉस 0.7 वोल्ट ड्रॉप होंगे, लेकिन दौरान किसका चल रहा है माइनस वीपी का, तो हम कह सकते हैं कि जो 0.7 है दैट विल बी विद नेगेटिव पोलैरिटी, -0.7 यानी नेगेटिव साइड ऑफ द एक्सिस जो है उस तरफ होने चाहिए, जो हमारे पास जीरो वोल्टेज लाइन है ना जिसको हम डीसी लाइन भी कहते हैं इसके नेगेटिव साइड की तरफ होना चाहिए, सो दैट्स व्हाई वी आर रिप्रेजेंटिंग इट बाय -0.7। फिर जब इसी सर्किट में जब हमारे पास पॉजिटिव हाफ साइकिल आएगा तो पॉजिटिव के लिए ये टर्मिनल पॉजिटिव, नीचे वाला नेगेटिव, करंट यहां से स्टार्ट करेगा। जब करंट यहां से स्टार्ट करेगा, अब पॉजिटिव के लिए ये डायोड क्या है रिवर्स बायस में है, तो हम कह सकते हैं कि पॉजिटिव हमें आउटपुट पर एज इट इज मिल जाएगा बिकॉज तमाम का तमाम आने वाला वोल्टेज अक्रॉस डायोड ड्रॉप हो रहा है और डायोड या आर एल के अक्रॉस हम आउटपुट ले रहे हैं, तो हमारा पॉजिटिव साइकिल जो है वो कंप्लीट हमें मिल जाएगा। तो पॉजिटिव एज इट इज है जो कि हमारे पास इनपुट में है, तो किसी किस्म की उसमें क्लिपिंग वगैरह नहीं हो रही, लेकिन नेगेटिव को अगर हम देखें तो माइनस वीपी, लेट से वो -10 वोल्ट का था तो -10 के बजाय हमें यहाँ पर सिर्फ -0.7 ही मिल रहा है। सो दिस फिगर इज द लिमिटिंग एक्शन ऑफ द नेगेटिव अल्टरनेशन, द डायोड इज फॉरवर्ड बायस ड्यूरिंग द नेगेटिव अल्टरनेशन बिलो -0.7 वोल्ट एंड रिवर्स बायस ड्यूरिंग द पॉजिटिव अल्टरनेशन। एक एग्जांपल यहां पर गिवन है एंड अकॉर्डिंग टू दिस एग्जांपल व्हाट वुड यू एक्सपेक्ट टू सी डिस्प्लेड ऑन एन ऑसिलोस्कोप कनेक्टेड अक्रॉस आरएल, यानी हमने इस आरएल के अक्रॉस एक ऑसिलोस्कोप को कनेक्ट किया हुआ है और आप क्या एक्सपेक्ट करते हो कि इस ऑसिलोस्कोप की स्क्रीन पर क्या डिस्प्ले होगा इन द लिमिटेड सर्किट शोन इन फिगर 2.53। इस सर्किट में हमें एक्चुअल में आउटपुट वेवफॉर्म जो है वो मालूम करनी है जो कि हमें ऑसिलोस्कोप पर डिस्प्ले होना है। सो यू कैन सी दैट हमारे पास जो इनपुट वोल्टेज है वो +-10 वोल्ट का है, एसी इनपुट वोल्टेज है। जब हमारे पास पॉजिटिव हाफ साइकिल होगा सो यू कैन सी दैट कि करंट यहां से स्टार्ट करेगा, जब यहां पर पहुंचेगा तो ये उसको रिवर्स बायस पे मिल रहा है। रिवर्स बायस में होने का मतलब है कि आपका 10 का 10 वोल्ट यहां पे ड्रॉप हो रहा है और चूंकि हम आर एल के क्रॉस ले रहे हैं सो वी कैन सी दैट अगर आइडियल है हमारे पास 10 का 10 वोल्ट यहां पर मिल जाएगा। एज्यूम कर लें कि डायोड को हम लेट से आइडियल कंसिडर कर रहे हैं, जब हमारे पास नेगेटिव हाफ साइकिल होगा तो पोलैरिटी रिवर्स हो जाएंगी, अब ये वाला टर्मिनल पॉजिटिव ये वाला नेगेटिव, अब करंट यहां से स्टार्ट करेगा और यहां से फ्लो करना चाहेगा तो ये डायोड अब फॉरवर्ड बायस में है। फॉरवर्ड बायस में होने का मतलब है कि यहां पर सिर्फ 0.7 वोल्ट ड्रॉप होगा अगर ये सिलिकॉन का बना हुआ है तो,
अगर हम डेटा शीट पे देखें ना और हमें पता हो कि ये सिलिकॉन का है, तो हम कह सकते हैं कि दैट इज 0.7 यहाँ पे ड्रॉप होगा, बाकी का जो है वो R1 और RL में से आप कह सकते हो कि उसमें डिवीजन होगी वोल्टेज डिवाइडर रूल के थ्रू, या चले आप यूं कंसिडर कर लें कि बाकी जितना भी है वो R1 के क्रॉस ड्रॉप हो रहा है। तो यहाँ पर हमारे पास फॉरवर्ड बाइस में 0.7 जब नेगेटिव हाफ साइन होगा विद नेगेटिव साइन, और यही चीज हमारे पास आउटपुट पे अपीयर होगी। तो पॉजिटिव में कंप्लीट जबकि नेगेटिव में हमारे पास 0.7 वोल्ट हमें मिल रहा है, तो हमारी क्लिपिंग हो रही है। ये चीज अगर हम यहां पर देखें, अगेन द डायोड इज फॉरवर्ड बायस एंड कंडक्ट्स व्हेन द इनपुट वोल्टेज गोज बिलो -0.7 वोल्ट। कि पहली बात तो आपने ये नोट करनी है कि ये नेगेटिव क्लिपर है जिसमें नेगेटिव के दौरान हमारा डायोड फॉरवर्ड बायस में होगा और उसके क्रॉस सिर्फ और सिर्फ 0.7 विद नेगेटिव साइन ही मिलेंगे। अगर यहां तक आपको समझ आ गया ना तो बाकी चीज भी आसान है। सो फॉर द नेगेटिव लिमिटर डिटरमिन द पीक आउटपुट वोल्टेज अक्रॉस RL बाय द फॉलोइंग इक्वेशन। पहले हम इस इक्वेशन के थ्रू VP आउट मालूम करते हैं। सो RL डिवाइड बाय R1 प्लस RL इनटू VP इन, दैट इज द वोल्टेज डिवाइडर रूल, कि जहां पर दो रेजिस्टेंसेस R1 और RL के बीच में वोल्टेज डिवाइड हो रहा है, क्योंकि हम अपना आउटपुट अक्रॉस RL ले रहे हैं तो RL को ऊपर नीचे जो है टोटल रेजिस्टेंस दैट इज R1 प्लस RL हो जाएगा, एंड वी आर हैविंग 100 किलो ओम एज ए आर एल, 110 एज सम ऑफ R1 प्लस RL, किलो ओम्स के साथ कैंसिल हो जाएगा, 100 को जब आप 110 पे डिवाइड करेंगे और 10 वोल्ट के साथ मल्टीप्लाई करेंगे सो यू आर हैविंग द 9.09 वोल्ट। यानी यहाँ पर हम अगर आइडियल था तो 10 वोल्ट कंसिडर कर रहे थे ना, आइडियल केस में अगर लेट से हम कहते हैं कि हमारे पास RL की वैल्यू बहुत मिनिमम है या हमारे पास RL से है ही नहीं, तो फिर उस केस में हमारे पास यहाँ पर 10 वोल्ट मिलने थे, लेकिन चूंकि RL और R1 दोनों रेजिस्टेंस मौजूद है, कुछ न कुछ वोल्टेज जो है RL के क्रॉस ड्रॉप होगा, बाकी हमें RL के क्रॉस मिलेगा, सो वी आर फाइंडिंग अक्रॉस द RL, तो इस वक्त RL के क्रॉस हमें 9.09 वोल्ट जो है वो मिल रहे हैं। R1 की वैल्यू को मजीद कम कर दें सो यू विल गेट द मैक्सिमम अक्रॉस द RL, क्योंकि लेट से अगर हम R1 को 1 ओम कर दें से तो RL डिवाइडेड बाय RL अप्रोक्सीमेटली दोनों इक्वल होंगे, RL RL के साथ कैंसिल होगा, एंड यू कैन से दैट कि हमारे पास तकरीबन 10 वोल्ट ही अब यहाँ पे मिलेगा या 99.99 वोल्ट जो है वो मिलेंगे, मैक्सिमम हमें मिलेगा। बहरहाल हमारे पास पॉजिटिव के दौरान हम देख सकते हैं किसी किस्म की क्लिपिंग नहीं हुई, ये जो कमी बेशी हुई है दैट इज बिकॉज ऑफ द वोल्टेज डिवाइडर। बाकी नेगेटिव में हम देख सकते हैं कि नेगेटिव हाफ साइकिल को क्लिप ऑफ किया गया है और उसमें हमारे पास सिर्फ और सिर्फ -0.7 वोल्ट ही हमें डिस्प्ले किया गया है। ओके द डुअल लिमिटर, एज इट्स नेम रिवील्स, डुअल मींस के पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों में से हमने क्लिपिंग करनी है। सो इट इज द कॉम्बिनेशन ऑफ बोथ पॉजिटिव एंड नेगेटिव लिमिटर सर्किट्स। इट इज कंपोज्ड ऑफ ए टू डायोड्स, ये दो डायोड्स पर मुश्तमिल है, डायोड D1 एंड डायोड D2 दैट आर यूज्ड इन दैट डायोड लिमिटर, वन फॉर द पॉजिटिव हाफ साइकिल्स एंड वन फॉर द नेगेटिव हाफ साइकिल। हमने देखा कि जो पॉजिटिव हाफ साइकिल था या नेगेटिव हाफ साइकिल था उसमें एक एक डायोड यूज हो रहे थे, ठीक है, या एक ही डायोड था पॉजिटिव में एक डायरेक्शन में और नेगेटिव में दूसरे डायरेक्शन में हम उसको इस्तेमाल कर रहे थे। तो डुअल लिमिटर में पॉजिटिव नेगेटिव दोनों को क्लिप ऑफ करवाना है, ठीक है, तो दोनों को क्लिप ऑफ करवाने के लिए हम एक डायोड को तो यूज नहीं कर सकते, तो एट अ टाइम हमें पैरेलल में दो डायोड इस्तेमाल करने पड़ेंगे और दोनों अपोजिट डायरेक्शन में होंगे ताकि एक पॉजिटिव के लिए काम कर सके और दूसरा नेगेटिव के लिए काम कर सके। द डायोड D1 क्लिप ऑफ द पॉजिटिव पार्ट ऑफ द इनपुट वोल्टेज, डायोड D1 पॉजिटिव को क्लिप करेगा, व्हेन इनपुट वोल्टेज रीच 0.7 वोल्ट डायोड D1 स्टार्ट कंडक्टिंग, यानी जब हमारे पास 0.7 वोल्ट होगा पॉजिटिव पे तो D1 कंडक्शन स्टार्ट कर लेगा, और चूंकि दोनों पैरेलल में हैं तो हम D1 के अक्रॉस जो वोल्टेज हमें मिलेगा वही हमारे पास आउटपुट होगा। इट लिमिट्स द वेवफॉर्म टू 0.7 वोल्ट और पॉजिटिव पार्ट होगा इनपुट वोल्टेज का वो 0.7 पे लिमिटेड हो जाएगा। D2 डज नॉट कंडक्ट अंटिल द वोल्टेज रीच -0.7, जब नेगेटिव हाफ साइकिल होगा तो डायोड D1 रिवर्स बायस में होगा, लेकिन उसी दौरान हमारे पास डायोड D2 जो है वो फॉरवर्ड बायस में है, और फॉरवर्ड बायस में होने का मतलब वो कंडक्शन करवा रहा है, तो हमारे पास
-0.7 वोल्ट तक जब पहुंचेगा कंडक्शन स्टार्ट हो जाएगी, तो हमें इस डायोड D2 के एक्रॉस परमानेंटली -0.7 मिलेंगे। तो D1 के एक्रॉस 0.7 वोल्ट विद प्लस साइन और D2 के एक्रॉस 0.7 वोल्ट विद नेगेटिव साइन। डायोड D2 क्लिप ऑफ द नेगेटिव पार्ट ऑफ द इनपुट वोल्टेज व्हेन द इनपुट वोल्टेज रीच -0.7 वोल्ट D2 स्टार्ट्स कंडक्टिंग। कि नेगेटिव के दौरान हमारे पास D2 जो था वो कंडक्शन कर रहा था, लिमिटिंग द वेव फॉर्म टू -0.7 वोल्ट। यहां पर इस डायग्राम में हम देख सकते हैं ड्यूअल लिमिटर हमें शो किया गया है, विच इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ बोथ पॉजिटिव एंड नेगेटिव लिमिटर सर्किट। जब हमारे पास पॉजिटिव हाफ साइकिल आएगा तो करंट यहां से आएगा, जब करंट यहां से आएगा डायोड D1 कंडक्शन कर रहा है और कंडक्शन करने की वजह क्या है कि 0.7 वोल्ट के बाद ये कंडक्शन स्टार्ट कर लेगा। सो वी आर हैविंग कंटिन्यूअसली 0.7 वोल्ट अक्रॉस द D1 अक्रॉस द Vout। और अगर हमारे पास नेगेटिव हाफ साइकिल होगा तो नेगेटिव हाफ साइकिल के दौरान हमारे पास करंट की फ्लो यू होगी अक्रॉस द डायोड नंबर D2। जब डायोड नंबर D2 के अक्रॉस करंट फ्लो करेगा सो वी कैन से दैट कि अब यहां पर -0.7 ड्रॉप होगा एंड वी आर हैविंग -0.7 वोल्ट एट द आउटपुट। तो कंटिन्यूअसली हमें 0.7 और -0.7 दोनों तरफ से जो है वो क्लिपिंग मिल रही है। इन बायस लिमिटर स्टार्टिंग विद द बायस्ड पॉजिटिव लिमिटर, यानी एक्चुअल में ये वही पॉजिटिव नेगेटिव और डुअल लिमिटर्स ही होंगे, लेकिन से अगर हमारी रिक्वायरमेंट 0.7 की नहीं है, लेट्स से हम चाहते हैं कि 0.7 से ज्यादा या 0.7 से कम जो है हम क्लिप ऑफ करवाएं, तो फिर हमें क्या करना पड़ेगा, हमें इस लिमिटर में डायोड के साथ साथ बायसिंग करनी होगी। यानी बायसिंग से मुराद हमें DC बैटरी को इस्तेमाल करना होगा ताकि वो DC बैटरी, जैसे कि आप इस फिगर में शो कर रहा है या शो हो रहा है, ताकि वो DC बैटरी हमारे इस डायोड के साथ मिलकर हमें वो मतलूबा लेवल प्रोवाइड कर सके जो कि हमारी रिक्वायरमेंट है। सो द लेवल टू विच एन AC वोल्टेज इज लिमिटेड कैन बी एडजस्टेड बाय एडिंग अ बायस वोल्टेज वी बायस इन सीरीज विद द डायोड। डायोड हमें बाय डिफॉल्ट 0.7 की दे रहा था। अगर हम कहें कि हमारी रिक्वायरमेंट लेट से 0.7 के बजाय 3 वोल्ट की है, सो व्हाट वी हैव टू डू, हमें ये 3 वोल्ट पॉजिटिव में क्लिप करवाने हैं। अब डायोड की 0.7 मैक्सिमम अवेलेबिलिटी है डायोड के क्रॉस, तो वी बायस को हम यूं इस्तेमाल करेंगे कि वो 0.7 के साथ मिलकर हमारा वो 3 वोल्ट का जो टारगेट है वो प्रोड्यूस कर सके। सो लेट्स से इन दिस केस अगर मैं बैटरी इस्तेमाल करूं 2.3 वोल्ट वाली जो कि सीरीज में हो इस डायोड के साथ, और सीरीज में भी ऐसे हो कि दोनों का यानी डायोड के क्रॉस वोल्टेज और वी बायस वोल्टेज जो है वो आपस में एड अप हो, तो ये एड होने के बाद हमें क्या प्रोवाइड करेंगे, 3 वोल्ट। नाउ द वोल्टेज एट पॉइंट ए मस्ट इक्वल वी बायस प्लस 0.7, यानी इस पॉइंट पर जिसके क्रॉस हम आउटपुट ले रहे हैं वोल्टेज कितना होना चाहिए, वी बायस और प्लस 0.7 वोल्ट बिफोर द डायोड विल बिकम फॉरवर्ड बायस एंड कंडक्ट्स, इससे पहले कि डायोड हमारे पास कंडक्शन स्टार्ट करे और फॉरवर्ड बायस में हो। वंस द डायोड बिगिंस टू कंडक्ट, जब एक दफा डायोड कंडक्शन स्टार्ट कर लेगा, द वोल्टेज एट पॉइंट ए इज लिमिटेड टू वी बायस प्लस 0.7। जब कंडक्शन स्टार्ट हो जाएगी तो इसका मतलब है कि आपके पास परमानेंटली डायोड के अक्रॉस 0.7 और वो बैटरी के अक्रॉस जो वोल्टेज आपने प्रोवाइड किया वो एड अप होंगे और आपको कांस्टेंट आउटपुट जो है वो अक्रॉस RL मिलेगा जो कि वी बायस प्लस 0.7 पर मुश्तमिल होगा। सो दैट ऑल इनपुट वोल्टेजेस अबव दिस लेवल इज क्लिप अप, और इसके बाद जितना भी हमारे पास वोल्टेज लेवल है, चाहे वो 10 वोल्ट है, 15 वोल्ट है, जितना भी है, वो क्या होगा, उसको क्लिप ऑफ किया जाएगा। सो यू कैन सी दैट कि हमारे पास, हमने एज्यूम किया हुआ है कि यहाँ पर 3 वोल्ट हमें मिल रहा है, जबकि नेगेटिव के दौरान क्या होगा, जब नेगेटिव हाफ साइकिल होगी पोलैरिटी हमारे पास रिवर्स हो जाएगी, हम कहेंगे कि करंट हमारे पास पॉजिटिव से स्टार्ट हो रहा है और जब यहाँ पर पहुंचेगा तो डायोड रिवर्स बायस में होने की वजह से किसी किस्म की कंडक्शन नहीं करेगा। जब किसी किस्म की कंडक्शन नहीं कर रहा तो आने वाला तमाम का तमाम नेगेटिव वोल्टेज हमें RL के क्रॉस मिल रहा है एंड वी आर हैविंग द सेम हाफ इनपुट साइकिल एट आवर आउटपुट। हमें जो इनपुट पे मौजूद था वो वही चीज हमें आउटपुट पर मिल रही है। सो दैट इज द
पॉजिटिव लिमिटर विद बायस्ड, यानी बायस्ड मीन्स के विद डीसी बैटरी, हमने यहाँ पर डीसी बैटरी इस्तेमाल करवा ली है. सिमिलरली द बायस्ड नेगेटिव लिमिटर टू लिमिट अ वोल्टेज टू अ स्पेसिफाइड नेगेटिव लेवल. अब लेट्स से हमारे पास रिक्वायरमेंट है कि हमारे पास -3 वोल्ट जो है वो हमें नेगेटिव पे मिले, वरना बाय डिफॉल्ट -0.7 का मिलना था. हम चाहते हैं कि नहीं, हमारी ये रिक्वायरमेंट है कि नेगेटिव लेवल में क्लिपिंग हो और वो भी -3 वोल्ट की. सो व्हाट वी हैव टू डू, हमें यहाँ पर जो बैटरी इस्तेमाल करनी है, नाउ अगेन वी हैव टू कनेक्ट दैट बैटरी इन सीरीज विद द डायोड. जब नेगेटिव हाफ साइकिल होगा तो डायोड फॉरवर्ड बायस में होगा, जब ये फॉरवर्ड बायस में होगा तो इसके अक्रॉस 0.7 वोल्ट ड्रॉप होंगे विद नेगेटिव साइन. हमारे पास बैटरी का वोल्टेज -2.3, लेट्स से अगर हम इसको सेट कर देंगे तो -0.7 -2.3 के साथ एड अप होंगे एंड कलेक्टिवली वी विल हैव द -3 वोल्ट एट पॉइंट ए. और यही वोल्टेज फिर हमारे पास हमारे आउटपुट पर नेगेटिव हाफ साइकिल के दौरान अपीयर होगा. इन दिस केस द वोल्टेज एट पॉइंट ए मस्ट गो बिलो माइनस वी बायस -0.7 वोल्ट टू फॉरवर्ड बायस द डायोड एंड इनिशिएट लिमिटिंग एक्शन एज शोन इन फिगर. बिल्कुल इसी अंदाज में जो हमारे पास डुअल लिमिटर था, उसी अंदाज में हमारे पास बायस्ड डुअल लिमिटर भी पॉसिबल है. यहाँ पर इस एग्जांपल में यही शो किया गया है कि दिस फिगर 2.58 शोज अ सर्किट कंबाइनिंग अ पॉजिटिव लिमिटर विद अ नेगेटिव लिमिटर, यानी दैट इज अ डुअल लिमिटर. और डुअल लिमिटर में भी सिंपल डुअल लिमिटर नहीं है बल्कि बायस्ड डुअल लिमिटर है. So, determine the output voltage waveform of that circuit. इस circuit का हमने output मालूम करना है. Again, you can see that we have a 10 volt input voltage at the input of the circuit. ये battery हमें provide कर रही है. जब हमारे पास positive half होगा, तो positive half के दौरान polarity यूँ होगी कि current हमारे पास positive से start होगा और diode D1 उसको conduct करेगा और नेगेटिव टर्मिनल तक जाके हमारा लूप जो है वो कंप्लीट हो रहा है. इस दौरान डायोड D2 रिवर्स बायस में था तो उन्होंने करंट को कंडक्ट नहीं किया. डायोड D1 को जब हमने देखा, अगर वो सिलिकॉन का बना हुआ है तो दैट इज प्रोवाइडिंग 0.7 वोल्ट फॉरवर्ड बायस में और इसके साथ सीरीज में बैटरी लगी हुई है 5 वोल्ट की. तो हम कह सकते हैं कि पॉजिटिव हाफ में हमें परमानेंटली 5.7 वोल्ट का वोल्टेज मिलेगा, जबकि इसके अलावा बाकी जितना भी है, यानी 10 में से 5.7 को माइनस कर दोगे तो वो क्लिप ऑफ हो रहा है. इनपुट पे 10 वोल्ट था, आउटपुट पे हमें सिर्फ और सिर्फ 5.7 वोल्ट मिलना है ड्यूरिंग द पॉजिटिव हाफ साइकिल. जब नेगेटिव हाफ साइकिल आएगा तो हमारे पास पोलैरिटी यूं आएगी, करंट यहां से स्टार्ट करेगा. अब डायोड D1 रिवर्स बायस में है लेकिन डायोड D2 फॉरवर्ड बायस में है, करंट यहां से फ्लो करेगा और अपना लूप जो है वो कंप्लीट करेगा. इस दौरान क्या हो रहा है, हमारे पास 5 वोल्ट की बैटरी है जो कि सीरीज में है डायोड D2 के साथ. अगर ये सिलिकॉन का बना हुआ है तो 0.7 इसके क्रॉस ड्रॉप होंगे विद नेगेटिव साइन, बिकॉज नेगेटिव हाफ का ड्यूरेशन चल रहा है. तो -0.7 विद -5 वोल्ट हमारे पास ओवरऑल क्या होगा, -5.7 वोल्ट अक्रॉस द नेगेटिव हाफ साइकिल या अक्रॉस द आउटपुट. आउटपुट में जब पॉजिटिव हाफ होगा तो 5.7 और नेगेटिव हाफ होगा तो -5.7 हमें आउटपुट मिलेगा. लेट्स हैव अ लुक ऑन द सॉल्यूशन. हियर यू कैन सी दैट व्हेन द वोल्टेज एट पॉइंट ए रीचेस +5.7 डायोड D1 कंडक्ट्स एंड लिमिट्स द वेवफॉर्म टू 5.7 वोल्ट. डायोड D2 डज नॉट कंडक्ट अंटिल द वोल्टेज रीच -5.7, यानी डायोड D1 का 5.7 पे कंडक्शन स्टार्ट करना था और डायोड D2 ने -5.7 पे कंडक्शन स्टार्ट करना था. तो जब कंडक्शन स्टार्ट कर जाता है, इसका मतलब है कि आउटपुट पे आपको बस अब यही चीज मिलनी है. 5.7 तक वो कंडक्शन नहीं कर रहा था, 5.7 के बाद स्टार्ट करेगा. सो वी आर हैविंग कंटिन्यूअसली 5.7 एट द पॉजिटिव साइड ऑफ द आउटपुट. देयरफॉर पॉजिटिव वोल्टेज अबव 5.7 आर क्लिप्ड एंड नेगेटिव वोल्टेज बिलो -5.7 आर क्लिप्ड ऑफ. The resulting output voltage waveform is shown in figure 2.59. Here you can see that +5.7 or negative mein -5.7 volt. Diode clamper, which is also known as a DC restorer. As clamper adds a DC level to an AC voltage, that's why it is known as a DC restorer.
यानी जैसा कि इसके नाम से जाहिर है कि जो हमारे पास इनपुट पर एसी वोल्टेज होगा उसमें डीसी लेवल को ऐड किया जाएगा, डीसी लेवल को क्लैंप किया जाएगा। इसी निस्बत से हम इसको डीसी रिस्टोरर भी कहते हैं या सिंपली हम इसको क्लैंपर सर्किट भी कह सकते हैं। टाइप्स ऑफ क्लैंपर्स आर पॉजिटिव क्लैंपर एंड नेगेटिव क्लैंपर। सो स्टार्टिंग विद द पॉजिटिव क्लैंपर, लेट इंसर्ट अ पॉजिटिव डीसी लेवल इन द आउटपुट वेवफॉर्म। पॉजिटिव क्लैंपर या पॉजिटिव क्लैंपिंग से मुराद कि आप अपने आउटपुट वेवफॉर्म में पॉजिटिव डीसी लेवल ऐड करवा दें या इंसर्ट करवा दें। मसलन अगर हम कहें कि लेट सपोज हमारे पास ये एक आउटपुट पे हमें वेवफॉर्म मिलना है इस तरह का, ठीक है, जिसमें हमारे पास डीसी लेवल जो है इस वक्त 0 वोल्ट है। अगर हम इस सिग्नल के अंदर जो कि एसी सिग्नल है या ये जो हमारे पास आउटपुट सिग्नल है, हम से यहाँ पर 5 वोल्ट इस डीसी लेवल में ऐड करवा दें, तो उसे क्या होगा कि हमारा ये जो सिग्नल होगा वो 0 के बजाय नाउ इट विल स्टार्ट फ्रॉम द 5 वोल्ट लाइक दिस वन, कि अब वो 5 वोल्ट से स्टार्ट करेगा बजाय ये कि वो 0 से स्टार्ट करे। सो हमने क्या किया, उसको पॉजिटिव की तरफ क्लैंप ऑफ करवा दिया। बिल्कुल इसी तरह से अगर हम यहाँ पर -5 वोल्ट ऐड करवाएंगे तो अब हमारा वही सिग्नल जो कि 5 वोल्ट से शुरू हो रहा था अब लेट से -5 से शुरू हो रहा है एंड वी विल हैव अ क्लैंपिंग एक्शन लाइक दिस वन। हमारे पास ये जो सिग्नल है जो आउटपुट है वो नीचे की तरफ क्लैंप ऑफ हो जाएगा। सो स्टार्टिंग विद द पॉजिटिव क्लैंपर, इट इंसर्ट्स अ पॉजिटिव डीसी लेवल इन द आउटपुट वेवफॉर्म। कंसिडर द फर्स्ट नेगेटिव हाफ साइकिल ऑफ द इनपुट वोल्टेज। अब इसके वर्किंग को समझने के लिए हम स्टार्ट लेते हैं नेगेटिव हाफ साइकिल से, इनपुट वोल्टेज का नेगेटिव हाफ साइकिल। सो व्हेन द इनपुट वोल्टेज गोज नेगेटिव, जब हमारे पास नेगेटिव हाफ चल रहा है यानी हमारे इनपुट में नेगेटिव हाफ साइकिल का जो ड्यूरेशन है, फॉर दैट नेगेटिव हाफ साइकिल द डायोड इज इन फॉरवर्ड बायस। डायोड क्या होगा, फॉरवर्ड बायस में होगा। यहाँ पर हम इसके सर्किट को अगर एक नजर देख लें, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जब हमारे पास नेगेटिव हाफ साइकिल है, हमने पॉजिटिव को फिल वक्त जो है वो इग्नोर किया हुआ है और हम स्टार्ट ले रहे हैं नेगेटिव हाफ साइकिल से ताकि हम इसके ऑपरेशन को इजीली समझ सकें। तो जब नेगेटिव हाफ साइकिल होगा हमारे पास पोलैरिटी इस तरह से होगी कि नीचे वाला टर्मिनल पॉजिटिव ऊपर वाला नेगेटिव, करंट पॉजिटिव से स्टार्ट करेगा और जब इस डायोड के एक क्रॉस आना चाहेगा तो डायोड इस वक्त फॉरवर्ड बायस में है। जब ये फॉरवर्ड बायस में है तो हम कह सकते हैं कि करंट इनमें से गुजरने के बाद कैपेसिटर के एक क्रॉस आएगा और कैपेसिटर से होते हुए बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल तक पहुंचेगा। यानी इस दौरान जब ये फॉरवर्ड बायस में था, कंडक्शन कर रहा था, करंट आगे आया और इस कैपेसिटर को उसने फुली चार्ज कर दिया। कितना फुली चार्ज कर दिया, जितना हमारे पास हमारे इस इनपुट वोल्टेज में मैक्सिमम वोल्टेज थी, लाइक जिसको हमने -VP इन से रिप्रेजेंट किया हुआ है। तो -VP इन अगर डायोड आइडियल है तो हम इस चीज को इग्नोर कर सकते हैं, लेकिन अगर डायोड प्रैक्टिकल है तो इसका मतलब है 0.7 तो उसने कंज्यूम करने ही करने हैं, ठीक है। तो 0.7 यहाँ पे ड्रॉप होगा और बाकी जितना भी होगा वो हमारे इस कैपेसिटर में जाके सेफ हो जाएगा। लेट से हम एज्यूम करते हैं कि हमारे पास ये सिग्नल 10 वोल्ट का है, तो जब नेगेटिव हाफ साइकिल के दौरान -10 वोल्ट होगा, 0.7 हमारा कंज्यूम करेगा या ड्रॉप करेगा हमारा डायोड, तो कैपेसिटर के एक्रॉस हमें क्या मिलेगा, 9.3 वोल्ट विद नेगेटिव साइन। नेगेटिव साइन क्या रिप्रेजेंट करता है, नेगेटिव हाफ ऑफ द इनपुट वोल्टेज। फिर अलाउइंग द कैपेसिटर टू चार्ज टू नियर द पीक ऑफ द इनपुट, यानी हमारे पास इनपुट का जो पीक था वहां तक हमारा कैपेसिटर चार्ज हो जाएगा। जस्ट आफ्टर द नेगेटिव पीक द डायोड इज अगेन रिवर्स बायस। जब नेगेटिव पीक खत्म होगा तो हमारा डायोड रिवर्स बायस में हो जाएगा, यानी पॉजिटिव के लिए रिवर्स बायस में होगा और इस पॉजिटिव के दौरान अब डायोड रिवर्स बायस में है और रिवर्स बायस में होने का मतलब इसने किसी किस्म की कंडक्शन नहीं करनी। फिर क्या होगा, द कैपेसिटर डिस्चार्ज थ्रू द हाई रेजिस्टेंस ऑफ RL। कैपेसिटर डिस्चार्ज वेरी लिटिल। अब क्या मतलब है कि जब हमारे पास पॉजिटिव हाफ साइकिल का दौरान आएगा तो पॉजिटिव हाफ साइकिल के दौरान हमारे पास करंट की पोलैरिटी यूं हो जाएगी, लाइक अगर हम इसी डायग्राम में देखें, ऊपर वाला टर्मिनल पॉजिटिव नीचे वाला नेगेटिव, करंट यहां से आना चाहेगा और जब यहां पर आएगा तो डायोड रिवर्स बायस में उसको मिल रहा है और रिवर्स बायस में मिलने का मतलब है
कि हमारे पास कंडक्शन नहीं हो पा रही। तो जब कंडक्शन नहीं हो पा रही, कैपेसिटर में मौजूद जितना भी वोल्टेज था विच इज -9.3 वोल्ट, अब वो डिस्चार्ज होना शुरू हो जाएगा एक रास्ता आर एल। हम आउटपुट किस चीज के क्रॉस ले रहे हैं, वी आर टेकिंग आउटपुट एक रास्ता आर एल। तो हम कह सकते हैं कि इस वक्त हमारे पास डायोड के एक रास पॉजिटिव हाफ मौजूद था जो कि लेट्स से 10 वोल्ट था, और ये अकेला नहीं था बल्कि इस दौरान हमारे पास इस कैपेसिटर में मौजूद 9.3 वोल्ट भी डिस्चार्ज हो रहा था। चार्जिंग इस डायरेक्शन में हो रही थी लेकिन डिस्चार्जिंग हमेशा अपोजिट डायरेक्शन में हुआ करेगी। तो हम यहाँ पर ये 9.3 के बजाय एक्चुअल में अक्रॉस आर एल 9.3 विद प्लस साइन ले रहे हैं, नेगेटिव के बजाय प्लस हमें मिल रहा है। तो कलेक्टिवली दो चीजें हमें मिल रही है, एक 9.3 वोल्ट कैपेसिटर का और एक आने वाला पॉजिटिव हाफ साइकिल जो कि डायोड के क्रॉस ड्रॉप हो रहा है। तो 10 वोल्ट प्लस 9.3 वोल्ट कलेक्टिवली वी विल हैव 19.3 वोल्ट एज अ पॉजिटिव साइड। पॉजिटिव साइड पे हमें 19.3 वोल्ट मिलेगा। सिग्नल हमारा वही है, मैक्सिमम 10 टू 10 यानी 10 वोल्ट पीक पॉजिटिव और 10 वोल्ट पीक नेगेटिव की तरफ, 10 टू माइनस 10 वोल्ट। ठीक है, तो हम कह सकते हैं कि ये जो हमारे पास 19.3 आएगा इसमें सिग्नल जो है वो 10 वोल्ट का है और ये 9.3 इसमें डीसी लेवल को हमने रिस्टोर करवा दिया है या इंसर्ट करवा दिया है। तो जो सिग्नल पहले जीरो से स्टार्ट हो रहा था अब वो जीरो के बजाय 9.3 वोल्ट से स्टार्ट होगा, 9.3 से 10 ऊपर की तरफ और 9.3 से 10 नीचे की तरफ। सो यू कैन सी दैट कि सिर्फ 0.7 जो है वो इस जीरो लाइन से नीचे आ रहा है, बाकी इस सिग्नल से इस लाइन से यहां तक हमारे पास 19.3 वोल्ट हमें मिल रहा है। तो कलेक्टिवली अगर हम 19.3 को 0.7 के साथ ऐड करेंगे हमारे सिग्नल में कोई फर्क नहीं आया, 20 वोल्ट का था 20 वोल्ट का ही है। सिर्फ ये हो चुका है कि हमारा सिग्नल आउटपुट पे ऊपर की तरफ पॉजिटिव की तरफ शिफ्ट हो चुका है और इसी शिफ्टिंग को हम एक्चुअल में क्लैंपिंग कहते हैं। नाउ इन केस ऑफ ए नेगेटिव क्लैंपर इफ द डायोड इज टर्न्ड अराउंड, हम डायोड को रिवर्स कर देते हैं, उसकी पोलैरिटी को चेंज कर देते हैं। अ नेगेटिव डीसी वोल्टेज इज अप्लाइड टू द इनपुट वोल्टेज टू प्रोड्यूस द आउटपुट वोल्टेज एज शोन इन बिलो। अब क्या होगा, जब पॉजिटिव हाफ साइकिल होगा हमारे पास करंट यहां से आएगा। अब पॉजिटिव के दौरान हमारा कैपेसिटर जो है वो चार्ज हो रहा है क्योंकि डायोड कंडक्शन कर रहा है और डायोड के क्रॉस कितना ड्रॉप हो रहा है, ओनली 0.7 वोल्ट। तो हम कहते हैं कि पॉजिटिव साइड पर हमें सिर्फ 0.7 वोल्ट मिल रहा है जब पॉजिटिव हाफ साइकिल था, क्योंकि डायोड के क्रॉस सिर्फ 0.7 था और इस दौरान कैपेसिटर भी चार्ज हो रहा था, लेकिन कितना तक चार्ज होगा, नाउ इट हैज बीन चार्ज्ड अप टू द 9.3 वोल्ट। 0.7 और 9.3 कलेक्टिवली 10 वोल्ट बन रहे हैं। जब नेगेटिव हाफ साइकिल होगा -10 वोल्ट की बात होगी तो पोलैरिटी रिवर्स हो जाएगी, नीचे वाला टर्मिनल पॉजिटिव ऊपर वाला नेगेटिव। अब हम पॉजिटिव से स्टार्ट कर रहे हैं और जब यहां पर पहुंचेंगे तो डायोड अब हमारे पास रिवर्स बाइस में है। डायोड का रिवर्स बाइस में होना यहाँ पर -10 का -10 ड्रॉप हो रहा है, एक तो ये चीज आ गई। दूसरी क्या था कि अब डायोड चूंकि कंडक्शन नहीं कर रहा तो कैपेसिटर में जो पहले से 9.3 मौजूद था जो कि चार्ज हुआ था पॉजिटिव के दौरान, नेगेटिव के दौरान पोलैरिटी रिवर्स होने की वजह से अब उसने क्या होना है, डिस्चार्ज होना है। तो चार्जिंग इस सूरत में हुई थी, डिस्चार्जिंग हम कह सकते हैं कि लेट्स सी इस डायरेक्शन में है, इस डायरेक्शन में डिस्चार्ज होगा तो यहाँ पर -10 ये वाला और यहां से आने वाला यानी इस कैपेसिटर से आने वाला -9.3 ये भी यहां पर आर एल के क्रॉस हमें मिलेगा। तो -9.3 यहां से और इनपुट से -10 कलेक्टिवली ये क्या हो जाएंगे, -19.3। एंड यू विल सी दैट कि हमारे पास जो आउटपुट मिला इसमें मैक्सिमम जो पॉइंट है दैट इज -19.3 फ्रॉम हियर। ठीक है, ऊपर की तरफ पॉजिटिव की तरफ सिर्फ 0.7, नीचे की तरफ -19.3। दोनों को अगर हम देखें 19.3 के साथ अगर आप 0.7 जमा करें तो सिग्नल वही है, 20 वोल्ट का ही सिग्नल है पीक टू पीक। फर्क सिर्फ ये है कि अब हमारे पास डीसी लेवल जीरो नहीं है बल्कि नाउ दैट इज से 9.3, बल्कि 9.3 भी नहीं -9.3 जो कि हमें कैपेसिटर की वजह से जो है वो मिल चुका है। तो अब हमारा सिग्नल -9.3 से स्टार्ट करेगा
तो 10 वोल्ट कहाँ पे पूरे होंगे, 0.7 पे, और फिर नीचे की तरफ अगर वो आएगा तो -19.3 पर इसके 10 वोल्ट जो है वो पूरी हो जाएगी यहाँ से। इनपुट पे जो सिग्नल था आउटपुट पे वही सिग्नल है, सिर्फ नीचे की तरफ शिफ्ट हो चुका है, और इसी शिफ्टिंग को एक्चुअली हम नेगेटिव क्लैंपिंग कहते हैं। एन एग्जाम्पल इज गिवन वेयर वी हैव टू फाइंड द आउटपुट वोल्टेज। अकॉर्डिंग टू दिस एग्जाम्पल व्हाट इज द आउटपुट वोल्टेज दैट यू वुड एक्सपेक्ट टू ऑब्जर्व अक्रॉस RL, आपको इस RL के अक्रॉस किस किस्म का आउटपुट मिलेगा इन द क्लैंपिंग सर्किट ऑफ फिगर 2.65। अज्यूम दैट RC is large enough to prevent significant capacity discharge, यानी RC time constant जो है वो इतना ज्यादा है कि आपके पास capacitor जो है उसकी discharging को delay कर रहा है, या बहुत मामूली discharge जो है वो हो रहा है। Okay, हम कहते हैं 24 volt का input signal है, जब positive half cycle आएगा तो हमारे पास करंट की पोलैरिटी यूं होगी, हमारा डायोड कंडक्शन कर रहा है, तो कंडक्शन करने की वजह से हमारे पास पॉजिटिव के दौरान सिर्फ 0.7 वोल्ट मिलेगा। जब पोलैरिटी रिवर्स हो जाएगी, नाउ दैट इज पॉजिटिव दैट इज नेगेटिव, अब हमारे पास करंट रिवर्स डायरेक्शन में आ रहा था, तो -24 के लिए डायोड रिवर्स वाइस में था, तो एक तो डायोड के क्रॉस -24 वोल्ट ड्रॉप होंगे क्योंकि ये उसको कंडक्शन नहीं करवा रहा, तो मैक्सिमम रेजिस्टेंस शो कर रहा है। और जब पॉजिटिव हाफ था तो 24 में से 0.7 माइनस करके 23.7 तक हमारा कैपेसिटर भी चार्ज हो चुका था। अब यहाँ पर सिर्फ -24 नहीं है, बल्कि यहाँ पर ये जो मौजूद 23.7 था ये भी ड्रॉप हो रहा है विद नेगेटिव साइन अपोजिट डायरेक्शन में। सो -24 -23.7 वी आर हैविंग माइनस, अगर हम देखें सॉरी दैट इज नॉट 23.7 हमें मिलेगा। सो वी आर हैविंग 47.3 वोल्ट एट द नेगेटिव साइड। तो चूंकि हमारा सिग्नल बहुत थोड़ा जो है पॉजिटिव में है और मेजरली जो है वो नेगेटिव में है, सो दैट इज अ नेगेटिव क्लैंपर। अगर हम इसके सॉल्यूशन को देखें और इस सिग्नल को देखें तो हम देख सकते हैं कि हमारा जो जीरो लेवल था अब वो जीरो नहीं रहा, बल्कि वो 23.3 वोल्ट पे शिफ्ट हो चुका है, जो कि कैपेसिटर के अक्रॉस स्टोरेज थी, और सिर्फ 0.7 हमें इस जीरो डीसी लेवल से ऊपर यानी पॉजिटिव में मिल रहा है, बाकी पूरे का पूरा सिग्नल जो है हमें नेगेटिव में मिल रहा है। सो कलेक्टिवली हमारे पास मैक्सिमम पीक कितना उसका बन रहा है, 47.3 वोल्ट। नाउ द वोल्टेज मल्टीप्लायर, वोल्टेज मल्टीप्लायर्स जैसा कि नाम से जाहिर है दे आर यूजिंग द क्लैंपिंग एक्शन। वोल्टेज मल्टीप्लायर से मुराद के आप वोल्टेज को डबल ट्रिपल या क्वाड्रपलर बना सकते हैं, 4 गुना 2 3 गुना 2 गुना आप उसको बना सकते हैं। सो दीज आर द एप्लीकेशन ऑफ क्लैंपर्स। हम कह सकते हैं कि ये जो वोल्टेज मल्टीप्लायर है ये एक्चुअली क्लैंपिंग एक्शन को ही फॉलो कर रहे हैं टू इंक्रीज पीक रेक्टिफाइड वोल्टेज विदाउट द नेसेसिटी ऑफ इंक्रीजिंग द ट्रांसफार्मर वोल्टेज रेटिंग। यानी ट्रांसफार्मर को चेंज किए बगैर या उसके टर्न्स को या उसकी जो वोल्टेज रेटिंग्स है उसको छेड़े बगैर आप अपने वोल्टेज को क्लैंपिंग एक्शन के थ्रू डबलर या ट्रिपलर या क्वाड्रपलर में कन्वर्ट कर सकते हैं। यानी आप वोल्टेज डबल करवा सकते हैं, ट्रिपल करवा सकते हैं, या उसको 4 times इंक्रीज करवा सकते हैं। सो द मल्टीप्लीकेशन फैक्टर ऑफ 2, 3 and 4 आर कॉमन। नॉर्मली हम वोल्टेज डबलर ट्रिपलर या क्वाड्रपलर तक ही यूज कर रहे हैं। वोल्टेज मल्टीप्लायर आर यूज इन हाई वोल्टेज लो करंट एप्लीकेशन सच एज कैथोड रे ट्यूब्स एंड पार्टिकल एक्सेलरेटर्स या जो टीवी रिसीवर्स वगैरह हैं उनमें हम कॉमनली इसको यूज करते हैं। नाउ व्हाट इज अ वोल्टेज डबलर, अ वोल्टेज मल्टीप्लायर विद अ मल्टीप्लिकेशन फैक्टर ऑफ 2। यानी डबलर क्या होगा कि जिसमें हमारे पास मल्टीप्लिकेशन फैक्टर जो होगा दैट विल बी अ 2, यानी वोल्टेज को डबल करने वाला या वोल्टेज को 2 के साथ मल्टीप्लाई करने वाला। सो इट हैज 2 टाइप्स ऑफ वोल्टेज डबलर, एक को कहा जाता है हाफ वे वोल्टेज डबलर और दूसरे को कहा जाएगा फुल वे वोल्टेज डबलर। हाफ वे वोल्टेज डबलर का मतलब है कि लेट सपोज अगर पॉजिटिव वोल्टेज डबलर है तो ये सिर्फ पॉजिटिव हाफ साइकल्स को ही डबल करेगा, और अगर नेगेटिव है तो फिर वो नेगेटिव करेगा। तो फिर कंप्लीट के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, एक हाफ डबलर और दूसरा हाफ डबलर, यानी एक पॉजिटिव हाफ डबलर एक नेगेटिव हाफ डबलर, दोनों को कंबाइन करके हम फुल वेव वोल्टेज डबलर जो है वो बना सकते हैं। सो हाफ वे वोल्टेज डबलर इज शोन इन फिगर 2.67।
यहाँ पर शो किया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पॉजिटिव हाफ साइकिल है, तो पॉजिटिव हाफ साइकिल के वैल्यू जो है, लेट्स से वो पीक वीपी है जो कि हमें सेकेंडरी पे मिल रहा है। जब पॉजिटिव हाफ साइकिल होगा तो करंट की डायरेक्शन ये होगी, डायोड डी1 उसको कंडक्ट करेगा, ठीक है, और डायोड डी1 के अक्रॉस 0.7 मिलेगा पॉजिटिव के दौरान, ठीक है। उस दौरान हमारे पास कैपेसिटर फुली जो है वो चार्ज हो जाएगा -0.7। जब नेगेटिव हाफ साइकिल होगा तो नेगेटिव हाफ साइकिल के दौरान हम देख सकते हैं कि हमारे पास जो नेगेटिव हाफ साइकिल आ रहा है वो यहां से आ रहा है, और यहां से आते हुए अब हमारे पास डायोड D2 जो है वो क्या है, फॉरवर्ड बायस में है। तो पॉजिटिव के लिए D1 फॉरवर्ड बायस में था, नेगेटिव के लिए D2 फॉरवर्ड बायस में है। जहां पर D2 फॉरवर्ड बायस में है तो कैपेसिटर C2 चार्ज हो गया था, लेकिन हमने देखा था कि ये जो कैपेसिटर है ये पॉजिटिव के दौरान चार्ज हो गया था, नेगेटिव के दौरान इसने क्या होना है, डिस्चार्ज होना है उसी डायरेक्शन में जिस डायरेक्शन में हमारे पास नेगेटिव हाफ साइकिल है। तो नेगेटिव हाफ साइकिल अब हमारे पास, लेट्स से अगर -10 वोल्ट है तो -10 वोल्ट अकेला नहीं है बल्कि उसके साथ ये -9.3 जो है वो कैपेसिटर का भी है। तो कलेक्टिवली हमें अप्रोक्सीमेटली 2 VP तक का जो है वो मिल रहा है। अगर हम डायोड को आइडियल कंसिडर कर लेना तो हम कह सकते हैं कि जैसे फॉरवर्ड बायस में इसने किसी किस्म का ड्रॉप नहीं किया, सारे का सारा यहाँ पर था, तो आउटपुट पे हमें 2 VP जो है वो मिल जाएगा। बिल्कुल इसी अंदाज में यहाँ पर उन्होंने एक्सप्लेन किया हुआ है कि D1 फॉरवर्ड बायस में है, D2 रिवर्स बायस में है, कैपेसिटर जो C1 जो है वो चार्ज होता है अप टू VP जैसे कि पार्ट ए में शो किया गया है। फिर नेगेटिव हाफ साइकिल में D2 फॉरवर्ड बायस में होगा, D1 रिवर्स बायस में होगा, लेकिन D2 अब अकेला नहीं है बल्कि C1 भी डिस्चार्ज हो रहा है, तो C2 के अक्रॉस हमारे पास 2 VP तक का करंट जो है वो मौजूद होगा। किरचॉफ करंट लॉ अगर हमें अप्लाई करेंगे तो वी कैन से दैट के वोल्टेज अक्रॉस द कैपेसिटर C2 विल बी इक्वल टू 2 VP। बाकी की जो एक्सप्लेनेशन है और बाकी की जो टाइप्स हैं लाइक फुल वेव वोल्टेज डबलर, वोल्टेज ट्रिपलर एंड वोल्टेज क्वाड्रपलर, दीज आर योर होम असाइनमेंट्स, आप इसको खुद सीख लें। Thank you very much. That is all for today. If you have any question, you can ask me through my email address shahid.csit@soot.edu.pk. Once again, thank you very much.